بسم الله الرحمن الرحيم القرآن حياتي. The Quran is my life, the way to connect with Allah subhanahu wa ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nahmaduhu wa nusalli ala rasulihil kareem amma ba'd. Fa'a'udhu billahi minash shaitani rajeem. Bismillahir rahmanir rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi yassir wa la tu'assir wa tammim bil khair wa bika nasta'inu ya fattah. Rabbi zidni 'ilma, Rabbi zidni 'ilma, Rabbi zidni 'ilma. اللهم فقهنا في الدين اللهم اني اسالك علما نافعا امين يا رب العالمين اللہ کی توفیق سے انشاءاللہ 15 سپارہ کا رخ کریں گے انشاءاللہ دور قرآن میں اور بہت خوبصورت جو ہے وہ سورت ہے اس میں بنی اسرائیل سورہ کہف اور شروع سے ہی نیت کریے اللہ تعالیٰ کہ جو بھی عمل کی بات ملے گی مجھے اور آپ کو اللہ تعالیٰ عمل کی توفیق دے انشاءاللہ سورت جو ہم 15 سپارے کی جو پہلی سورت ہے وہ سورہ بنی اسرائیل سورہ بنی اسرائیل یہ ماضی کے مسلمان تھے اور اس میں جو ہے بہت زیادہ تذکرہ ان کا یہ کیا گیا ہے کہ کس طریقے سے ان سے جو ہے اللہ تعالیٰ نے امامت جو ہے وہ چھین کر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو دیے اور کیا ہو رہا ہے اوکے ٹھیک ہے انشاءاللہ تو دیکھتے ہیں کہ کیا وجوہات ہے کیا ہے اور بہت خوبصورت طریقے سے اللہ تعالیٰ نے اس میں بھی ہمیں عمل کی بات بتائی ہے اور دیکھیں کہ پھر یہ یہاں پر دیکھیں کہ بنی اسرائیل کو اللہ نے چنا لیکن ان لوگوں نے جو ہے وہ اس طریقے سے کام نہیں کیا جیسے ان کو کرنا چاہیے تھا اس طریقے سے کام نہیں کیا پھر اللہ تعالیٰ نے جو ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو بھیجا 13 سال نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مکے میں رہے اتنی انہوں نے مشکلات پریشانیاں انہیں سہنی پڑی مشکلات کا سامنا کرنا پڑا مگر انہوں نے تبلیغ کو جو ہے نا پوری پوری کرنے کی کوشش کی مطلب لوگوں کی مخالفت سے ہٹ نہیں گئے پھر اس کے بعد دیکھیں کہ مکی دور کے 9-10 سال کے بعد حالات اتنے تنگ ہو گئے تھے بہت ہی زیادہ تنگ ہو گئے تھے اور پھر اس کے بعد جو ہے وہ کچھ حفشہ گئے وہاں سے کچھ لوگوں نے حفشہ جا کر وہاں تبلیغ کرنے کی کوشش کی لیکن کچھ بھی رزلٹ نہیں آیا اور پھر اس کے بعد نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے 2 بڑے سہارے حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہا جو ان کے گھر میں بہت بڑی جو ایک سپورٹر تھی اور باہر کی دنیا میں جو ان کے ایک سپورٹر تھے ابو طالب ان کے چاچا یعنی یہ دونوں جو ہے کچھ 2-3 مہینے کے مطلب فرق پر جو ہے یہ ان کا انتقال ہو گیا تو بہت زیادہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دکھی رہنے لگے تھے اس وقت آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو جو ہے پھر اللہ تعالیٰ نے جو یعنی کہ یہاں پہ جو تذکرہ کیا جا رہا ہے آیت نمبر 1 میں کہ ان کو جو ہے وہ سفر کروایا جس کو ہم سفر معراج کے نام سے جانتے ہیں اسرا بھی کہا جاتا ہے اس کو اسرا راتوں رات کے سفر کو اسرا کہا جاتا ہے پھر دیکھیں بیسکلی جو ہے وہ اس سورت کا جو تھیم ہے نا یہ اللہ تعالیٰ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو بتا رہے کہ اب جو ہے وہ امامت آپ سے لے کر یعنی بنی اسرائیل سے لے کر جو ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو ملنے والی ہے پھر اس کے بعد یہ دیکھیں کہ پہلا جو سفر ہوا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا وہ سفر تھا مکہ سے شام تک کا مکہ سے شام اسی اس راستے کے درمیان مدینہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو دکھایا گیا اور انہیں یہ بتایا گیا کہ آپ جب ہجرت کر کے آؤ گے تو یہ ہجرت آپ کا یہ ہجرت کا مقام ہوگا کہ آپ یہاں پر آ کر رہو گے کتنا خوبصورت لگا ہوگا اس وقت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو جگہ دکھا دی گئی ہوگی پھر اس کے بعد اسی سفر کے درمیان جو ہے بہت ساری نشانیاں اللہ تعالیٰ نے جو دکھائی ان کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو اور اسی آیت میں جو دوسرا سفر بتایا جا رہا ہے جس کا تذکرہ انشاءاللہ آگے جا کے بہت تیسرے سپارے میں ہم دیکھیں گے انشاءاللہ اس میں آیا ہے کہ بیت المقدس سے لے کر سدرۃ المنتہا تک جو ہے دوسرا سفر تھا ان کا تو انشاءاللہ کوشش کرتے ہیں آیتوں کے ساتھ چلنے کی اور بہت خوبصورت طریقے سے اللہ تعالیٰ نے یہاں پہ بہت ساری چیزوں کو واضح کیا ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہ کے نام کے ساتھ جو بڑا مہربان بار بار رحم کرنے والا ہے سبحان الذی اسرا بعبده لیلا من المسجد الحرام الى المسجد الاقصی
الى المسجد الاقصى الذي باركنا حوله لنريه من اياتنا انه هو السميع البصير. अल्लाह के नाम के साथ जो बड़ा मेहरबान बार बार रहम करने वाला है. सुभान अल्लज़ी, बहुत बहुत यानी पाक है वो ज़ात जो ले गया अपने बंदे को यानी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को रातों रात मस्जिद हराम से मस्जिद अक्सा की तरफ. मस्जिद हराम का है मक्का में, मस्जिद अक्सा का है परमेश्वर में फिलिस्तीन जिसको कहा जाता है. तो ये देखिए कि किस तरीके से बरकत दी, क्योंकि मोस्टली जो अंबिया और रसूल आए हैं ना वहीं पर आए हैं. अरब में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है वो इब्राहिम अलैहिस्सलाम के बाद यानी बहुत बाद में यानी बीच में हजारों साल का वक्फा हो गया था और फिर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आए थे. इसलिए तो यहाँ पे जो ज्यादा बिगाड़ था अरब में, बहुत ज्यादा दीन के ताल्लुक से बिगाड़ पैदा हुआ था. और उसके बाद अल्लाह ताला बोल रहे हैं कि हम बड़ी बड़ी निशानियां उनको दिखाएं. और देखिए कि सफर अल्लाह ताला करवा रहे हैं, बहुत गम का साल था, उसको हुज़्नुन आम भी कहा जाता है यानी गम का साल, जिस साल हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह अन्हा और अबू तालिब का इंतकाल हुआ था. फिर अल्लाह ताला थोड़े से माइंड को आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के थोड़ा माइंड को हटा रहे हैं, फिर इस तरीके से जो है वो बरकत दे. फिर अल्लाह ताला बोल रहे हैं इतना सफ़र अल्लाह ने उनको करवाया. अब उसके बाद देखें, अब असल में असल टॉपिक जो है उसका आयत नंबर 2 से शुरू हो रहा है बनी इसराइल का. जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वापस आए ये इसरा से, इस सफर से, उन्होंने जब सुबह के और वहां पर आता है रिवायतों में कि बैतुल मक़दस में अल्लाह ताला ने पहले के अंबियाओं की इमामत की, यह भी इशारा था कि अब इमामत जो है आगे की आपको मिलेगी, आप आखिरी नबी हैं, सबकी इमामत की उन्होंने. और उसके बाद जो है वो एक एक चीज बैतुल मक़दस की एक एक चीज इतने इतने अच्छे तरीके से नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दिल और दिमाग में बैठ गई थी. फिर जब वहां से आए तो दूसरे दिन जब ये बोलने लगे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नक्का वालों को कि देखो देखो मैंने बैतुल मक़दस का जो है वो सफर किया है, हालांकि ये इम्पॉसिबल था उन लोगों के लिए, लेकिन अल्लाह जो चाहे वो करता है अल्लाह ताला. तो उन लोगों ने बोलने लगे कि नहीं ये क्या झूठ बोल रहे, कोई रातों रात कैसे, क्योंकि बहुत लंबा सफर था. हाउ इट इज पॉसिबल, हालांकि आज के टाइम के लोगों को ये मुश्किल नहीं लगेगा. आज हम यहाँ से एक फ्लाइट पकड़ते हैं तो 4-5 घंटे में हम मक्का पहुंच जाते हैं एकदम, यानी ऑलमोस्ट 6-7 घंटे में तो पहुंच ही जाते हैं, यानी एक दिन के अंदर अंदर. लेकिन उस वक्त के दौर के लोगों के लिए बहुत मुश्किल था इसको यकीन करना. फिर उसके बाद वो लोग जो थे कुफारे मक्का, मुशरिकाने मक्का, ये लोग आके जो है हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला कहने लगे, अच्छा एक बात बताओ, क्या ये मुमकिन है कि कोई रातों रात जो है वो मक्का से बैतुल मक़दस का सफर कर ले? तो उन्होंने कहा नहीं, ये तो बिल्कुल इम्पॉसिबल बात है. तो उन्होंने कहा कि ये तुम्हारा दोस्त है ना जो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये कह रहे हैं कि ये ऐसे इन्होंने किया है. तो बोले अच्छा मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बोल रहे, तो मैं इस बात की गवाही देता हूँ कि वो सच बोल रहे हैं, वो सच बोल रहे हैं. और इस वाक्य के बाद अबू बकर को अबू बकर सिद्दीक का लकब दिया गया कि वो सच्चे हैं. और उस वक्त उन्होंने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का साथ दिया कि जब सारे लोगों ने उनका साथ छोड़ दिया था, कोई उनका यकीन नहीं कर रहा था. मांगिए कि अब्बा तेरे दीन की तस्दीक करने वाली मैं भी बनूं, मैं भी तेरे दीन को सच्चे और अच्छे तरीके से लोगों तक पहुंचाऊं, और मुझे भी तो लोग सच्चा कहें. और आज के मुसलमानों का क्या हाल है, हर चीज में मुसलमान जो है वो बुराई की तरफ है, हर चीज में, चाहे वो बिजनेस के दुनियावी लेवल का ले लो या दीनी लेवल का ले लो, हर चीज में आज मुसलमान हर दर्जे का जो है वो, कुछ मुसलमान बहुत बदनाम है, बहुत ही ज्यादा. तो आज ये इतनी सदाकत क्यों नहीं है आज के मुसलमानों में, क्योंकि उन्होंने अल्लाह की किताब को और दीन को छोड़ रखा है. अब असल टॉपिक जो आयत नंबर 2 से शुरू होता है, अल्लाह ताला बोल रहे वह आतैना मूसल किताब व जअलनाहु हुदल लिबनी इसराइल अल्ला तत्तखिज़ु मिन दूनी वकीला. और दिया हमने मूसा अलैहिस्सलाम को किताब और बनाया हमने उस किताब को हिदायत बनी इसराइल के लिए कि नहीं तुम बनाओ मेरे अलावा किसी को वली मत बनाओ. बनी इसराइल को भी यही मैसेज देकर किताब दिया गया था, और अल्लाह ताला ने बनी इसराइल को तौरात जो दी थी तो उसमें भी हिदायत थी. वो अलग बात है कि उन्होंने उसमें हेर फेर कर दिया था, रद्दो बदल कर दिया था, और किताब की असल को उन्होंने फौत कर दिया था. अल्लाह ताला बोल रहे हैं उनको भी ये मैसेज दिया गया था कि मेरे अलावा किसी को वली नहीं बनाना दुनिया में, और ये अल्लाह ने लिखा था उसमें कि और
औलाद हो तुम किसके? बनी इसराइल को यह कहा जा रहा है कि तुम नूह अलैहि सलाम की वो औलाद हो जिसे अल्लाह ने कश्ती में सवार किया था। बेशक वो यानी नूह अलैहि सलाम की तारीफ की जा रही है, बेशक वो अल्लाह के शुक्रगुजार बंदे थे। देखिए क्या प्रोटोकॉल मिलता है अंबिया को। दुनिया वाले इतना डी वैल्यू करते हैं दीनदारों को, और अल्लाह ताला क्या क्या लकब उनको देते हैं। अल्लाह ताला बोल रहे हैं, और बनी इसराइल पर हमने इस बात का फैसला कर दिया था उनकी किताब में, जरूर तुम फसाद मचाओगे जमीन में 2 मरतबा, और बिलअर्ज अल्लाह ताला बोल रहे हैं, और जरूर तुम जो है तुम जोर हासिल करोगे जबरदस्त। उनकी किताब में देखिए फ्यूचर की बात लिख दी गई थी, जैसे हमारी किताब में भी तो फ्यूचर की बात लिखी है ना, कयामत में ऐसा ऐसा होगा, तो उनकी किताब में भी इन फ्यूचर तुम ऐसा करोगे। यानी कुछ आयतों में ही बनी इसराइल की कई सालों की हिस्ट्री को पूरा खोल कर अल्लाह ने बयान कर दिया। अल्लाह ताला बोले, फाइजा जा वादु उलहुमा, फिर जब आ गया वादा दो में से पहले का, फिर मुसल्लत कर दिया हमने तुम पर हमारे बंदे को, और सख्त मार पड़ी तुमको, सो जा घुसे तुम शहरों में। यानी इन लोगों ने अपने बचाव के लिए फिर यहाँ वहाँ भागना शुरू कर दिया। अल्लाह ताला बोले, वकान वादन मफूला, अल्लाह का वादा तो पूरा होकर रहेगा। क्या हुआ, पहले इन्हें बहुत चोटें पड़ी, बहुत इनके ऊपर टीटर्स हो गया, बुख्त नसर हो गया, इन्होंने बहुत ज्यादा जो है वो इनके ऊपर जुल्म ज्यादती की। तो पता है आपको क्यों क्यों? इसलिए कि इन्होंने अल्लाह की किताब को नबी की सुन्नत को पीछे छोड़ दिया था, अपने वक्त के नबी को ये फॉलो नहीं करते थे, और इस वजह से अल्लाह ताला बोलते हैं कि दूसरे लोगों के जरिए मैं मुसलमानों के मुंह पर मार मरवाता हूँ, क्योंकि इन्होंने जब ये किताब और सुन्नत को छोड़ते हैं ना, फिर इनके ऊपर ऐसे मामलात होते हैं। देखिए जरा पास के मुसलमानों का हाल सुनाकर आज के मुसलमानों को जो है वो वार्निंग दी जा रही है, इस एक तरह की वार्निंग दी जा रही है। अल्लाह ताला बोल रहे सुम्मा रददना लकुम कर्रा, हाँ ओके, फिर लौटाया हमने ओके तुम्हारे लिए बारी को उसके खिलाफ, और मदद की हमने तुम्हारी तुम्हारे माल से तुम्हारे बेटों से, और बना दिया हमने तुमको बड़ी तादाद। ये क्या हुआ, अल्लाह ताला ने पहले उनको मार मारी दूसरे कौम के हाथों से, उसके बाद थोड़ा ये दीन पर आए संभल गए, अल्लाह ताला ने फिर इनको नियामतें देना शुरू कर दिया। और ये बात का खुलासा अल्लाह ने कर दिया, बहुत खूबसूरत आयत है, अपने दिमाग में इसको बिठा लीजिए, आयत नंबर 7 की शुरू की आयतें, इन अहसन तुम लि अनफुसिकुम, तुम अगर कोई नेकी या भलाई का काम करोगे ना तो तुम अपने आप के लिए करोगे। देखिए कितनी प्यारी बात है, तुम किसी और के लिए नहीं करोगे, तुम अपने आप के लिए करोगे। ये मत सोचो कि तुम दीन का काम कर रहे हो तो दुनिया वालों का भला कर रहे हो, नो नहीं, तुम ना अल्लाह का भला कर रहे हो, ना उसके रसूल का भला कर रहे हो, ना किसी गैर का, बल्कि तुम अगर नेकी करोगे, भलाई के काम करोगे, आसन दर्जे से करोगे, तो उसका फायदा तुम्हारी जान को ही मिलेगा। ठीक है, ये है अल्लाह की सुन्नत, अल्लाह की सुन्नत इससे पता चल रही है। हाँ, उसके बाद जो है फिर अल्लाह तआला बोले, और ये याद रखो कि अगर तुम जो है वो गुनाह करते रहोगे फिर उसका वबाल भी तुम्हारे ऊपर आएगा, मेरा कुछ नहीं बिगड़ने वाला है। फिर अल्लाह ताला बोले, जब आ गया दूसरा वादा तो हमने बिगाड़ दिए तुम्हारे चेहरों को, और ताकि वो सब दाखिल हो जाए मस्जिद में जैसे जो वो दाखिल हुए थे पहली मर्तबा, और ताकि वो बर्बाद कर दे जिस पर बस चले तुम्हारा, और पूरी तरीके से तुम्हें हलाक व बर्बाद कर दे। देखिए जरा क्या हुआ, पहले इनको जो है काफिरों से मार पड़ी, थोड़ा सा संभल गए, दीन पे आ गए, उसके बाद अल्लाह ताला बोल रहे अच्छा काम करोगे तो तुम्हारे ऊपर, बुरा काम करोगे तो वबाल तुम्हारे ऊपर, इन्होंने फिर बुरे काम करना चालू कर दिए, फिर अल्लाह ताला ने फिर इनके ऊपर जो है वो काफिरों को मुसल्लत कर दिया, और उसके बाद तहस नहस कर दिया इनके घरों को, इनके औलादों को, औरतों को, मस्जिदों को। ये अल्लाह ताला बोल रहे हैं ये तो मेरा रूल है, जब कोई कौम किताब से कट जाती है ना तो मैं उसके साथ यही मामला करता हूँ, फिर दूसरे लोगों के जरिए इनके मुंह पे फिटकार मार करवाता हूँ, और इन दूसरे लोगों के हाथ से इनको मार खिलवाता हूँ। अल्लाह ताला बोले, तुम्हें पता है ये सब कुछ करने वाला जो है वो तुम्हारा रब था, और मुमकिन है कि तुम्हारा रब वो तुम पर रहम कर दे। किस बेस पे? याद रखो अगर तुम दोबारा करोगे ना तो फिर अल्लाह ताला भी तुम्हारे साथ दोबारा यही मामला करेंगे। देखिए कितनी डांट है इन आयतों में। अल्लाह ताला बोल रहे हैं, और बना दिया हमने जहन्नम काफिरों के लिए कैद खाना। अल्लाह अकबर, क्यों? क्योंकि काफिर है ना, दुनिया में अपने मनमानी करता है, अल्लाह के हुक्म पे नहीं चलता, रसूल के हुक्म पे नहीं चलता है, रसूल उसके अंदर नहीं होता है, अपनी मनमानी करता है। तो अल्लाह ताला बोलते हैं, आ जाओ यहाँ मनचाही जिंदगी गुजार लिया, अब तुम आ जाओ मैं तुम्हें अपनी मनचाही जिंदगी वहां दूंगा। अल्लाह ताला आयत नंबर 9 में बता रहे हैं, बेशक ये कुरान
क्या करता है, गाइड करता है, रहनुमाई करता है, हिदायत देता है उस रास्ते की तरफ जो बिल्कुल सीधा रास्ता है। और इसमें खुशखबरी है किसके लिए? हाँ, अल्लाह ताला बोल रहे हैं खुशखबरी दे दो ईमान वालों के लिए। कौन से ईमान वाले? वो जो अमल सहले करते हैं कि उनके लिए बड़ा अजर है, ये खुशखबरी दे दो। हाँ, लेकिन बेशक वो लोग जो ईमान नहीं लाते आखरत पर, तो हमने तैयार किया है उनके लिए दर्दनाक अजाब। और वो सब दुआ करते हैं, यानी वो सब पुकार, और इंसान जो है वो शर को यानी बुराई को पुकारता है अपनी दुआओं से, जैसे कि उसको पुकारना चाहिए खैर। कहने का मतलब इंसान जो है जितनी जल्दी, अल्लाह ताला बोल रहे हैं कि अच्छी दुआएं पूरी करने में, यानी दुआएं जो है वो पूरी करने में जल्दी करता है, तो अल्लाह ताला बोल रहे हैं कि वो बददुआएं भी उतनी जल्दी मांगता है। बेशक इंसान जो है ना बड़ा जल्दबाज है, यानी उसको सब्र नहीं होता है बिल्कुल भी। जिस तरीके से अच्छाइयां मांगता है, बुराइयां भी अपने लिए मांग लेता है, और उसे क्या पता अल्लाह ताला बोल रहे हैं कि ये चीज उसके हक में शर है या मतलब खैर है या शर है। तो क्या पता चला कि इंसान को जल्दबाजी नहीं करनी चाहिए दुआ में। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि इंसान की दुआ अल्लाह ताला कबूल करते रहते हैं जब तक कि वो जल्दी ना करे। सहाबा ने पूछा, या रसूल अल्लाह जल्दी क्या होती है? जल्दी यह है कि वो अपनी जबान से ये जुमला ना निकाले कि अल्लाह तो मेरी सुनता ही नहीं है। जिस दिन बंदे ने जुमला अपनी जबान से निकाल लिया ना, यकीन करिए उसके कबूलियत के दरवाजे बंद हो जाते हैं। फिर अल्लाह ताला उसकी दुआओं को कबूल करना बंद कर देते हैं जब तक कि वो अल्लाह के हुजूर में तौबा ना कर ले, उसको एहसास ना हो जाए कि मैंने खता की है अल्लाह के हुजूर में, मुझे ऐसा जुमला जो है नहीं बोलना चाहिए अल्लाह के लिए कि अल्लाह कबूल नहीं करता है। अल्लाहु अकबर। आयत नंबर 12 में अल्लाह ताला बता रहे हैं, और हमने बनाया रात को और दिन को दो निशानियां। बताइए क्या निशानियां है रात और दिन में? पहले भी मैंने आपको बताया, अगर आपने गौर से आयतें सुनी होंगी पहले के सिपारों की, पहले जो सिपारे गए हैं, तो आपको पता चला होगा कि निशानी ये है कि अल्लाह ताला बोल रहे हैं कि जिस तरीके से रात जो है वो अंधेरी होती है, दिन रोशन होता है, इसी तरीके से जिंदगी में इंसान के उतार चढ़ाव आता है। कभी बहुत बुरे दिन होते हैं तो अल्लाह ताला बोल रहे हैं कि अच्छे दिन की रोशनी आएगी जिंदगी में, और अगर कोई बहुत बुरे हाल में है तो वो इतराए ना, इठलाए ना। हो सकता है अल्लाह ताला जो देता है वो तो लेने की भी ताकत रखता है। वो एकदम बैलेंस रहो, बी मॉडरेट। बहुत ज्यादा है तो इतराओ मत, बहुत कम है तो ना शुक्री मत करो। ओके, कि मेरे पास तो कुछ है नहीं, कुछ है नहीं, जो है उसमें अल्लाह का शुक्र अदा करिए। दोनों हाल में इंसान के हालात अच्छे और बुरे दोनों ही आते हैं। फिर अल्लाह ताला बोल रहे हैं, फिर धुंधला किया हमने रात की निशानी को और बना दिया हमने दिन की निशानी को रोशनी रोशनी देने वाली। क्यों? ताकि तुम मौज मस्ती करो रात में भी दिन में भी, अपनी मर्जी से जिंदगी गुजारो। नो, लितबतगू फज़लम मिन रब्बिकुम। नंबर वन, दिन आने का मकसद अल्लाह ताला बता रहे, नंबर वन ताकि तुम तलाश करो अल्लाह के फजल को, यानी रोजी रोटी का जरिया जो है वो जाकर तलाश करो। और नंबर टू, वलितअलमू अदद सिनीन वल हिसाब, और ताकि तुम मालूम कर लो सालों की गिनती और दिनों का हिसाब। पहले घड़ियां नहीं थी, कैलेंडर्स नहीं थे, तो हाँ दिन, अच्छा सूरज वहां पे पहुंचा, अच्छा साया इतना दिख रहा है, तो नाउ अब अच्छा इतना बज रहा है, 12 बज रहा है, अभी 5 बज गया, अभी असर का टाइम हो गया, अभी मगरिब का और अभी ईशा का टाइम हो गया। इस तरीके से लोग जो है एक जजमेंट करते थे इसके जरिए, और अल्लाह ताला बोल रहे हैं कि इसीलिए मैंने दिन और रात को, सूरज और चांद को बनाया है। ओके, वकुल्लु शैइन फसलनाहु तफसीला, अल्लाह ताला बोल रहे हैं और हर चीज को खोल खोल कर अल्लाह ने तफसील से बयान कर दी। अल्हम्दुलिल्लाह, इस आयत पे तो मेरा बहुत ज्यादा ईमान है कि अल्लाह ताला ने अपनी किताब में एक एक चीज को खोल खोल कर बयान कर दिया है। किसी को कहीं से किसी से कुछ पूछने की जरूरत नहीं है, अगर वो सिर्फ और सिर्फ अल्लाह के कलाम को समझ ले तो उसको जिंदगी गुजारने के लिए किसी के सहारे की जरूरत नहीं पड़ेगी। अल्हम्दुलिल्लाह, यानी अल्लाह की किताब जो है इतनी बेहतरीन है कि किसी की जरूरत नहीं पड़ती उसको। आगे अल्लाह ताला बोले हर इंसान, ओके अब ये भी बहुत प्यारी आयत है, सुनिएगा जरा। अल्लाह ताला बोल रहे हर इंसान लाजिम लगा दिया गया है हमने उसके लिए, यानी लाजिमन लगा रखा है हमने उसके लिए उसका नाम है अमाल उसकी गर्दन में। सोचिए जरा, अल्लाह अकबर, यानी कि एवरी डे अल्लाह ताला हमारे गले में जो है वो फरिश्तों के जरिए एक, जैसे हम चेन में पेंडेंट पहनते हैं ना, उसी तरीके से हमारे नामे अमाल का पेज एवरी डे का लटका दिया जाता है सुबह उठते ही। अब सोचिए आप, कुछ लोग तो होंगे कि जिनका अभी तक लटका ही नहीं क्योंकि उनकी सुबह ही नहीं हुई है। जब भी उनकी सुबह होती है तो सोचिए जरा, जिनकी सुबह दोपहर में होती है आधे दिन का अजर तो वो ऐसे ही वेस्ट कर देते हैं, बचा के आधा दिन। आधे दिन में भी अगर उन्होंने कुछ अच्छे काम नहीं किए तो वो दिन तो हलाकत का दिन उनके हिस्से में जो है ये लगा देते, फरिश्ते लिख देते। उसके बाद जो है वो
वो इंसान खुद अपने नामाए अमाल को, अच्छे काम करके अच्छे अमाल, बुरे काम करके बुरे अमाल, एवरी डे वो पेंडेंट पे जो उसका पेज लटकाया गया है उसमें लिखता है वो। अल्लाह अकबर, सोचिए जरा आपकी सुबह कब हुई, सुबह से आपने क्या काम किया, उस पेंडेंट के पेज में सब लिखा जा रहा है। अल्लाह ताला बोल रहे हैं करेंगे क्या उसका, अल्लाह ताला ने सब जमा करके रखा है। ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا, और हम निकालेंगे उसे उसे कयामत के दिन किताब की शक्ल में और रख दी जाएगी उसके सामने जिसके ऊपर लटकाया गया था, खोल कर रख दी जाएगी, नशर कर दी जाएगी। अल्लाह ताला का हुक्म होगा, इक्रा किताबक, कहा जाएगा पढ़ ले तेरा नाम है अमल, काफ़ी है तू आज खुद तेरा हिसाब लेने के लिए। अल्लाह अकबर, फौरन दुआ करिए, अल्लाहुम्मा हासिबना हिसाब यसीरा, अल्लाहुम्मा हासिबना हिसाब यसीरा, ए अल्लाह तू मेरा आसान हिसाब लेना, मुझे नहीं पता मैं अपने नामे अमल में क्या लिखती जा रही हूँ, क्या लिखती जा रही हूँ। और देखिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि हर हर शख्स, हर नफ्स जब वो सुबह उठती है तो वो दिन उसके ऊपर जो है वो कर्ज होता है, ओके, कर्ज होता है, चाहे तो वो अच्छे काम करके अपने आप को आग से रिहा कर ले उस दिन, उस दिन, या तो बुरे काम करके अपने आप को जहन्नम का मुस्तहिक बना ले। एक दिन को भी वेस्ट मत करिए, एवरी डे इज वेरी इंपॉर्टेंट डे, वेरी इंपॉर्टेंट डे। ओके, नेक्स्ट आयत में अल्लाह ताला फरमा रहा है, आयत नंबर 15 में अल्लाह ताला फरमा रहे हैं, फिर जिसने भी हिदायत पाई, फिर दर हकीकत उसकी हिदायत हासिल, वो जो हिदायत हासिल करेगा वो उसके नफ्स के लिए भला होगा। बार बार ये आपको अंदाज मिल रहा है, देखिए तुम अगर हिदायत पे चलोगे तुम्हारे खुद के लिए अच्छा होगा, और जो अपने आप को भटकाए रखेगा, गुमराही पर पड़े रहेगा, तो उसकी गुमराही का बवाल उसके ऊपर ही आने वाला है। क्यों? वला तज़िर वाज़िरा विज़्रा उख़्रा, क्योंकि कोई भी बोझ उठाएगा नहीं, कोई भी बोझ उठाने वाली किसी दूसरे का बोझ, दैट्स इट, खत्म बात सारी। आप अच्छा काम करोगे, मैं बुरे काम करूंगी, तो मेरे गुनाह का बोझ आप नहीं उठाने वाले और ना ही आपकी नेकियां मुझे मिलने वाली है, और उसके बाद अगर मैं कुछ अच्छा काम करूँ तो आपको मिलने वाला नहीं है और आपके बुरे काम का बोझ मुझे उठाना नहीं है। कितनी क्लियर कट बातें। फिर आज जिन लोगों ने, कुछ शख्सियतों ने जो है ऐसा गफलत में डाल रखा है, कर लो जो तुम्हें करने का, तुम्हारे गुनाहों का बोझ अपने कंधे पे हम ले लेंगे, झूठ बोल रहे हैं वो लोग, दुनिया में आपको झूठ में फंसा रहे हैं, झूठ बोल रहे हैं। अभी अपनी आँख खोल लीजिए, आप जो अच्छा काम करेंगे आपको मिलेगा, बुरा करेंगे आपको मिलेगा, कोई आपको नहीं उठाने वाला आपके गुनाहों को। अल्लाह ताला नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बोल रहे हैं, वमा कुन्ना मुअज़्ज़िबीन हत्ता नबअथ रसूला, और नहीं हम ऐसे के अजाब दे दें यहाँ तक के हम जो है वो रसूलों को भेज दें। बहुत खूबसूरत सुन्नत है अल्लाह की। अल्लाह ताला किसी कौम को यूं ही जो है वो अजाब नहीं देते हैं इस सूरत में कि रसूल की तालीमात उन तक पहुंची नहीं है, अल्लाह की किताब पहुंची नहीं, ये अल्लाह की सुन्नत है। हाँ, लेकिन मालूमात होने के बाद जो इंसान अमल नहीं करता ना, फिर अल्लाह की पकड़ बहुत जबरदस्त है। और अगर हम इरादा करें कि हम हलाक करते किसी बस्ती को, तो पहले हम हमारा हुक्म भेजते हैं किस पर, पता है, खुशहाल लोगों पर। लेकिन जब वो नाफरमानी में पड़े रहते हैं तो हक साबित हो जाता है इस, यानी उस आबादी पर अजाब का, अजाब की बात साबित हो जाती है। फिर हम क्या कर देते हैं, हम बिल्कुल बर्बाद कर देते हैं पूरी तरीके से उस बस्ती को। देखिए क्या बात हो गई, या अल्लाह, अल्लाह तआला बोल रहे हैं जब अजाब होता है ना, हलाकत किसी बस्ती की, किसी एरिया की होती है ना, सबसे पहले अल्लाह ताला ना उसके मुतरफीहा जो होते ना, इतराने वाले, खुशहाल लोग, अमीर लोग, उन पर अल्लाह ताला सबसे ज्यादा अजाब भेजते। क्यों पता है? क्योंकि उनको अल्लाह ने इतना नवाजा और उन्होंने उसके हक को अदा नहीं किया, और सारी अपनी खुशहाली को, अपने वेलनेस को और अपने माल को उन्होंने गलत चीज में इस्तेमाल किया, ऐशो आराम में, पार्टी शार्टी, इसमें बेहयाई के काम, तो इसीलिए तो इनके ऊपर ज्यादा अजाब आता है। इसीलिए अल्लाह ताला बोल रहे हैं, हाँ जो लोग इसका सही इस्तेमाल करते हैं तो अल्लाह ताला उनमें से बचा लेता है, हालांकि उस बस्ती में वो होते हुए भी अल्लाह ताला उन लोगों को बचा लेते हैं। और जरा इनको बताओ, और कितनी ही बस्तियां ऐसी थी कि हमने उन्हें हलाक किया नूह अलैहिस्सलाम के बाद, और काफी है आपका रब अपने बंदों के गुनाहों की खबर रखने वाला और देखने वाला। आपको और मुझे किसी के गुनाहों पर, बुरे आमाल पर नजर रखने की कोई जरूरत नहीं है। क्यों? आप अपने गुनाह पर, अपनी बुरी आदतों पर और अपनी तरफ निगाह रखिए। इन शॉर्ट जैसे लोग कहते हैं ना, अपने गिरेबां में झांकते रहो। क्यों? ताकि मेरे खुद की इस्लाह होते रहे,
अल्लाह के बंदों को देखना छोड़ दो, वो तो ऐसी वो तो वैसी, वो तो इतने बुरे काम करती, वो ये करती वो करती। अल्लाह ताला बोले तुम्हें क्यों फिक्र है मेरे बंदों के गुनाहों की, अरे मैं देख रहा हूँ ना, तुम अपनी फिक्र करो कि तुम क्या कर रहे हो। अब अगली आयत भी बहुत ही प्यारी, बहुत अल्लाह ताला बहुत प्यारी बात बता रहे हैं, जो है वो चाहता है जल्द मिल जाने वाली दुनिया। देखिए दुनिया को अल्लाह ताला ने क्या कहा, जल्द हासिल होने वाली, क्या अल्फाज अल्लाह ने यूज किया, देखिए जरा दुनिया के लिए जल्द हासिल होने वाली। इंसान दुनिया को इतना बिलीव क्यों करता है, पता है आपको क्यों इतना बिलीव करता है, इसलिए कि जो वो चीज करा, फॉर एग्जाम्पल कि अगर मुझे एक सूट लेना है मेरे लिए, मैंने जो है वो यानी दिन रात खपा दी, इतनी मेहनत करी मार्केटिंग में शॉपिंग में, और उसके बाद मेरे दिन भी गया, एनर्जी भी गई, एफर्ट्स भी गया, सब कुछ गया, माल भी गया मेरा, लेकिन उसके रिटर्न में मुझे मेरा वो सूट तो मिल गया ना जो मुझे चाहिए था, मुझे ऐसा लगा ओ थैंक्स अल्लाह, मतलब मेरी एफर्ट्स सब मुझे दिख रही है, दिख रही है ना, आपने इतना वक्त खपाया, माल खपाया, एनर्जी खपाई, तो वो दिख रहा है आपको सामने, वो सूट मिल गया आपको। लेकिन आखिरत का मामला थोड़ा सा डिफरेंट है, कैसे, इस तरीके से डिफरेंट है कि वो चीजें आपको नजर नहीं आती। अल्लाह ताला बोल रहे डू दिस देन आई विल गिव दिस, लेकिन आपको वो नजर नहीं आ रहा है, इसलिए उसको जो क्या करना है, मतलब थोड़ा सा मुश्किल लगता है इंसान को उसको बिलीव करना और उस पर जो है थोड़ा सा यकीन करना। अल्लाह ताला बोल रहे हैं लेकिन मेरी सुन्नत ये है कि जो वो चाहता है दुनिया, जल्द मिलने वाली दुनिया, तो जल्दी हम उसको दे देते हैं इस दुनिया में जितना हम चाहें। देखिए ठीक है, एक इंसान दुनिया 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 डिसबिलीवर, जो लोग अल्लाह को नहीं मानते, आप सोचोगे देखो जरा कुछ, अगर मैं हस्ती का नाम ना लेते हुए अगर आपसे कहूं तो शायद आपको समझदार का इशारा काफी है, कुछ ऐसे बड़ी बड़ी हस्तियां हैं जो इतनी वेल ऑफ है, करोड़पति, दुनिया के नंबर वन नंबर टू पे गिने जाते हैं माल और दौलत के हिसाब से, अल्लाह उन्होंने मांगी तो अल्लाह ताला ने दे, हालांकि वो अल्लाह से नहीं मांग रहे, किसी और से जाके किसी बुत के सामने मांग रहे, लेकिन अल्लाह ताला ये बोल रहे हैं कि वो मांगता है हालांकि मैं ही उसको दे रहा हूँ। हाँ लेकिन आपको शायद तसल्ली आ जाए, आप कभी किसी मालदार के सामने आंख और मुंह नहीं खोलेंगे अगर अगली आयत आपको समझ आ जाए। अल्लाह ताला बोल रहे जितना हम चाहते दे देते हैं, लिमन नुरीद थुम्मा जअलना लहू जहन्नम, खत्म बात सारी, लेकिन जिसके लिए हम चाहे ना फिर हम उसको जो है जहन्नम उसके लिए हमने बना दी है, और वो दाखिल होगा उसमें धुतकारा हुआ, मलामत करता हुआ, एकदम रुस्वा करके, एकदम धुतकार के अल्लाह ताला उसको जहन्नम में डाल देंगे। आपका दिल करेगा आप किसी मालदार को माल दे करके, हाय अल्लाह तूने मुझे क्यों नहीं दिया इतना, क्यों मुझे तूने ऐसा बनाया, नहीं, आपकी जबान से यकीन करिए जुमला कभी किसी मालदार को देख कर नहीं लिख लेगा, और वो मालदार माल के साथ साथ डिसबिलीवियर है, मतलब अल्लाह को मानने वाला भी नहीं है। अल्लाह का शुक्र अदा करिए, अल्लाह ने आपको थोड़ा दिया है लेकिन ईमान की जो सबसे बड़ी दौलत है वो तो आपको दिए ना, यकीन करिए जिसको ईमान की दौलत समझ आ गई ना, फिर इसको दुनिया की दौलत को कुछ भी वो वैल्यू नहीं देता है। ईमान की दौलत, दीन की दौलत, अल्लाह की किताब की समझ, किताब और सुन्नत की दौलत जिसको मिल गई, यकीन करिए उसको माल और मता तो बोले कुछ नहीं, मैं मर जाऊंगी तो सिर्फ ये चीजें मेरे साथ जानी है, वो मेरा घर बार और कुछ भी मेरे जो है वो दूसरे जो है असबाब वो मेरे साथ जाने वाले नहीं है। हाँ लेकिन अल्लाह ताला बोले वमन अराद अल आखिरा, और जो भी चाहता है आखिरत, देख ले बहुत गौर से सुनिएगा मेरी बात, शायद आपको खुलासा हो जाए इस चीज का। अल्लाह ताला बोल रहे हैं कि जो भी शख्स वो आखिरत चाहता है हम उसको नहीं देते हैं, क्यों, क्योंकि आखिरत आपको ना ख्वाबों के बेस पे मिलेगी जन्नत, आखिरत की जन्नत ना आपके विशेष पे मिलेगी, ना आपकी थिंकिंग पे मिलेगी, ना आपके गुमान पे मिलेगी, और ना किसी ने आपसे वादा किया उस पर मिलेगी। आप बोलोगे हाय है ये क्या बात हो गई, अब तक तो मैं सोच रही थी कि मैं उम्मत मोहम्मदिया हूँ तो मैं जन्नत में चले जाऊंगी, वो पीर साहब ने तो मुझे सर्टिफाइड कर दिया है कि तुम जन्नत में जाओगी, अरे वो उन्होंने तो कहा था कि तुम कर लो जो करने का है तुम जन्नत में चले जाओगे, तो या तो ठीक है आप उनकी बात मान लीजिए या अल्लाह ताला जो बोल रहे उसकी बात मान लीजिए, इट्स योर चॉइस। अल्लाह ताला बोल रहे आखिरत तुम्हारी चाहत पे नहीं दूंगा, क्यों, क्योंकि वह शर्त नंबर वन कि उस वो जिसको अगर जन्नत की चाहत है तो करनी पड़ेगी, नंबर वन शर्त, और
उस जैसी कोशिश करनी पड़ेगी जिसको जिस दर्जे का जन्नत चाहिए, उसको दुनिया में अल्लाह के रास्ते में उस दर्जे की कोशिश करनी पड़ेगी, शर्त नंबर वन। शर्त नंबर टू कि वो मोमिन भी हो, ईमान वाला भी हो। अल्लाह ताला बोल रहे, देख लो, मोमिन भी हो, दोनों शर्त अगर हैं, तुम दीन का नाम ले लेके अच्छे अच्छे काम कर रहे हो और तुम बाद में पता चला कि ना तुम्हारा ईमान अल्लाह पे है, ना नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे, ना आखरत पे, सारा अमाल फुस हो जाएगा तुम्हारा। खूब एक इंसान जो है ईमान वाला है लेकिन जन्नत के लिए कोई कोशिश नहीं कर रहा अल्लाह के रास्ते में, तो वो ईमान उसको काम नहीं देगा। उसने जो कुछ ईमान लाने के बाद जो है कुछ जो जरूरी काम करने के उसने अगर छोड़ दिया, तो जहन्नम से निकाल के अल्लाह ताला जन्नत में डालेंगे, नो डाउट। पीछे हमने देखे, आगे अल्लाह ताला बोल रहे हैं, ये वो लोग हैं कि जिनकी कोशिश की कदर की जाएगी। कितना बड़ा खुलासा अल्लाह ताला कर रहे हैं कि जन्नत आखरत तुम्हें सिर्फ सोच पर नहीं मिलेगी, टूटे फूटे बेकार कामों पे नहीं मिलेगी, दीन से हट के बिदती काम करोगे नहीं मिलेगी तुम्हें, सिर्फ और सिर्फ अल्लाह के रास्ते में जो कोशिश करोगे। और अल्लाह ताला ने देखो एक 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 हद नहीं बांधी, एक पर्टिकुलर नहीं कहा कि नहीं तुमको 100% तुमको दीन पर चलना पड़ेगा, 100% तुमने मेरे अल्लाह के तुमने मेरे कलाम को जो समझा ना उस पर अमल करना पड़ेगा। यकीन करिए पूरी किताब में अल्लाह का मिजाज आपको नहीं मिलेगा। अल्लाह ताला बोले जितनी तुम कोशिश करोगे ना ईमान के साथ, हाँ, लेकिन शर्त ये है, ईमान क्या है कि किताब और सुन्नत पे चल के जितनी कोशिश करोगे उतनी अल्लाह ताला देंगे। आयत का नंबर रेफरेंस के तौर पे आप लिख रखिए किसी को बहुत अच्छे से समझाने के लिए, सूरह बनी इसराइल की आयत नंबर 19, कि जन्नत तुमको ख्वाहिशात पर किसी पीर की शख्सियत के वली को फॉलो करने पर नहीं मिलने वाली है। वेरी क्लियर थिंग, वेरी क्लियर थिंग। आगे अल्लाह ताला बोल रहे हैं कि देखो, हर एक को हमने दी है, यानी अल्लाह ताला बोल रहे हैं हर एक को जो है वो हम दे देते हैं, यानी जो भी जितना चाहता है, और जो कुछ भी इंसान के पास है अल्लाह ताला बोल रहे हैं कि चाहे वो दुनिया चाहता हो चाहे वो आखरत चाहता हो, ये दोनों भी दुनिया और आखरत दोनों अल्लाह की अता करदा है और नहीं है अल्लाह की अता से, यानी अल्लाह ताला बोल रहे हैं अल्लाह की अता ऐसी है, अल्लाह की रहमत ऐसी है कि जो रुकी हुई रोकी जाने वाली नहीं है। कोई ये सोचे कि अरे है मुझसे पहले इतने लोग दीन का काम कर चुके अब तो मेरे लिए अल्लाह के पास कुछ बचा ही नहीं है, तो ये आपकी गलत सोच है। अल्लाह ताला की रहमत जो है, अता जो है, वो रुकती नहीं है बल्कि कंटिन्यूस इंसान को मिलती ही रहती है। अल्लाह ताला अपनी अता के अता जो अल्लाह ताला जो हमें अता कर रहे हैं उसके बाद अल्लाह ताला बता रहे हैं आयत नंबर 21 में, उनसुर कई फजलना बाज़ुहुम अला बाज़, कि देखो किस तरह हमने फजीलत दी उनको एक दूसरे पर, और आखरत में यकीनन बहुत बड़ा दर्जा है और बहुत बड़ी फजीलत होगी। ये दीन के काम करने वालों के लिए खुशखबरी है। अल्लाह ताला बता रहे हैं, और नहीं तुम बनाओ अल्लाह के साथ माबूद दूसरे, और न तुम बैठे रह वरना तुम बैठे रह जाओगे बदहाल और रुसवा किए हुए। यानी अगर जो इंसान अल्लाह के साथ दूसरों को पुकारता है तो अल्लाह के साथ अल्लाह ताला उसके साथ मामला ये करेंगे कि वो बिल्कुल धुतकारा हुआ बदहाल इस तरीके से बैठा रह जाएगा। और फैसला कर दिया आपके रब ने कि नहीं तुम, यानी अल्लाह ताला ने जो है वो ये इस बात का फैसला कर दिया। इस तरीके से ये जो अगली आयतें आ रही हैं ये बनी इसराइल को जो एक 10 कमांड्स दिए गए थे, अल्लाह ने उनसे 10 कमेंटमेंट्स जो लिए थे उसके बारे में बताई जा रही है। नंबर वन इस अल्लाह ताला ने आप यानी आपके रब ने जो है वो फैसला कर दिया था या हुक्म दिया था कि नहीं तुम सब इबादत करो मगर सिर्फ उसकी, और वालदैन के साथ एहसान का सलूक करो, और अगर वो पहुंच जाए बड़ी उम्र को दोनों में से कोई एक या दोनों, फिर नहीं तुम कहो उनके लिए उफ, और नहीं तुम झिड़को उन दोनों को और कहो उन दोनों के लिए बात बब्बा इज्जत, बहुत अदब वाली बात कहो, और फैलाए रखना उन दोनों के लिए अपने बाजुओं को आजीज़ी से अपने बाजुओं को फैलाए रखना, और मेहरबानी के साथ और दुआ करते रहना, रब्बिरहमहुमा कमा रब्बयानी सगीरा, ऐ मेरे रब रहम कर उन दोनों पर जैसे उन दोनों ने पाला मुझे बचपन में। ये देखिए वालदैन के हकूक़ की बात जितनी खूबसूरती से बनी इसराइल में मैंने पढ़ा है कुरान में और कहीं पर नहीं आई है। ये कहा गया कि वालदैन के साथ एहसान का सलूक करो। ये देखिए कि इतने हकूक़ यहाँ पे बताए गए हैं वालदैन के, तो इंसान सोचता है कि अरे जब दीन पे क्या होता है, पता है जब एक होता है कि बच्चे दीन पर आ गए पेरेंट्स दीन पर नहीं है, फिर ये दीन जो है पेरेंट्स और बच्चों के बीच में आ जाती है, फिर बच्चों को ऐसा लगता है कि हम माँ बाप की बात नहीं मान रहे तो कुछ गलत तो नहीं कर रहे। तो ये देखिए कि अब्बा ने पेरेंट्स के साथ वालिदैन के साथ एहसान का सलूक कहा है,
उनकी आपको इबादत नहीं करनी है, उनके साथ अच्छा सलूक करना है लेकिन उनकी इबादत नहीं करनी है, मतलब उनका अदब करना है आपको। इबादत यानी अगर वो आगे जाके सूरह लुकमान में इंशाल्लाह पढ़ेंगे, वो आपको अगर कह रहे हैं कि मतलब शिर्क करो, बिदत करो और दीन में गलत गलत काम करो, तो आपको उनकी बात बिल्कुल नहीं मान रहा है। ये बहुत क्लियर कट अल्लाह ताला सूरह लुकमान में बता रहे हैं। फिर ये कहा गया कि पेरेंट्स, ये देखिए कि कितना ऐसा कहा गया कि उफ़ उफ़ तक मत कहो। उफ़ तो कोई वर्ड भी नहीं है, सिर्फ एक साउंड है मुँह से निकलता है। तो आज क्या हाल है बच्चों का? फिर तो कहते हैं पेरेंट्स को, आपको तो कुछ समझ में नहीं आता है, आपको कैसे मैं समझाऊँ। यानी कि अब बच्चे इतने बड़े हो गए पेरेंट्स के आगे कि वो इतनी बातें समझने लगे। देखिए हक बात आप कहिए पेरेंट्स को, हक बात कहने से पीछे मत हटिए। फिर पेरेंट्स आपके नाराज़ हो या कुछ भी हो, आपको दीन से हटके उनसे बात नहीं करनी है, गलत चीज़ में उनका साथ नहीं देना है। हाँ, लेकिन एहसान का सलूक उनसे साथ करते रहना है, ज़बान दराजी नहीं करनी है, बड़े एहतराम से बात करना है। उनके सामने कहा जाता है कि ऐसे खड़े रहो जैसे कोई ग़ुलाम खड़ा रहता है, और अपने बाजू उनके लिए फैला के रखो। यानी ये देखिए कि तुम चाहते हो ज़िंदगी में बहुत तरक्की करना, तो जिस तरीके से परिंदा उड़ने से पहले अपने बाजू को सुकेड़ता है ना, उसके बाद पैर फैला कर उड़ता है, तो बिल्कुल एक परिंदा कैसे सुकड़ कर बिल्कुल ऐसा बैठता है, तो पेरेंट्स के सामने उस तरीके से बैठिए। इतनी खूबसूरत दुआ यहाँ पर जो बताई गई है पेरेंट्स के ताल्लुक से, रब्बिरहमहुमा कमा रब्बयानी सगीरा, अल्लाह रहम कर मेरे पेरेंट्स पर जैसे उन दोनों ने मुझे बचपन में पाला है। कितनी रहम किया उन्होंने मुझे, मैंने उनको इतना रातों रात परेशान किया, किस तरीके से उन्होंने मुझे पाला है। तो मुझे तो तौफीक दे कि मैं अपने पेरेंट्स के साथ वही नरमी से पेश आऊँ। अल्लाह अकबर। उसके बाद अल्लाह ताला हुक्म दे रहे हैं, हाँ रब्बिकुम, और तुम्हारे रब, तुम्हारा रब खूब अच्छी तरीके से जानता है जो तुम्हारे नफ्स है। ये जो बात मैं अभी बता रही थी ना आपको कि हाँ ठीक है उनके साथ उसने सलूक तो आपको करना है लेकिन उनकी इबादत नहीं करनी है, और अगर आप उनको समझो कि दीन की वजह से अगर कोई आप पे अनबन हो रही है, अल्लाह ताला बोलते तुम्हारा रब तो तुम्हारी मतलब दिल में क्या है बात जानता है उसको। अगर तुम हो नेक फिर बेशक अल्लाह है, बेशक अल्लाह है तौबा करके पलट करके आने वालों को गफूर रहीम है। जो लोग तौबा करके पलट जाते हैं अल्लाह की तरफ, तो अल्लाह ताला उनके लिए बख्शने वाला है। और दो हक दो, किसको? रिश्तेदारों को, करीब वालों को उसका हक दो, मिस्कीनों को, रास्ते के मुसाफिर को, और फजूल खर्ची मत करो, अल्लाह ताला बोल रहे हैं, और ना तुम करो फजूल खर्ची किसी भी तरीके की, ठीक है, मना किया गया है। ओके, बेशक क्यों अल्लाह ताला मना करे? क्योंकि बेशक फजूल खर्ची करने वाला तो शैतान का भाई होता है, और शैतान अपने रब का बहुत नाशुक्र है। देखिए ज़रा फिर क्या करे इंसान, खर्च में एतदाल रखें, बिल्कुल बहुत ज़्यादा ऐसा खर्च भी ना कर दे, और बहुत ज़्यादा एकदम कंजूसी भी ना करें कि बिल्कुल जो है वो एकदम जाके अपने आप को जो हलाकत में डाल दे कंजूसी करके। ओके, देखिए अल्लाह ताला बोल रहे हैं कि बाज़ लोग अमीरी में खुश होते हैं, बाज़ लोग गरीबी में खुश होते हैं। अल्लाह की जो बाँट है वो बहुत एतदाल वाली है, बहुत इंसाफ वाली है। कुछ लोग अमीरी में खुश होकर नाशुक्री करते तो अल्लाह ताला उनसे इंतकाम लेता है, और कुछ लोग गरीबी में भी अगर नाशुक्री करते तो अल्लाह ताला और जो है उनके उनके साथ भी इंतकाम लेते हैं। अल्लाह ताला बोल रहे हैं, और अगर तुझे एराज़ करना हो उन लोगों से, यानी अगर समझो कि रिश्तेदार तुम्हारे पास आए हैं और तुम्हारे पास कुछ है नहीं उनको देने को, तो अल्लाह ताला बोल रहे हैं अगर तुम्हें उन्हें मना करना है, ठीक है, अच्छा तुम इस हालत में हो कि तुम खुद अभी अल्लाह की रहमत की तलाश में हो, यानी तुम खुद उम्मीदवार हो कि मेरा रब मुझे अता करे तो मैं आपको दूँ। होते हैं कुछ लोगों को हमारी जाहिरदारी देखकर रिश्तेदारों को ऐसा लगता है हमारे पास बहुत माल है, और फिर वो आपसे बहुत मुतालबे करते हैं, बहुत ज़्यादा जो है वो डिमांड करने लगते हैं, तो अल्लाह ताला बोल रहे हैं अगर तुम्हारे पास नहीं है, ठीक है, तो उनसे बहुत अच्छे से उनको मना करो, और बात नरमी से कहो, एकदम अच्छे से कह दो नहीं मेरे पास अभी इंशाल्लाह रहेगा तो मैं आपको दे दूँगी। ओके, अच्छा फिर उसके बाद अल्लाह ताला बोल रहे हैं, और ना रखो अपने हाथों को बंधा हुआ, यानी इतनी भी कंजूसी मत करो अब कि तुम्हारी ये जो है माल तुम जमा कर रहे हो तुम्हारे लिए बबाल का काम हो जाए और यही तुम्हारे गर्दनों में तौक बन के डाला जाए, और ना इतना ज़्यादा हाथ खोल के खर्च करो, इतना ज़्यादा मत बांट दो कि तुम जो है वो बैठे रह जाओ हाथ मलते हुए पछताते हुए कि तुम्हें दूसरों से भी मांगना पड़े। बेशक आपका रब वो रिस्क देता है जिसके लिए वो चाहता है बहुत ज़्यादा खुश अदा करके, और जिसको चाहता है महदूद देता है, लिमिटेड देते हैं, जिसको जो भी मिला है सब उसके लिए आजमाइश है। अल्लाह को बेहतर पता है कि मेरा ये बंदा कितने में खुश होगा, इसकी ज़रूरत कितने में पूरी होगी। तो ये देखिए कि अल्लाह ने जो कुछ भी दिया है उसके रज़ा पे राज़ी रहिए, और अल्लाह की बात इंसाफ वाली है। हो सकता है कि देखिए बहुत ज़्यादा जिसके पास काम है उसको ज़्यादा मिल जाए, तो हो सकता है अल्लाह को पुकारना ही जो है वो छोड़ दें, नाशुक्री पे आ जाए। बेशक अल्लाह अपने बंदों को जो है वो देख रहा है और बाखबर है उससे। फिर उसके बाद आगे अगला जो अहकाम आप दिया गया है उनमें से एक हुक्म ये है कि और नहीं तुम कत्ल करो तुम्हारी औलादों का मुफलिसी के डर से,
कि रिस्क में तंगी है तो तुम मतलब औलाद को कत्ल कर दो, कौन पालेगा। फिर वो पॉलिसी निकाली गई कि दो बच्चे सुखी परिवार। क्या ये इंसान आज क्या ये इंसान ने पॉलिसी निकाली है। और आगे चल के अगर कुछ ऐसी अर्ली एकदम और बड़ी एज में अगर एक बच्चा मर गया तो क्या करेंगे आप, और दूसरा भी ना रहा तो ये सब पॉलिसियों पे ध्यान मत दीजिए। अल्लाह ताला बोले हम तुम्हें रिस्क देते हैं, उनको भी देंगे, वो अपने हिस्से का लेकर आएंगे, तुम क्यों फिक्र कर रहे हो। बेशक कत्ल उनका है बहुत बड़ा गुनाह, बहुत बड़ी खता है, और नहीं तुम करीब जाओ जीना के। देखिए ये जो है जीना के करीब जाने को जो मना किया जा रहा है कि अब ऐसे ऐसे टेक्निक्स निकल गई है कि जैसे कि कुछ भी करे इंसान और प्रेग्नेंट औरतें हो तो भी, यानी कि किसी किस तरीके से जो है बच्चों को कत्ल कर देती हैं, तो फिर उसके उनके ऐसे लोगों के लिए जीना आम हो गया कि अब ऐसे टेक्निक्स निकल गए, ऐसे तरीके निकल गए कि उनको ना उनके प्रेगनेंसी का पता नहीं चलेगा। तो अल्लाह ताला बोले नहीं, जिना के करीब मत जाओ, भले ये चीज़ें तुम्हारे लिए आसान हो गई, बेशक वो बेहयाई का काम है और बहुत बुरा रास्ता है। और नहीं तुम कत्ल करो किसी भी जान का जो अल्लाह ने हराम किया, हाँ लेकिन हक के साथ, यानी अगर जहाँ हक है तुम्हें अगर तुम्हें हासिल है कि जैसे जो अल्लाह ने परमिशन दिया कत्ल के बदले में कत्ल या जो कुछ भी टर्म्स एंड कंडीशन है, उसके अलावा जो है वो कत्ल नहीं करना चाहिए। हाँ सुन रखो कि और जो भी कत्ल किया बेकसूर ज़बरदस्ती, तो बेशक अल्लाह ने बनाया है उसके वारिसों को, यानी अल्लाह ने परमिशन दी है उसके घर वालों को कि वो बदला लेने का इख्तियार रखता है, लेकिन ना ज़्यादती करे कत्ल के मामले में। अगर बदला लेने का अल्लाह ने हुक्म दिया है उसको उसके घर वालों को, तो कत्ल के मामले में ज़्यादती ना करे, बेशक अल्लाह जो है उसका अल्लाह ने उसकी मदद की है, अल्लाह उसकी मदद करेगा। ओके, और नहीं तुम करीब जाओ यतीमों के माल के, वो जो बेहतरीन तरीका है, अगर तुम्हें यतीमों का माल अगर इस्तेमाल करना भी है तो जो बेहतरीन तरीका है उस तरीके से कर सकते हो। कब तक यतीमों के माल के करीब मत जाओ, यानी उनको इस्तेमाल मत करो, मिस यूज़ मत करो, जब तक कि वो अपनी समझदारी की उम्र को ना पहुँच जाए। और पूरा करो अहद, बेशक अहद के मामले में जो है वो सवाल किया जाएगा। सोचिए ज़रा कितनी बड़ी बात है। आयत नंबर 34 में अल्लाह ताला बता रहे हैं कि ये देखिए, अगर आपने किसी से कमिटमेंट किया है, आपने अगर किसी से कोई एग्रीमेंट किया है, कोई वादा किया है, उसके बारे में सवाल किया जाएगा। समाज में एक जो फितना फैला हुआ है मंगनी और शादी, तो ये भी तो एक अहद है। एक दूसरे से हम अहद लेते हैं, एक दूसरे से कमिटमेंट करते हैं, एक दूसरे के साथ एग्रीमेंट होता है, अल्लाह ताला बोलते हैं उसको पूरा किया करो। और आज लोगों ने कितना इसको खेल बना रखा है, मंगनी शादी को जब जी चाह जब कर लिया, जब जी चाह जब तोड़ दिया। अल्लाह की पनाह, खौफ आना चाहिए ऐसे लोगों को कि अल्लाह ताला उनके बारे में सवाल करेगा। और पूरा करो नाप, और जब भी नापो तुम, और वज़न करो इंसाफ के साथ, सीधे तराजू के साथ, इसी में खैर है, ये ऐसा करना बेहतरीन है तुम्हारे लिए और ज़्यादा बेहतर है अंजाम के लिहाज से। और नहीं तुम्हें, और अगर अब अल्लाह ताला यहाँ पे बता रहे कि देखो किसी ख्याल पर पहुंचकर तुम जो है अपना ख्याल जाहिर मत करो, किसी नतीजे पर पहुंचकर अपने ख्याल को जाहिर मत करो जिसका तुम्हें इल्म नहीं है। बेशक अल्लाह खूब सुनता और देख रहा है, और दिल की कैफियत को अल्लाह ताला जानता है। सब के सब हैं जिनके बारे में सवाल किया जाएगा, बहुत बड़ी बात है ये, अहद के बारे में सवाल किया जाएगा। फिर उसके बाद अगर आपने आपके नतीजे में कोई बात नहीं है, आपको किसी बात का शऊर नहीं है, किसी बात का इल्म नहीं है, तो आप ये बातें भी लोगों में मत फैलाइए, बेशक इसके बारे में भी अल्लाह ताला सवाल करेंगे। और नहीं तो चल ज़मीन में अकड़ता हुआ इतराता हुआ, बेशक अल्लाह नहीं पसंद करता है ज़मीन में अकड़ के चलने वाले को, हर हरगिज़ नहीं तू पहुँच सकता है पहाड़ की लंबाई को। ये क्या बात है, कुछ लोग अपने आप को इतना बड़ा समझते हैं और ज़मीन में ऐसे अकड़ के चलते हैं कि सोचते हैं आए कोई माई का लाल है हमारे कोई मुकाबले में। अल्लाह ताला बोलते नहीं, मुझे ये अंदाज़ बिल्कुल पसंद नहीं है, तू मिट्टी का है, मिट्टी के ज़मीन में चल रहा है, आजीज़े से चल। अल्लाह ताला बोले ये सारे बुरे काम हैं अल्लाह के नज़दीक और बहुत नापसंदीदा है, मत किया करो ऐसा। ओके, ये बातें वो हैं जो हम वही कर रहे हैं आपकी तरफ, आपके रब की तरफ से, और ये हिकमत से भरपूर बातें। देखिए कितनी हिकमत की बातें, कितने एटिकेट्स, कितने अदब मैनर्स हमको सिखाए गए हैं। अल्लाह ताला बोल रहे हैं और नहीं तो बना अल्लाह के साथ दूसरे माबूदों को, फिर ना ऐसा ना हो कि तू पड़ा रह जाए जहन्नम में मलामत किया और धुतकारा हुआ। देखिए ज़रा बार बार बात आ रही है, अल्लाह के साथ किसी को मत पुकारो, किसी को मत पुकारो। एक बात अल्लाह ताला बोल रहा, अच्छा एक बात बताओ, क्या तू पसंद करता है कि तुम्हारा रब जो है वो, यानी तुम जो है, देखिए आयत नंबर 40 में अल्लाह ताला बता रहे हैं ये अरब वालों का एक शिर्क है, उसकी तरफ जो है वो इशारा किया जा रहा है। फिर क्या तुमने पसंद कर लिया तुम्हारे रब के लिए। आयत नंबर 40 में अल्लाह ताला जो है अरब के एक शिर्क की तरफ इशारा करके बता रहे हैं, तो क्या पसंद किया है तुमने तुम्हें तुम्हारे रब ने, यानी तुम्हारे लिए तुम्हारे रब ने बेटे को पसंद किया है और बना लिया है अपने लिए फरिश्तों को बेटियाँ। ये कैसे तुम क्या बोल रहे हो, बेशक तुम ज़रूर कहते हो बहुत भारी बात, नाउज़ बिल्लाह ये फरिश्तों को अल्लाह की बेटियाँ कहते थे, और चूंकि इनको बेटियाँ पसंद नहीं थी और अपने लिए बेटे बेटे रखते थे और बोलते थे बेटियाँ हैं, फरिश्ते हैं, जो सब अल्लाह की सब बेटियाँ हैं। और दर हकीकत
फेर फेर कर बयान किया हमने इस कुरान में बहुत सारी ऐसी नसीहत भरी बातें, अल्लाह ताला बोल रहे हैं देखो, और नहीं ज़्यादा होता है इन नसीहत भरी बातों से, उन कुरान की बातों से उनका मगर नफ़रत ही भरती रहती है। यानी उन पर जो है अमल की, यानी बिल्कुल अमल की, ऐसे लोगों को जिनके दिल में कुरान से नफ़रत पैदा होती ना, अल्लाह ताला बोलते अमल की तौफीक भी इनसे छिन जाती है, इनको अमल की तौफीक नहीं मिलती है। और देखिए कि लोगों को जो है ना हक़ से दूर कर देती है कौन, कुछ लोगों को जो कुरान समझ नहीं आता या दिल में उतारना नहीं चाहते बात, तो ऐसे लोग कुरान से जो है वो दूर हो जाते हैं। आप फरमा दीजिए अगर होता अल्लाह के साथ और कोई माबूद जैसे वो सब कहते हैं, देखिए बहुत गौर करने की बातें, बहुत गौर करने की। तो देखिए इस सूरत में अगर ये सोचने की बात है कि अगर ये दुनिया जो है ज़मीन आसमान का निज़ाम सब चलाने में अल्लाह के साथ दूसरा कोई माबूद होता, इनकी कोई शख्सियत कोई वली होते, तो इस सूरत में तो ज़रूर तलाश, यानी तब तो ज़रूर तलाश में रहते अर्श के इक्तदार हासिल करने में उसकी तरफ कोई रास्ता। यानी देखिए कि अगर कोई और माबूद होता तो एक माबूद दूसरे माबूद से बढ़ चढ़ कर आगे बढ़ने की कोशिश करता ना, तो यानी कि आसमान की तरफ तो दूसरे और यानी अर्श पर एक दूसरे से बढ़कर काम करते, तो यानी कैसी बात है, तुम कैसी कैसी बात करते हो। सुभानह व तआला अम्मा यकूलू उलुवन कबीरा, पाक है उस अल्लाह की ज़ात और बहुत आला है उन तमाम बातों से, और उस जो सब कहते हैं इंतहाई आला और किबरियाई वाला है। बल्कि हाल तो ये है देखो कि तुसब्बिहु लहू माफिस समावात, तुसब्बिहु लहू समावात, तो अल्लाह ताला बोले तस्बीह बयान करते ही रहते हैं अल्लाह के साथ आसमान और ज़मीन और जो कुछ इनके दरमियान है, और नहीं है कोई शय मगर वो तस्बीह करते ही रहती है उसकी तारीफ़ों के साथ, और लेकिन तुम नहीं समझते हो उनकी तस्बीहात को। बेशक अल्लाह बहुत बुरदबार बर्दाश्त करने वाला और गफूर। कितनी प्यारी बात है देखिए ज़रा, यानी ये हवाओं की सरसराहट, ये पानी का झरना जो आवाज़ें आती हैं, यानी एक एक चीज़ अल्लाह ताला बता रहे हैं कि ये देखो कि ये जो ऐसी हैं कि सब अल्लाह की जो है वो बड़ाई बयान कर रहे हैं। एक इंसान है जो सिर्फ अपनी दुनिया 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 में लगा हुआ है, बाकी दुनिया की तमाम चीज़ें जो है वो अल्लाह की तस्बीहात करती है। ज़रा आप भी और मैं भी कर लें, सुभानल्लाहि व बिहम्दिही, सुभानल्लाहिल अज़ीम, सुभानल्लाहि व बिहम्दिही अदद खल्क़िही व रिदा नफ्सिही व ज़ीनत अर्शिही व मिदाद कलिमातिही, आमीन या रब्बी। देखिए अगली आयत में अल्लाह ताला जो है अब कुछ कुरान के ताल्लुक से बातें, और आप अगर गौर कर रही हों कि सूरह बनी इसराइल में हम ज़्यादातर कुरान का तस्करा बहुत ज़्यादा पढ़ रहे हैं। अल्लाह ताला फरमा रहे हैं वइज़ा क़रअ्तल क़ुरआन जअलना बैनका व बैनल्लज़ीन ला युमिनून बिलआखिरति हिजाबं मस्तूरा, और जब जब आप कुरान पढ़ते हैं और जब जब आप पढ़ते हैं कुरान, तो हम डाल देते हैं आपके दरमियान और उन लोगों के दरमियान जो इसको मानते नहीं हैं और ना आखरत को मानते हैं, एक हिजाब छुपा हुआ हम डाल देते हैं। क्यों? क्योंकि देखिए ऐसे कुछ लोगों का मामला होता है ना, और डाल देते हैं उनके दिलों पर पर्दा कि वो ना समझ सके उसको जो आप पढ़ रहे हैं, और उनके कानों में एक बोझ भारीपन डाल देते हैं। और जब जब आप ज़िक्र करते हैं आप अपने रब का कुरान में एक अकेले होने का, तो पलट जाते हैं वो अपनी पीठों पर नफ़रत से भरे हुए। कितना फैक्ट है इस आयत में, कितना फैक्ट है। आज भी देखिए कि कुछ लोगों के सामने आप कुरान पेश करो ना, इस वजह से उसको सुनना पसंद नहीं करते, क्योंकि जिन शख्सियतों को जिन पीरों को वलियों को वो पुकारते हैं उनकी कोई बात पूरे कुरान में नहीं है, और इसलिए उनकी ये ना कुरान के ताल्लुक से नफ़रत बढ़ती रहती है। वो बोलते हमें पसंद नहीं आ रहा, हमें समझ नहीं आ रही ये बातें, जबकि अल्लाह ताला बोलते ये मामला हम करते हैं। चूँकि वो सीरियस नहीं होते हैं कुरान के ताल्लुक से, तो इसलिए हम उनको ऐसे उनके कानों में बोझ डालते हैं कि आप पढ़ भी रहे हैं ना, लेकिन उनके कानों तक कोई आवाज़ टकरानी नहीं। अल्लाह अकबर। देखिए ऐसा लोग अल्लाह ताला बोल रहे हैं आपके साथ ये लोग मामला ऐसा करते थे। अल्लाह से दुआ करिए अल्लाह तू हमें ऐसे लोगों में ना शामिल करना, बल्कि तेरे कुरान को सुनकर मैं समझने वाली बनूँ इंशाल्लाह, आमीन। और देखिए कि बहुत ये ताज्जुब की बात है कि जब जब है ना एक अल्लाह का जिक्र करा जाए तो इनकी नफ़रत बढ़ती। क्या है जब देखो जैसे सिर्फ अल्लाह की बातें अल्लाह की बातें, अरे कुछ ऐसी बातें भी तो हो इसके अंदर, जैसे हमारे बुज़ुर्गों की बातें बाप दादा की बातें, ऐसा तो कुछ है नहीं इसमें, इसलिए हमें इंटरेस्ट नहीं आ रहा सुनने का। अल्लाह ताला बोल रहे ठीक है कोई बात नहीं, ओके हमें अच्छी तरह मालूम है किस लिए वो सुनना चाहते हैं जब वो कान धरते हैं आपकी तरफ और जब मशवरा करते हैं,
तब कहने कहते हैं गुनहगार यानी जालिम लोग, ये कहते हैं नहीं तुम पीछे चलते मगर ऐसे आदमी के कि जिस पर जादू कर दिया गया। नाउज बिल्ला, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जो है वो जादू सहर कहा जाता था। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कहते थे कि अरे ये तो ऐसा शख्स है कि गोया कि जैसे ये खुद जादू इसके ऊपर हो गया है, और तुम लोग जो सहाबा जो चलते थे उनके पीछे तो कहते थे तुम ऐसे के पीछे चल रहे हो जिसको जो है वो जादू हो गया है। ओके ठीक है, ये देखिए आज किन लोगों के साथ ऐसा मामला होता है, जो लोग अपने दिल को खोलकर अल्लाह के कलाम को नहीं समझेंगे और बल्कि तासुब में पड़े रहेंगे, फ़िरका वारियत में पड़े रहेंगे और इस तमाम चीज़ों में पड़े रहेंगे, तो यकीन करिए उनको अल्लाह का कलाम कभी समझ नहीं आएगा। अल्लाह ताला बोले देखो, देखिए कैसी कैसी वो बयान करते हैं आपके लिए मिसालें, फिर गुमराह हो गए, नहीं वो इस्तेआत रखते हैं किसी भी रास्ते की। नाउज़ बिल्ला सुम्मा नाउज़ बिल्ला, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भटका हुआ जादू जादू किया हुआ ऐसे ऐसे नाउज़ बिल्ला बातें बनाते थे। आज दीनदार को भी लोग ऐसे ही बोलते हैं, इसके ऊपर तो ऐसा लग रहा है कि हमारे किसी बुज़ुर्गों की फिटकार पड़ी हुई है, किसी बुज़ुर्गों की बद्दुआ लगी हुई है, इसके ऊपर तो मार चढ़ी हुई है, यानी नाउज़ बिल्ला ऐसी ऐसी बातें करते थे। अल्लाह ताला बोल रहे हैं देखो, वक़ालू, और सबसे बड़ी बात इनकी ये सुनो कि वो कहते हैं कि क्या जब हम मर जाएंगे हमारी जो है हड्डियाँ जो चूरा चूरा हो जाएगी, तो एक बात बताओ क्या हम दोबारा नई जो है वो पैदाइश में उठाए जाएंगे, ये बताते थे। ओके, ये ऐसी बातें इनकी थी, बोलते थे हाउ इट इज़ पॉसिबल, ये कैसा पॉसिबल है। अल्लाह ताला बोले नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को, आप फरमा दीजिए तुम हो जाओ चाहे पत्थर चाहे लोहा या मखलूक जो उससे बड़ी और मजबूत हो, तुम्हारे जहन में तुम्हारे दिल में इससे भी मजबूत कोई चीज़ है लोहे से पत्थर से, फिर कह दो उनसे, फिर ज़रूर वो सब कहेंगे कौन लौटाए लाएगा हमें। यानी अल्लाह ताला बोल रहे हैं कि एक ऐसी, अब ये इशारा किया जा रहा है दूसरी उन धातों की तरफ भी, ऐसी कुछ चीज़ों की तरफ जो अल्लाह ने इशारा कर दिया कि इन फ्यूचर तुम लोहे और पत्थर से ज़्यादा दूसरी धातें हैं वो भी तुम्हें जो है दिखाई देंगी, उससे मजबूत से मजबूत चीज़ भी बन जाओगे ना, तो ज़रूर बस ज़रूर जो है जिसने तुम्हें पहली दफ़ा पैदा किया वो दोबारा तुम्हें वापस ज़िंदा करेगा। अल्लाहु अकबर। सो वो हिलाते रहेंगे आपके सामने अपने सरों को, हाँ ठीक है आप सही बोल रहे हैं सही बोल रहे हैं, और ज़रा पूछे और पूछेंगे अच्छा ये बातें तो बताओ ये वादा कब होगा। अब अगर कह दीजिए बहुत मुमकिन है कि वो वक्त करीब हो, यानी पूछते थे इस तरीके से सवाल या निशान एकदम। ओके, अभी देखिए कि अल्लाह ताला बोल रहे हैं और क्या होगा, नोट करिए इस बात को बहुत गौर से, आयत नंबर 52 में अल्लाह ताला बता रहे हैं, ए इंसानों क़यामत के दिन वो सब पुकारेंगे जो तुम वो सब पुकारेंगे और जो तुम जवाब दोगे उसकी हमदो तारीफ़ की यानी अल्लाह की, यानी अल्लाह ताला को पुकारोगे तो उसके हमदो तारीफ़ के साथ, और तुम्हें महसूस होगा कि तुम नहीं रहे दुनिया में मगर कुछ दिन ही रहे, यानी कयामत के दिन की बात चल रही है, अल्लाह ताला जब दोबारा उठाएंगे तो लोग जिन्होंने अल्लाह की दावत को दुनिया में कबूल किया था तो वो तो अल्लाह की हमदो सना करते हुए उठेंगे, ये बताया जा रहा है, और बोलेंगे यानी कि बिल्कुल अब इंसान उठेगा तो एक दूसरे से उनको ये महसूस होगा कि ज़िंदगी में नहीं रहे मगर थोड़ा। और जाहिर सी बातें देखिए कितनी है ज़िंदगी इंसान की, 30 साल 40 साल 50 साल 60 साल। एक बहुत बड़ी बहुत अच्छी बात मैं आपको बताऊंगी, देखिए इतनी मुख्तसर सी ज़िंदगी है हमारी, इस मुख्तसर सी ज़िंदगी की कोशिश पर अल्लाह ताला वो अनलिमिटेड ज़िंदगी देंगे, अनलिमिटेड ज़िंदगी यानी आपकी चंद सालों की कोशिश वो किस पर डिपेंड है, वो लामहदूद ज़िंदगी। आप इस पर ये देखिए कि यहाँ अच्छा काम करिए वहाँ आपको बहुत बेहतरीन नतीजा मिलेगा। अल्लाह ताला बोल रहे हैं अपने कि या नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप कह दीजिए मेरे बंदों से, मेरे बंदे वो बात करें अंदर से जो बिल्कुल अहसन दर्जे की हो। ये देखिए कि ये इंसान को जो है ये बताया जा रहा है, एक मैनर सिखाया जा रहा है कि जब भी वो बोले तो अपनी बोल की हिफाजत कर करके बोले, वो देखे कि ज़बान से वो क्या निकाल रहा है, वो क्या बातें बोल रहा है। क्यों ऐसा अल्लाह ताला बोल रहे हैं, इसलिए कि बेशक शैतान वो गलत फहमियाँ पैदा कर देता है उनके दरमियान। अक्सर क्या होता है हम बोलते कुछ है असल में हम कहना कुछ चाहते हैं लेकिन लोग उसका मफहूम कुछ गलत निकाल लेते हैं। अल्लाह ताला बोलते हैं ये तुम्हारी गलती नहीं, असल में गलती किसकी है, शैतान की। शैतान इंसान का जो है वो खुला दुश्मन है, और वो अच्छी अच्छी बातें भी लोग करेंगे तो वो लोगों के दिलों में बुरी बनाकर दिखाता है। अल्लाह ताला बोल रहे हैं तुम्हारा रब खूब जानता है, बहुत अच्छी तरीके से जानता है तुम्हें, अगर वो चाहे तो वो रहम करे तुम पर या अगर वो चाहे तो अज़ाब दे तुमको, और नहीं हमने भेजा आपको उन पर कोई वकील बनाकर। यानी इंसान को अपनी ज़बान बहुत एहतियात से इस्तेमाल करनी चाहिए, और आपका रब खूब जानता है वो जो आसमानों में जो ज़मीन में, और दर हकीकत फजीलत दी हमने बाज़ अम्बियाओं को बाज़ पर, और दिया हमने दाऊद अलैहिस्सलाम को ज़बूर।
मतलब वो कहते थे ना कि मतलब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को क्यों ये नहीं दिया गया है, वो नहीं दिया गया, इस तरीके के जो सवालात करते थे, तो अल्लाह ताला बोले नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इनको क्या पता कि मैंने आपको कितनी बड़ी फजीलत दी है, हाँ आपको तमाम अम्बियाओं की इतनी फजीलत दी है। ये बोलते थे देखो देखो जबूर उनको मिली, तौरात उनको मिली, इतने मौजजात मिले, तो अल्लाह ताला बोल रहे हमको पता है, तुम बताओ मत हमने हमारे रसूल को क्या दिया क्या नहीं दिया। ओके फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप फरमा दीजिए कि तो पुकारो उन लोगों को जिन जिनका तुम दावा करते थे उसके सिवा से, हाँ तुम दावा करते थे उसके सिवा से, ऐसे हैं वो लोग कि नहीं इख्तियार रखते हैं किसी भी तकलीफ़ को दूर करने का तुमसे, और नहीं किसी भी चीज़ को बदलने का। क्या बताया जा रहा है कि अल्लाह को छोड़कर जिन लोगों को तुम बुज़ुर्गों को और वलियों को और पीरों को पुकार रहे हो ना, उनको अल्लाह ने इतनी पावर नहीं दी है कि वो तुम्हारी तकलीफ़ को दूर कर सके या तुम्हारे हालात को बदल सके, उनको इतनी अथॉरिटी नहीं मिली है। यही वो लोग हैं जो पुकारते हैं हासिल करने को आपके रब की तरफ वसीला, अय्युहुम अक़रबु व यरजून रहमतहु व यखाफून अज़ाबहु, बल्कि इन वलियों का पीरों का और ये जो बुज़ुर्गों का हाल ये है कि वो ख़ुद अल्लाह के पास अपना कुर तलाश कर रहे हैं, वो खुद हैरत में है, वो खुद परेशान है कि कैसे अल्लाह ताला हमारी बख्शिश करेगा, वो खुद इस जो है वो फिराक में और इस इंतज़ार में बैठे हुए, और तुम उनको सहारा बना रहे, तुम उनका वसीला बना रहे। अल्लाह ताला बोल रहे वो खुद तो मोहताज बैठे हैं मेरे और तुम इनका सहारा ले रहे हो, अल्लाह की पनाह इंसान कहाँ भटका जा रहा है। इन अज़ाबा का रब का नाम हजूर हो, अल्लाह ताला बोल रहे हैं बेशक आपके रब का अजाब बहुत जो है उससे डरने का मकाम है, उससे डरना चाहिए। अल्लाह ताला बोल रहे हैं देखो यहाँ पर, और अगर कोई भी बस्ती और नहीं है कोई बस्ती मगर हम जो है हलाक करेंगे उसको कयामत के दिन, कयामत से आने से पहले पहले, या हम उसको सज़ा देंगे सख्त सज़ा, क्यों? ये इसलिए कि किताब में लिखा हुआ, यानी उस उनके मुकद्दर में है कि जो लोग ऐसा काम करेंगे अल्लाह को छोड़कर किसी को पुकारेंगे, अल्लाह ताला कयामत से पहले पहले उन लोगों को अजाब देकर ख़त्म कर देंगे। अल्लाह अकबर, अल्लाहुम्मा ला तजल्ला मुनहु, उनकी तकदीर की बात की जा रही है, अल्लाह ताला बोल रहे हैं। और नहीं हमने रोका है हमारे कि हम भेजें कोई भी निशानी कोई भी मौजजात, ठीक है हमने रोका नहीं है, ये हमारी मर्ज़ी है, और लेकिन इन्होंने जो झुटलाया है ना पहले से, इसलिए अब हम नहीं भेजते कोई भी मौजजात। और दिया हमने समूद को ऊँटनी, और बिल्कुल देखते थे वो लोग फिर भी उसके साथ जुल्म किए। अब यानी जो कौम झुटला चुकी थी मौजजात को नहीं मानती थी उनकी तरफ इशारा किया जा रहा है कि सालेह अलैहिस्सलाम की जो कौम थी उन्होंने ऊँटनी का जो है वो डिमांड किया था तो अल्लाह ने ऊँटनी दी थी उनको, और नहीं हम भेजते कोई भी मौजजा मगर हम डरावे के लिए भेजते हैं। और जब कहा हमने कहा आपसे कि आपका रब वो जो है घेरने वाला है इंसानों को, और नहीं बनाया हमने वो ख्वाब वो जो दिखाया हमने आपको मगर फितना आजमाइश इंसानों के लिए, और वो दरख्त लानत किया हुआ कुरान में जिसका जिक्र है, और हम खौफ दिलाते हैं इंसानों को लेकिन इंसान ज़्यादा हुई उनकी, यानी इंसान का नहीं ज़्यादा होता है मगर वो सरकशी में ही बढ़ते रहता है। ये जो असल में एक मौजज़े की तरफ अल्लाह ताला इशारा कर रहे हैं कि बिल्कुल जो है वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के एक मौजज़ा अल्लाह ने दिया था एक दरख्त का जो है उसकी तरफ इशारा किया जा रहा है। देखिए मौजज़ात देखने के बाद इंसान अगर अमल ना करे, ठीक है कुरान की नॉलेज हासिल करने के बाद अमल ना करे, तो अल्लाह से दुआ करे, अल्लाह क्या मेरी मजबूरियाँ हैं, मेरी मजबूरियों को तो दूर कर दे और तौफीक दे मुझे, तौफीक मांगे अल्लाह से उसको उसकी आयतों को समझने की इंशाल्लाह। बनी इसराइल आयत नंबर 61 में क्या अल्लाह ताला फरमा रहे हैं, वह इज़ क़ुलना लिल मलाइकति इस्जुदु ली आदम, और जब हमने फरमाया फरिश्तों से सजदा करो आदम को, ठीक है अब एक किस्सा यहाँ पे बताया जा रहा है आदम अलैहिस्सलाम का, फिर सबने सजदा किया सिवाय इब्लीस के, इब्लीस ने कहा ओके इब्लीस ने सजदा नहीं किया, क़ाला असजुद, हाँ उसने कहा क्या मैं सजदा करूँ उसे जिसे तूने मिट्टी से पैदा किया है, इब्लीस ने कहा क्या आप गौर, अल्लाह ताला को फरमा रहा है देखो अल्लाह ताला से किस तरीके से बात कर रहा है, कहने लगा क्या आप गौर नहीं करते कि उस पर जिसे इज्जत बख्शी आपने मुझ पर, मतलब ये आप जो इतना इकराम आप दे रहे हो मुझ पर, देखते नहीं क्यों मिट्टी से आपने उसको पैदा किया है, ज़रूर आप मुझे मोहलत दे दें क़यामत के दिन तक तो ज़रूर मैं बेबस करता रहूँगा, यानी अपनी अंधी पैरवी करवाऊँगा उसकी नस्लों को मगर थोड़े, क्या वादा ले रहा है कि आप जिसको मुझे सजदा करने को बोल रहे हो उसको मिट्टी से पैदा किए और देखिए कि मुझे एक ज़रा कयामत के दिन तक मोहलत दे दीजिए तो इसकी पूरी नस्ल जो होगी ना उसको मैं अंधी पैरवी करवाता रहूँगा, यानी आपके रास्ते पे यानी अल्लाह के रास्ते पे चलने के बजाय मैं दूसरों के रास्ते पे उसको चलाते रहूँगा लेकिन सिवाय थोड़े। और ये थोड़े लोग कौन हैं, ये थोड़े लोग वो हैं जो अल्लाह के मुखलस बंदे हैं,
जो अल्लाह के सिवा और रसूल के सिवा किसी के रास्ते पर नहीं चलते। अल्लाह ताला ने फरमाया, जा जा, तुझे मोहलत दे दी मैंने, और ये भी सुन ले, जो कोई भी तुझे फॉलो करेगा, तेरी इत्तिबा करेगा उनमें से, फिर बेशक जहन्नम सजा होगी तुम सबकी, और ये सजा जो है वो भरपूर मिलेगी सबको जिसने तुझे भी फॉलो करा, जिसने तुझे भी तेरी इत्तिबा की। वस्तफ़ज़िज़, अब अल्लाह ताला मजीद उसको बोल रहे, ठीक है तू ये आदम की औलाद को जो है बहला ले, फुसला ले, जिस पर तेरा बस चले उसको तू फुसला ले, बहला ले तेरी आवाज के जरिए, और तू उन पर चढ़ा ले अपने सवारों को, यानी तेरे चेले पेले जो है उनको भी पीछे लगा दे इस काम पर, और अपने प्यादे भी उनको भी पीछे लगा दे, प्यादे भी चढ़ा ले, और साथी बन जा उनके, यानी कि गुनाह के जो माल वो कमाएंगे उनका साथी बन जा, उनकी औलाद में साथी बन जा। वईद हूँ, और क्या कर उनको वादों के चक्कर में डाल दे। अल्लाह ताला उसको बोल रहे हैं, फिर देखिए अल्लाह ताला उसे डरते थोड़ी है, अल्लाह ताला डरते नहीं, जब इतनी बड़ी बड़ी बातें अल्लाह ने उससे की, और अल्लाह ताला बोल रहे सुन रखो, हुआ मैं यईद हूँ शैतान इल्ला गुरूरा, और नहीं है वादा शैतान का मगर सिर्फ धोखे का है। जो बंदा चाहता है कि शैतान की इस वार से वो बचे, तो उसको क्या चाहिए, क्या चाहिए पता है आपको, कि शैतान सबसे ज्यादा जो है वो डरता है ना बंदे की अखलास से डरता है। अल्लाह के जो मुखलस बंदे हैं उस पर उसका जोर नहीं चलता। अल्लाह ताला 65 में बता रहे हैं, इन इबाद लैसा लका अलैहिम सुल्तान, देख मेरे जो बंदे हैं ना उस पर तेरा तो कोई जोर चलने वाला नहीं है। क्यों? क्योंकि वकफा बि रब्बिका वकीला, क्योंकि ये मेरे खास बंदे ऐसे हैं जो मुझे अपने हर काम के लिए काफी समझते हैं। अब अल्लाह ताला मजीद ये बताए, देखिए यानी बंदों को अल्लाह पे भरोसा करते हुए एकदम इखलास से काम करना चाहिए, सिर्फ अल्लाह की रजा के लिए काम करना चाहिए। अब आगे कुछ बता रहे हैं अल्लाह ताला, रब्बुकुम, ये कौन सा रब है, तुम्हारा रब वो है, वो जो चलाता है, वो जो चलवाता है तुम्हारे लिए कश्ती को समंदर में, ताकि तुम तलाश करो उसके फजल को, बेशक वो तुम पर बहुत मेहरबान है। जरा अल्लाह की मेहरबानी को महसूस करिए। अब अल्लाह के कुछ ये कुदरत की तरफ जो है इशारा किया गया है ये, ओके। और अल्लाह ताला अब इंसानों की तरफ जो है वो बता रहे इशारा करके, वइज़ा मस्सकुम दुर्रो, और जब जब पहुंचती है, और जब जब पहुंचती है कोई परेशानी दरिया में, तो गुम हो जाते हैं जिनको तुम पुकारते हो उसके सिवा से। सही बात है कि नहीं? आपने अगर कभी कोई ऐसा सीन देखा हो कि शिप में कुछ लोग सवार हैं, तूफान आ गया, आंधी आ गई, और उस वक्त सिवाय अल्लाह के उनको कोई भी सूझता नहीं है। अल्लाह ताला बोले पलम मनज्जाकुम, फिर जब हम उसको बचा लेते हैं और जमीन पर ले आते हैं, और वो बेफिक्र हो जाता है, ऐराज करने लगता है, मुंह मोड़ने लगता है। इस इंसान की इस हरकत को अल्लाह ताला बोले वकान अल इंसान को कफूरा, बेशक इंसान है ना बहुत ज्यादा नाशुक्र है। नाशुक्री क्या है? बचाया अल्लाह ने, माथा किधर और जाके टेक रहे कि उनके कर्म से बच गए, उनके फजल से बच गए। अल्लाह ताला बोल रहे क्या फिर बेखौफ हो गए इससे कि अल्लाह ताला तुम्हें जमीन में धसा दे या भेज दे तुम पर पत्थरों की बारिश, और फिर तुम नहीं पाओगे अपने लिए कोई भी काम बनाने वाला। ठीक है, समंदर में नाफरमानी करके तुम आ गए, जमीन पे आ गए, अल्लाह को छोड़कर किसी और को पुकारने लगे, तो तुम्हें क्या लगता है जो अल्लाह समंदर में डुबा सकता है क्या वो तुमको जमीन पे आफत नहीं भेज सकता तुम्हारे ऊपर? वो चाहे तो जमीन में तुम्हें धसा दे, वो चाहे तो आसमान से बारिश बरसा दे, क्या फिर बेखौफ हो गए तुम इससे कि वो दोबारा ले जाए तुम्हें दरिया में? हाँ, दोबारा तुम फिर वही, यानी तुम्हें अल्लाह ताला दोबारा जो है वो दरिया में ले जाए और भेजे तुम पर तूफानी हवाएं, और वो डुबा दे तुम्हें तुम्हारी नाशुक्री की वजह से। इंसान को हर वक्त अल्लाह की नाफरमानी करने को बहुत ज्यादा डरना चाहिए। इंसान सोचता है कि हाँ हाँ मैं अगर समंदर में नाफरमानी कर लिया तो जमीन में बच जाऊंगा, जमीन में कर रहा हूं तो मैं समंदर में बच जाऊंगा। नो, ये इंसान की जो है वो बहुत बड़ी जो है गलत फहमी है। अल्लाह ताला बोल रहे मेरी नाफरमानी करोगे ना तो मैं कहीं ना कहीं तुम्हें पकड़ूंगा जरूर, फिर ना तुम पाओगे अपने लिए हमारे सामने, यानी कुछ भी जो है खड़ा अपने सामने किसी को पैरोकार नहीं पाओगे, अपनी मदद के लिए किसी को अपने सामने खड़ा नहीं पा सकते हो। ओके, अब देखिए अल्लाह ताला बता रहे कि अल्लाह ताला ने इंसान को क्या क्या खूबी और क्या क्या हुसन दिया। ओके, और दर हकीकत करमना, हमने इज्जत बख्शी है आदम की औलाद को। कितनी खूबसूरत आयत है पता है आपको, ये इतनी खूबसूरत आयत है।
अल्लाह ताला आपकी, मेरी और सारी इंसानियत की बात कर रहे हैं कि कोई बात नहीं, इंसान इंसान को इज्जत नहीं दे रहा है तो तुम्हारे लिए इतनी ही प्रोटोकॉल बहुत काफी है कि अल्लाह खुद बनी आदम को जो है वो इज्जत बख्शी अल्लाह ने, और सवारी अता की हमने उन्हें, कभी कहाँ पर, खुश्की में यानी जमीन में और समंदर में, और हमने रिस्क दिया है उन्हें पाकीजा, और फजीलत दी हमने उन्हें बहुत सारी मखलूक पर जिन्हें हमने पैदा किया है फजीलत के साथ। कितनी बड़ी ऑनरशिप है, इतना बड़ा एजाज इंसान को। आज एक इंसान दूसरे इंसान को इज्जत नहीं देता है, देखिए अल्लाह ताला बोले कोई बात नहीं, इंसानों को इज्जत अल्लाह ताला ने दी है। देखिए कितनी बड़ी नियामत, कितनी बड़ी नियामत। अब अल्लाह ताला बोल रहे हैं होगा क्या, इतनी तुम्हें तो मैंने इतनी खूबियां तुम्हें दे दी, इतनी फजीलतें दे दी, होगा क्या पता है तुमको, जिस दिन हम बुलाएंगे तमाम इंसानों को उनके इमाम के साथ, उनके इमाम के साथ, यहाँ पे इमाम मतलब कि नामे अमाल की बात की जा रही है, ठीक है। अल्लाह ताला पूछेंगे कि ये नामतें मैंने तुम्हें जो दी उसका क्या इस्तेमाल किया तुमने दुनिया में, फिर जिसको भी दिया जाएगा उसका नामे अमाल उसके राइट हैंड में, फिर यही लोग पढ़ेंगे अपने नामे अमाल को, और नहीं जुल्म किया जाएगा धागे के बराबर भी। देखिए जरा, यानी हर कोई अपने नामे अमाल को खुद पढ़ेगा वहां पर, वहां कोई दूसरे का किसी को पढ़ के नहीं देगा। अल्लाह ताला बोले तुम्हें खुद अपना नामे अमाल खुद पढ़ना है, और जो कोई रिहा और जो कोई रहा फिर इस दुनिया में, यानी इस दुनिया में जो कोई भी अल्लाह के हुक्म पे नहीं चला बल्कि अंधा बना रहा, अल्लाह ताला बोले आखिरत में भी अंधा ही होगा बल्कि उससे भी ज्यादा भटका हुआ होगा। अल्लाह अकबर, कितनी बड़ी बात है ये कि रसूल आए, रसूल की तालीमात, रसूल अल्लाह की तालीमात लेकर आए सब कुछ, और लेकिन फिर भी तू अंधे बने रहे। अल्लाह ताला बोले ठीक है, दुनिया में जितना अंधा बनाए बने रहो, आखिरत में इससे ज्यादा तुम्हें अंधा बना के उठाऊंगा मैं। और अगर अल्लाह ताला बोले और अगर करीब था जरूर वो सब आजमाइश में डाल देते आपको उस चीज के मुतालिक जो हम वही कर रहे हैं आपकी तरफ, ताकि आप बना ले अपने ऊपर इसके सिवा कुछ और, आप गढ़ लें, आप अपनी तरफ से कुछ और ही बना लें। या अल्लाह, यानी क्या बात है। देखिए आज आज के मुसलमान के ऊपर बहुत आइट फिट हो रही है। आज देखिए आप अल्लाह के हुक्म से, अल्लाह ताला मुझे और आपको अपनी किताब को समझने की तौफीक दे रहे हैं। आप भी जब लोगों के सामने किताब पेश करेंगे ना, आज हमको भी लोग पूरी कोशिश करते हैं, क्या कोशिश करते हैं कि इस वही को बदल के हटाकर कुछ और उनसे बात की जाए। आज के लोग ऐसा कुरान पसंद करते पता है आपको, जो जिस कुरान में उनके रस्मों की बात हो, शिर्क की बात हो, क्योंकि इस कुरान में जो बातें हैं ना उनके रस्म और शिर्क पर बहुत चोट पड़ती है। इससे बोलते क्या है, हर जगह अल्लाह रसूल की बातें, अल्लाह रसूल की बातें। अरे कहीं तो हो, कोई तो परमिशन मिले, बाप दादा के दीन पे अमल कर लो, वो बुजुर्ग को पुकार लो, उनको जरा ऐसा कुछ कर लो। अल्लाह ताला बोल रहे हैं कि नहीं, यानी ये देखो कि ये लोग आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भी ऐसी अल्लाह ताला बता रहे, समझा रहे। आपको पता है आप जब लोगों के सामने ये दीन पेश करोगे, ये कुरान पेश करोगे ना, लोग आपके, आप इतना इंसान है ना, यानी ये सोचो उन लोगों ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भी नहीं छोड़ा, इतना पीयर प्रेशर, इतना पीयर प्रेशर कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को एक वक्त ऐसा लगता था कि मैं चलो कुछ ऐसी बातें इनको बता दूं जिससे ये लोग राजी हो जाए। इतना अच्छा अल्लाह ताला बोल रहे हैं कि आपने ऐसा नहीं किया। हाँ लेकिन आपको पता है क्या, और तब जरूर ये बना लेंगे आपको अपना दोस्त। कब बना लेंगे, आप अगर इस कुरान से हट कर बात करेंगे ना सामने वाले से, उनके मिजाज की बात करेंगे ना कि हाँ जाओ जाओ ये भी जायज, ये भी जायज, ये भी कर लो, ये दिन मना लो, जुलूस निकालो, मिलाद मना लो, इन बुजुर्ग को पुकार लो, उसको कर लो, उसको कर लो। आप इस कुरान में से ऐसी दलील उनको निकाल के बताएंगे ना, हालांकि ऐसी कोई दलील अल्लाह ने नहीं दिए, लेकिन कुछ लोग करते हैं अपनी जेब भरने के लिए। अल्लाह ताला बोल रहे हैं कि जरूर बस जरूर वो आपको अपना दोस्त बना लेंगे, और बहुत हकीकत है इस बात में, बहुत हकीकत है। आगे अल्लाह ताला बोल रहे हैं, और अगर नहीं के साबित रखते हम आपको, देखो अल्लाह ताला बोल रहे हैं ये, देखिए अपने लिए दुआ करिए, अल्लाह अब तूने कलाम को समझा दिया ना तो मुझे साबित कदम भी रख, क्योंकि मैं डगमगा कर अपने आप को हलाकत में डालना नहीं चाहती हूँ। अल्लाह ताला बोल रहे हैं अगर हम आपको मजबूती नहीं देखते ना तो बेशक करीब था कि आप भी उनकी हिदायत की राह पर जो है वो झुक पड़ते उनकी तरफ, कुछ थोड़ा बहुत तो आप झुक ही जाते। देखिए जरा पीयर प्रेशर इस कदर, इस कदर
तरफ बोल रहे हैं इतना होता है, पीयर प्रेशर लोगों का इतना होता है कि अल्लाह की मदद ना हो तो नबी भी उनकी तरफ झुक जाते। अस्तग़फिर हुआ, अल्लाह अकबर। अल्लाह ताला बोल, हालांकि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम झुके नहीं, लेकिन अल्लाह ताला बोल रहे अगर आप ऐसा करते तो ये देखिए आप, ये आयत असल में आज के मुसलमानों को बताई जा रही है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ऐसी कोई खता नहीं हुई, लेकिन उनकी उम्मत को मैसेज दिया जा रहा है कि अगर अगर आप ऐसे लोगों की तरफ झुकोगे ना, तब जरूर हम चखाते आपको दोहरा अजाब दुनिया में भी, और आपकी मौत के बाद भी दोहरा अजाब चखाते, फिर नहीं पाते आप हमारे मुकाबले में, यानी कोई भी मददगार नहीं पाते। इतनी सख्त आयत, अब तक तो हम 15 सिपारे पे आ गए, मैंने एक आयत नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए नहीं पढ़ी। इतनी सख्त आयत कि बोल रहे हैं नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कि अगर आप लोगों के कहने में आके उनके दीन पर चल जाते ना, तो हम आपको दुनिया में भी अजाब देते और मरने के टाइम भी अजाब देते। अल्लाह अकबर। तो उनकी उम्मत के लिए कितना खौफ का मकाम है, सोचिए जरा, कितना खौफ का मकाम कि सही नॉलेज आने के बाद लोगों को खुश करने के लिए लोगों के हिसाब से बात मत करो। ये तो ऐसी बात है, फॉर एग्जाम्पल मैं आपको ये बताऊं कि जैसे कोई इंसान, अल्लाह ताला ये बोल रहे हैं कि दीन में जितना आगे जाकर जो इंसान पलटता है ना, उसको उतनी ज्यादा सख्त जो है सजा मिलने वाली है। फॉर एग्जाम्पल कि अल्लाह ताला बोल रहे तुम्हें सीढ़ी चढ़ना है, जैसे समझो कि 30 सीढ़ी अगर चढ़नी है किसी को, 30, ओके। अगर समझो कि अल्लाह ताला बोल रहे, जैसे अगर हम ये 30 सिपारे इसी हिसाब से ले ले, 15 सिपारे हुए हैं, कोई अगर 29 30 सिपारे पे जाके पलटेगा ना, बहुत ज्यादा उसको मुंह की खानी पड़ेगी, बहुत ज्यादा। किसी को पलटना है तो वो पहले दूसरे सिपारे में पलट जाए, कम ही चोट लगेगी। जैसे दूसरे सीढ़ी या तीसरे सीढ़ी से इंसान अगर गिरता है तो कम चोट लगती है इसको, हाँ, लेकिन वो 30 25 सीढ़ी चढ़ के, स्टेप्स चढ़ के उसके बाद गिरेगा, तो सोचो कि ना जाने कहाँ कहाँ उसको चोट लगेगी। या रब्बी, बहुत ज्यादा इस वक्त दुआ मांगने की जरूरत है। रब्बना हब लना मिन लदुनका रहमा इन्नका अंतल वहाब, और फिर रब्बना ला तुज़िग़ क़ुलूबना बादा इज़ हदैतना व हब लना मिन लदुनका रहमा इन्नका अंतल वहाब। बहुत ज्यादा मांगी इस दुआ को, अल्लाह तूने दे दिया है तेरा दीन, तो साबित कदम रख, क्योंकि दीन में जमाव बहुत ज्यादा जरूरी चीज है। दीन में आप जमे नहीं रहोगे तो बहुत मुश्किल हो जाएगी आपको फिर। तो अल्लाह ताला से बहुत ज्यादा जो है वो इस्तेकामत मांगिए, इंशाल्लाह अल्लाह मुझे और आपको जमा कर रखे इंशाल्लाह। आगे अल्लाह ताला बता रहे हैं, और करीब, हाँ, और बेशक उनकी तो कोशिश ये थी कि वो जरूर आपके कदम उखाड़ देते जमीन से, ताकि आपको वो निकाल दे वहां से, और ऐसा होता तो भी नहीं वो रह पाते आपके, वो रह नहीं पाते आपके पीछे मगर बहुत कम मुद्दत। क्या पता चला कि मुशरिकाने मक्का, ये कुफारे मक्का, कुरैश मक्का नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इस कदर पीछे पड़े हुए थे कि कैसे तैसे इनको हम निकालें यहाँ से, न रहेगी बांस न बजेगी बांसुरी, ये रहेंगे तो जरूर हमको जो है वो दीन पर अमल करना पड़ेगा। तो अल्लाह ताला ने धमकी इनको क्या दी है, क्या रसूलल्लाह कोई बात नहीं, आपके साथ ये ऐसा सोच है ना कि ये निकाल दें आपको यहाँ से, कोई बात नहीं, अगर ये आपको निकालेंगे ना तो यकीन करिए ये यहाँ पर ज्यादा टाइम तक नहीं रह सकेंगे। कहाँ पर? मक्का की जमीन में। फिर अल्लाह ताला ने बहुत ज्यादा उनसे जो है वो मतलब लिए इंतकाम, बहुत ज्यादा लिए। अल्लाह ताला बोल रहे हैं कि बेशक यही तरीका रहा है उनके साथ, किन के साथ, जिन्होंने दर हकीकत भेजा हमने आपसे पहले हमारे रसूलों को, और नहीं आप पाओगे हमारी सुन्नत में, हमारे तरीके में कोई भी तब्दीली, कोई भी चेंजेस नहीं पाओगे। अल्लाह की क्या तब्दीली, अल्लाह ताला बोल रहे हैं ये कि देखो, जब भी रसूलों को, दीनदार को सताया गया ना, तो जो लोग सताते हैं ना, अल्लाह ताला उनको भी चैन से रहने नहीं देते बिल्कुल भी। अब आगे आप देखिए आप कि अब कुछ यहाँ पे जो है वो आगे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह ताला बोल रहे हैं कि आप कायम करिए, यानी नमाज कायम करिए, इबादत पर कायम रहिए, सूरज ढलने से रात के छुप जाने तक। ओके, सूरज ढलने से रात छुप जाने तक, ये कौन सी दो दो नमाजें हैं? मगरिब एंड इशा। ओके, और कुरान फजर में पढ़ना, बेशक कुरान पढ़ने के लिए फजर का अल्लाह ताला बोले वक्त होता है दिल और दिमाग की हाजिरी का। देखिए, यानी कि फजर के वक्त कुरान पढ़ना इट्स कंपलसरी, अल्लाह ताला ने इसका हुक्म बने इसराइल के 78 में दे दिया है। देखिए, जो इंसान चाहता है ना कि बड़े सुकून से, अमन से, चैन से रहे अपनी जिंदगी में, उसको चाहिए करने के 3 काम कर ले सुबह सुबह, पूरा दिन उसका इतना अच्छे से गुजरेगा ना कि वो सोचेगा कि लोग सोचेंगे कि इसके पास क्या है जो इतने पुरसकून और इतने अमन अमन से है ये।
फजर की नमाज अदा करिए, कुरान की तिलावत करिए और सुबह के अजकार पढ़ लीजिए। तीन काम कंपलसरी, किसी भी हालत में आप ये तीन काम करिए, फिर देखिए अल्लाह ताला कितनी खैर आपकी ज़िंदगी में दे देंगे इंशाल्लाह। और यहाँ पे ना फरिश्तों की ड्यूटी की तरफ भी इशारा किया जा रहा है कि ये देखिए अभी जो है, अभी ये कौन सा वक्त गया, मगरिब। ओके, असर के टाइम पे अभी एक फरिश्ता आया और दिन का फरिश्ता जो था वो दिन भर के अमान लेके चला गया। अब ये जो असर के टाइम पे फरिश्ता आया है, बिफोर मगरिब, बिटवीन असर एंड मगरिब, अब ये फरिश्ता फजर तक ड्यूटी देगा। इस बीच आप जो भी अमल करोगे ही नोटेड डाउन, और उसके बाद सुबह का फरिश्ता जब आता है ना, अब देखिए आप सुबह क्या कर रही हैं, तिलावत कर रही हैं, फजर में वो फरिश्ता आया, अब इसने नोट डाउन किया आते ही कि हाँ ये बंदी मेरी कुरान की तिला अल्लाह की बंदी है, कुरान की तिलावत कर रही थी। अब ये जो फरिश्ता जा रहा है जिसकी ड्यूटी चेंज हो रही है फजर में, ओके, ये भी नोट डाउन करके लेके जा रहा है कि अल्लाह को मैं बताऊंगा कि अल्लाह तेरी ये बंदी जो है वो तिलावत कुरान कर रही थी, चला गया। अब ये फरिश्ता अब ड्यूटी दे रहा है पूरा दिन, असर का फरिश्ता अब आएगा, असर के बाद भी तिलावत कुरान करना चाहिए, पता है आपको, उस वक्त भी करना चाहिए, क्योंकि उस वक्त फरिश्ते लिखते हैं और बहुत खूबसूरत वक्त होता है। अब उस वक्त देखिए कि अब ये ड्यूटी पे जो था सुबह से ये जा रहा है लिख के कि इस ये तिलावत कर रही है, और वो जो फरिश्ता आ रहा है अल्लाह का, उसने भी नोट डाउन किया, यानी कि उनके पास रिकॉर्ड रहता है। इट्स वेरी इंपॉर्टेंट टाइम फॉर तिलावत। अल्लाह ताला बोल रहे हैं कि फजर में तिलावत किया करो और असर में भी किया करो। ओके, अल्लाह ताला बोल रहे हैं और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को, और रात में भी तहज्जुद पढ़िए इस कुरान के साथ, ठीक है, इसके साथ, और ये आपके लिए नफिल है यानी एक्स्ट्रा है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जो है वो एक्स्ट्रा जो है तहज्जुद की नमाज दी गई थी, उम्मत पे फर्ज नहीं की गई लेकिन नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर फर्ज थी वो। ओके, अब देखिए कि अल्लाह ताला, अब अल्लाह ताला बोल रहे हैं क्यों क्यों आपको दिया, आसा अय्यब आसा का रब का मकाम महमूद, मुमकिन है कि आपका रब मुकर्रर कर दे आपको, यानी आपको अल्लाह ताला एकदम तारीफों वाले मकाम पर ले जाकर खड़ा कर दे। तो क्या पता चला, जो रातों को तहज्जुद पढ़ते हैं ना, अल्लाह ताला दिन में उसकी तारीफ करवाते हैं। हाँ, लेकिन शर्त क्या है, दिखावे की नहीं होने चाहिए, पूरे अखलास के साथ वो आपका तहज्जुद पड़ा हुआ होना चाहिए। दुआ करिए अल्लाह ताला मुझे मुझे आपको अल्लाह ताला तहज्जुद गुजार बना दे इंशाल्लाह। ओके, फिर उसके बाद देखिए बहुत प्यारी दुआ है, और ये दुआ समझा कर पढ़ा कर अल्लाह ताला एक इशारा दे रहे हैं नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कि आप हिजरत की तैयारी कर लीजिए, हिजरत की तैयारी, और इससे पहले ये दुआ सिखाई गई इनको, वक़ुर रब्बी अदखिलनी मुदखल सिद्क़िन व अखरिजनी मुखरज सिद्क़िन वजअल ली मिन लदुंक सुल्तानन नसीरा। बहुत खूबसूरत दुआ है। देखिए कि आप कहीं दाखिल हो रही हैं, इसको मामूल बनाइए अपना, आप एज ए गेस्ट किसी के यहाँ जा रही है, या फिर यानी कहीं पर भी आपको कुछ खौफ हो तो नहीं हो तो भी, इन एनी हाउ इस चीज़ को जब आप पढ़ के जाती है ना, यकीन करिए आप जिसके यहाँ जा रही ना, उसके दिल में अल्लाह ताला आपके लिए मोहब्बत डाल देंगे। और ये है अल्लाह ताला बोल रहे हैं, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दुआ सिखा रहे हैं कि क्या है दुआ, ऐ मेरे रब दाखिल, ओके, दाखिल कर मुझे कहाँ पर, जो जिसकी बुनियाद सच पर हो, यानी सच के मकाम पर दाखिल कर, और तू निकाल मुझे सच्चाई के साथ, और बना मेरे लिए अपने पास से मददगार। कितनी प्यारी दुआ है, यानी मुझे अच्छे अच्छे साथी अता कर, मैं जहाँ पर भी जाऊँ सच्चाई के साथ जाऊँ, जहाँ से निकलूँ वहाँ सच्चाई के साथ निकलूँ। इतनी खूबसूरत दुआ पढ़ के आप कहीं जाएंगे तो हो सकता इट्स इम्पॉसिबल कि कोई भी आपको लान तान करे, कोई आपको जलील करे या कुछ भी करे। आयत नंबर 80 ऑफ सूरह बनी इसराइल, इसको नोट डाउन कर लीजिए इंशाल्लाह। अब देखिए कि क्या था, हालांकि हिजरत के लिए उनको जो है वो तैयार तो किया जा रहा था, लेकिन ये देखिए कि सहाबा के लिए, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए बिल्कुल नई चीज थी। अब हिजरत ने इतना सब कुछ छोड़ कर जाना, घर बार, इतना जिंदगी भर की पूंजी वहां पर, लेकिन उन्हें क्या पता था कि अल्लाह ताला ने हिजरत में क्या खैर छुपा कर रखी है। इसलिए इंसान के साथ जो होता है उसको चुपचाप से अल्लाह की मर्जी समझकर उस पर जी अल्लाह ताला आप जो करते सब बेहतर करते, ऐसे इंसान को बोलना चाहिए। अल्लाह ताला आगे बता रहे हैं, आप फरमा दीजिए हक जाहिर हो चुका और मिट चुका बातिल, बेशक बातिल तो मिटने वाला ही था। ठीक है, यह आयत है, देखो ये कि बिल्कुल जब यानी कि हिजरत हो गई, उसके बाद अल्लाह ताला को हक जाहिर करना था, फतेह मक्का करवाना था अल्लाह को इस सूरत में,
और अल्लाह ताला बता रहे हैं, हम नाजिल करते हैं ओके और हम नाजिल करते हैं कुरान, ये कुरान कैसी है, मा हुआ शिफा उन, कि जिसमें शिफा है, किस चीज़ की शिफा, बातिल ख्यालात की, कि जब ये इंसान की जिंदगी में दाखिल होता है तो उसकी जिंदगी से सारे झूठ जो उसने दिल और दिमाग में गढ़ रखे हैं ना, वो सब निकल जाते हैं उसके दिल से। और अल्लाह ताला बोले रहमत है लेकिन सबके लिए नहीं, यकीन रखने वालों के लिए, और नहीं ज्यादा होता है गुनहगारों का मगर नुकसान ही। देखिए इस कुरान से ईमान वाले का ईमान बढ़ता है, और लेकिन बातिल परस जो होते हैं, मुशरिक और बिदती लोग जो होते हैं ना, उनके अंदर नफरत बढ़ती है ईमान वालों को लेकर, और कुछ नहीं बढ़ता है। अल्लाह ताला बोल रहे हैं कि देखो अभी जो ना कहीं पर भी एक इंसान की आयत आती है ना, जैसे कि आयत नंबर 82 में इंसान के ऊपर अल्लाह ताला बात कर रहे हैं, 83 में, तो जहां भी इंसान है अपना नाम लिख लीजिए और उसको जांचिए कि कहीं मैं ऐसा तो नहीं करती हूँ। ओके अब आगे क्या बताया जा रहा है देखो, ओके ये है कि और जब जब हम इनाम करते हैं इंसानों पर तो बेफिक्र होकर उससे एराज करने लगता है, यानी बिल्कुल क्या करना चाहिए, मुंह मोड़ता है अल्लाह से और अपना पहलू बचाना चाहता है। मतलब क्या बोलता है इंसान, ओहो ये क्या अल्लाह का फजल है, आई डिजर्व इट, ये तो अल्लाह को मुझे देना ही था, यानी अल्लाह का शुक्र अदा नहीं करता है। और उसके बाद क्या कहते हैं, वैज़ा मस्सहु शर, और जब जब उसको कोई तकलीफ पहुंचती है तो मायूस हो जाता है, मायूस हो जाता है, देखिए कितनी बड़ी बात है, हाँ मायूस हो जाता है। और फिर क्या कहते, अब देखिए बहुत बहुत एकदम कॉमन सी बात है, एक इंसान ना उसकी ज़िंदगी में कुरान है, ना उसकी ज़िंदगी में सुन्नत है, ना उसकी ज़िंदगी में नमाज है, तो बताइए ज़रा बेनमाजी का तो दिल ज़ाहिर ही दुखेगा ही ना, दुखेगा ही ना, वो अल्लाह को पुकार रहा है ना रसूल के तरीके अमल कर रहा है, मायूस हो जाता है। फिर बोलता है ओहो बताओ ना कोई वजीफा ही दे दो ताकि मेरा पीछा छूटे, ये जो मायूसी जो नाउम्मीदी जो मुझे तकलीफ पहुंची ना, बता दो जरा कोई वजीफा बता दो मैं इसको दूर कर लूँ। हर तरह बोले कोई बात नहीं, आप फरमा दीजिए, हर कोई अपने तरीके पर अमल कर रहा है, तो फिर यानी कि तुम्हें जो करना है तुम अपने अमल पे तरीके करते रहो और हम भी जो है अपने तरीके पर अमल करेंगे। सीधे सी बात, कोई बहसो मुबासा नहीं, बहसो मुबासे में तो पढ़ना ही नहीं है वैसे भी, खत्म बात, एक ही जुमला बोलना है दाई दीन को, कोई बात नहीं आपको नहीं मानना, इट्स ओके आप अपने तरीके पर अमल करिए हम अपने तरीके पर अमल करेंगे, लेकिन ये बोलते हो बहुत इत्मीनान होना चाहिए। और ये आखिरी जुमला होना चाहिए तबलीग करने वाली का, ये आखिरी जुमला होना चाहिए ना कि ये फर्स्ट जुमला होना चाहिए। अल्लाह ताला बोले फिर तुम्हारा रब खूब जानता है कौन है ज्यादा हिदायत के रास्ते पर, बस खत्म बात ना, आपको और मुझे क्या फिक्र करने की जरूरत है, आप सीधा सीधा अल्लाह का कलाम पहुंचाइए और आप ये दिल में इत्मीनान रखिए कि मैं जो अल्लाह का कलाम दूसरों को पहुंचा रही हूँ, अल्लाह का शुक्र है कि मैं पूरा जू का तू पहुंचा रही हूँ, इसमें कोई मिलावट नहीं कर रही हूँ। अब उसके बाद देखिए कि यहाँ पर एक जो यस अलून का अनिर रूह, तो ये देखिए कि ये यहूद जो थे इन्होंने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से तीन क्वेश्चन किया था, वो तीन क्वेश्चन में से जो है वो दो क्वेश्चन का जवाब जवाब हमको सूरह कहफ में मिलेगा, एक का इधर दिया हुआ है। एक था उनका सवाल कि सूरह कहफ सॉरी कहफ वाले कौन है, असहाबे कहफ कौन है, फिर जिल करनैन के बारे में उन्होंने सवाल किया था, और एक सवाल था उनको अच्छा अच्छा रूह के बारे में बताइए आप रूह के बारे में क्या जानते, तो अल्लाह ताला ने उन्हें जवाब दिया कि आप फरमा दीजिए रूह जो होती है ना वो मेरे रब के हुक्म से आती है और नहीं तुम्हें दिया गया है इसका कोई इल्म मगर थोड़ा सा ही। अब देखिए कुरान में रूह बमायनी तीन इसके जो है मायने लिए गए हैं रूह के। नंबर वन इस इस्मानी जिस्म में जो रूह होती है दैट इज ओके, और जिस तरीके से एक बॉडी में से रूह निकल के अल्लाह के पास चली जाती है तो इस्मानी जिस्म मुर्दा हो जाता है। आर यू एग्री फॉर दिस ओके। अब यहाँ पे देखिए उसी तरीके से कुरान को भी अल्लाह ने अपनी किताब में कुरान को भी रूह कहा है, कुरान को भी रूह कहा है, जिस तरीके से एक जिंदा इंसान तो है लेकिन उसके जिंदगी में कुरान नहीं है तो वो जीता जागता लाश है, जिंदा नहीं है वो मुर्दा इंसान है, बजाहिर तो लोगों को वो जिंदा दिख रहा है लेकिन मुर्दा है अल्लाह की नजर में। तीसरा रूह लुह, ये जो रूह है ये अल्फाज जो है रूह ये इस्तेमाल किया गया जिब्रील अमीन के लिए, जिब्रील अलैहिस्सलाम के लिए, क्यों, क्योंकि वो
एक औरत जब प्रेग्नेंट होती है तो अल्लाह के हुक्म से उस बच्चे में रूह फूकने के लिए वो आते हैं अल्लाह के हुक्म से। तो फिर इसीलिए जो है वो, अब इनको चूंकि जवाब मिल गया, अब इनको ये मिल गया कि मतलब मेरे रब के हुक्म से ही जो है वो रूह आती है, तुम्हें इसके बारे में कुछ नहीं पता है। मतलब यहाँ पर वही ओके इंसान के अंदर रूह और वापस कब जाती है सब का इल्म जो है अल्लाह को। और यकीनन अगर हम चाहें तो जरूर हम ले जाएं उसको, उसे उसे किसको, जो हम वही करते हैं आपकी तरफ, फिर नहीं आप पाएंगे आपके लिए हमारे मुकाबले में कोई भी कारसाज। बहुत बड़ी बात है ये, सोचिए जरा। अब ये वही आपको मिल रही है ना, अल्लाह का कलाम आप सीख रही है ना। अगर आप में से कोई कितना भी हाफिज हो, कोई कितना भी वेल एकदम वर्ड टू वर्ड पूरा कुरान याद किया हो और इतरा रहा हो अपने ऊपर, कितना भी माहिर हो कुरान का, और एक झटके में आकर उसकी मेमोरी अल्लाह ताला उड़ा दे, तो खौफ आना चाहिए। जो लोगों को अल्लाह ने कुछ इल्म दिया है और उस पर इतराते हैं, लोगों को बताते नहीं है, लोगों पर आम नहीं करते, अल्लाह ताला बोलते हैं बहुत मुमकिन है कि तुम्हारी मेमोरी में तुम्हारे दिमाग से सब एकदम वॉश आउट कर दूं, फिर किसी काम के आप नहीं रह जाएंगे, किसी काम के नहीं, किसी भी नहीं। यानी देखिए कि अल्लाह की तरफ से जो कुछ भी आपको टैलेंट या फिर इल्म या नॉलेज एजुकेशन जो भी मिलती है, इंसान को उस पर इतराना नहीं चाहिए। अल्लाह का शुक्र है ये आयत तो हम आज पढ़ रहे हैं, हमें अब समझ आ रही है। अल्लाह का शुक्र है जहन अल्लाह ने पहले से ही ऐसा रखा है कि जो भी मैं तुम्हें दे रहा हूँ सब अपनी तरफ से। और कौन लोग इतराते हैं, जो लोग बोलते हैं ना ओहो मैं तो इतनी पढ़ी लिखी, मुझे किसी सीखने की क्या जरूरत है, मुझे क्यों, मैं क्यों पढ़ूं, मैं इतनी वेल एजुकेटेड हूँ, मुझे क्या जरूरत है कुरान समझने की, मुझे नहीं समझने का। हो सकता है कि आपकी सारी दुनियावी एजुकेशन को एक दफा में अल्लाह ताला किसी एक्सीडेंट में एकदम ही वॉश कर दे, जाओ बहुत इतरा रही थी ना लो। यानी खौफ आना चाहिए इंसान को, अगर किसी चीज पर वो इतराता है तो अल्लाह को उसको छीनने में लम्हा नहीं लगेगा। ये बहुत ज्यादा खौफ का मकाम है। आप ये सोचिए, मैं तो आपको इंसान के नाते समझा रही, ये आयत नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह ताला बोल रहे हैं, जबकि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऐसा कुछ नहीं किया, लेकिन इंसान को समझाया जा रहा है। अल्लाह ताला बोल रहे हैं सिवाय आपकी रहम, आपके रब की रहमत की तरफ से, बेशक उसका फजल है आप पर बहुत बड़ा। जरा अल्लाह के फजल को आप भी महसूस करिए, ये कुरान की बात चल रही है। अल्लाह ताला नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बोल रहे हैं मैंने जो आपको ये कुरान दिया तो मैंने आप पर बहुत बड़ा फजल किया है। अल्लाह तेरा शुक्र है कि ये फजल तूने हमें भी अता किया है। दिल से शुक्र अदा करिए अल्लाह का, दिल से शुक्र अदा करिए। ओके, और अल्लाह ताला ने इसलिए दिए हैं कि अल्लाह ताला अपनी कुदरत दिखा रहे हैं कि तुम भी अपने अंदर आजीजी लेकर आओ। जब ये कुरान इंसान की जिंदगी में आता है तो वो अपने आप को बहुत छोटा महसूस करता है, वो अपने आप को बहुत आजीज रखता है, लोगों के सामने अकड़ के बात नहीं करता है बिल्कुल भी, चाहे उसके सामने उसका कोई छोटा हो बड़ा हो, उम्र में या फिर प्रोफेशनली या फिर रुतबे में, किसी भी एतबार से किसी के सामने अकड़ नहीं दिखाता है वो। अल्लाह ताला बोल रहे हैं आप फरमा दीजिए यकीनन अगर जमा हो जाए तमाम इंसान और जिन भी इस बात पर कि वो ले आए इस जैसा एक कुरान, नहीं वो ला सकते हैं इसके जैसा, और अगर के वो एक दूसरे के मददगार भी हो जाएं। इट्स ए चैलेंजिंग आयत। अल्लाह ताला बोल रहे हैं तुम वैल्यू नहीं दे रहे हो मेरे कुरान को, ठीक है तुम्हें ऐसा लग रहा है बहुत, इट्स ए वेरी कॉमन बुक, तो ठीक है जाओ तमाम इंसान और जिनों को भी अल्लाह ताला बोल रहे हैं जाओ एक दूसरे की हेल्प करो इस जैसा एक कुरान ला के दिखाओ। यहाँ पे कदर बताई जा रही है कुरान की। आज कुछ मुसलमानों को वाकई इसकी कदर नहीं है, अगर हम सबको इसकी कदर लगा दे। आयत नंबर 89 में अल्लाह ताला फरमा रहे और दर हकीकत हमने फिर फिर कर बयान किया है इंसानों के लिए इस कुरान में हर तरह की मिसाल। मिली आपको, आप 15 सिपारे पर आ गई हैं, कोई मिसाल आपको ऐसी मिली जो समझ में आ जाए? क्यों अल्लाह ताला बोल रहे हैं हाँ लेकिन फिर अबा हुआ क्या, लेकिन बाज ना आए अक्सर इंसान मगर उन्होंने नाशुकरी की। यानी इंसान ने इनकार कर दिया, मिसालों को समझा भी नहीं। अल्लाह ताला बोल रहे क्यों पता है, क्योंकि बड़े नाशुक्र है इंसान ये, और कहा उन्होंने हरगिज़ नहीं हम ईमान लाएंगे तेरे लिए यहाँ तक के तो जारी कर दे हमारे लिए जमीन में कोई चश्मा। अब ये डिमांड, बच्चों की तरह बातें, बच्चों की तरह बहाने, नहीं नहीं अब बच्चे को देखो भूख नहीं है खाना, आप उसको क्या जबरदस्ती मुंह में डाल सकते हो, वो तो यूं चुड़ जाएगा मम्मा आपने मुझे यहाँ से क्यों पकड़ा वहां से क्यों पकड़ा, बात तो खाने की हो रही है, और वो जबरदस्ती बोलेगा मुझे इसे ये क्यों बोला वो क्यों बोला, उस बच्चे को भूख नहीं तो आप खिला नहीं सकते हो। सेम यही इन लोगों को भूख नहीं थी जरा से भी अल्लाह के कलाम की, तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जबरदस्ती नहीं दे सकते, तो ये कुछ ना कुछ बहाने मारते थे। डिमांड
बिल्कुल ओके। तो किस तरीके से कहते थे कि हम नहीं मानेंगे आपकी बात, चलो यहाँ तक कि आप है ना एक चश्मा जारी करके दिखा दो, या हो आपके लिए कोई बाग खजूर का अंगूर का, और फिर आप उसमें नहरें जो है वो जारी करके दिखा दो, बहती हुई नहरें जारी करके दिखा दो। तो यानी ये देखिए, नहीं मानेंगे यहाँ तक कि तुम ये कर लोगे भी तो नहीं मानेंगे, ये इनका अंदाज जरा जरा गौर करिए स्वयं। या तो गिरा दे हम पर आसमान से कोई टुकड़ा जिसका तू दावा करता है, और आपको पता है आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कोई दावा नहीं करते थे इनको, बस ये था कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बताते थे कि कयामत के करीब ऐसा होगा कि आसमान फट जाएगा, नाउज बिल्ला। उन्होंने इसको ये समझा कि अगर हम ये नबी की बात नहीं मानेंगे सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की, तो ये आसमान का टुकड़ा हमारे पर गिरा देंगे। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बोल रहे हैं ऐसा तो मैंने कोई दावा भी नहीं किया। तो ये मुश्रिकाने मक्का ये बोल रहे हैं तुम हम पे आसमान का टुकड़ा गिरा दोगे तो भी हम ईमान नहीं लाएंगे, तुम अल्लाह को और फरिश्तों को हमारे सामने ले आओगे तो भी हम ईमान नहीं लाएंगे, या हो जाए तेरे लिए कोई घर सोने का, या तू चढ़ जा आसमान पर तो भी हम तेरे साथ ईमान नहीं लेकर आएंगे। अल्लाह अकबर। और हरगिज हम नहीं मानेंगे तेरे चढ़ने को, यानी तू चढ़ जाएगा ना आसमान पे तो भी हम ईमान नहीं लेकर आएंगे। कब तक? देखिए, यहाँ तक के तू ले आ हम पर ऐसी कोई किताब जिसे हम पढ़ सके उसको। ये है असल बात, ये है असल बात। ये कुरान नहीं चाहिए, वो कुरान लेके आओ जिसमें हमारे मिजाज की बात हो, जो काम हम करते हैं ना वो सारी बातें उसके अंदर रहेगी ना, फिर हम उस कुरान को पढ़ लेंगे। बताइए जरा, अल्लाह की पना। अब ये देखिए कि होना क्या चाहिए था। अल्लाह तआला बोले आपको पता है कि ये ऐसा क्यों बोल रहे हैं, आप इनको फरमा दीजिए मेरा रब बहुत पाक है, और ये देखो सुभाना रब्बी यानी मेरा जो रब है वो बहुत पाक है, क्या क्या हूं मैं सिवाय एक इंसान के जिससे अल्लाह ने रसूल बनाकर भेजा है। तुमने क्या समझ रखा है मुझे, ये लेकर आओ, ये बनाओ, ये बनाओ, ये बनाओ। अरे मैं तो एक सीधा साधा बंदा अल्लाह का जिसे अल्लाह ने रसूल बना दिया। देखिए जरा, आपको पता है कि ये जो है ना इंसान हिदायत की तरफ सबसे बड़ी वजह नहीं आने की, कि ये जुमला लोगों को हिदायत से रोकता है। क्यों मानी तुम्हारी बात, तुम भी तो हमारी जैसी हो ना, तुम भी तो हमारी बिरादरी की, हमारी जात की, ऐसा वैसा। अल्लाह अकबर। देखो आज भी कुछ लोगों का ना, कुछ मुसलमानों का ना यही झगड़ा है। आज के मुसलमान आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बशर हैं या नहीं हैं, इसी झगड़े में, इसी लफड़े में पड़े हुए। वाकई सच्ची बात है, मुझे एक बात समझ नहीं आती कि देखो पैकेज आ गया ना तुम्हारे पास, तो तुम्हें उससे क्या लेना कि लाने वाला, या फिर किस कंपनी ने भेजा, लाने वाला लड़का था कि लड़की थी, हाँ वो कंपनी से क्यों नहीं आया, वो टूर से क्यों नहीं आया। नहीं, तुम्हें किससे मतलब होना चाहिए, पैकेज से। तुम्हारा पार्सल, तुम्हारा कोरियर, तुम्हारा पैकेज तुम्हारे पास आ गया ना, वो कौन ला के दिया, तुम्हें इससे क्या करना है। अब तुम अपना पैकेज खोलो और देखो उसके अंदर क्या है। लेकिन नहीं, इन लोगों का ऐसा था, नहीं हमको पैकेज से कुछ नहीं, लाया कौन हमको वो देखो। तो आप ये देखिए, बहुत सिंपल सी बात अल्लाह ताला बता रहे हैं, पोस्टमैन जब लेटर घर में डाल के चला जाता है, उसके बाद देखिए वो घर वाले उस लेटर को फाड़े, पढ़े, नहीं पढ़े, उससे पोस्टमैन का कोई भी सरोकार नहीं होता है, कुछ भी नहीं। पोस्टमैन पे तो कोई इल्जाम ही नहीं आ रहा है, वो बोलेगा भाई मेरा काम था तुमको पैगाम पहुंचाना था। सेम ये थिंग यहाँ पे अप्लाई होती है, दाई दीन को ऐसा होना चाहिए, अपना मामला जो है अपना पैगाम पहुंचा दो, दैट्स इट, अगला माने नहीं माने उसकी मर्जी, छोड़ दो। अब देखिए क्या आगे बताया जा रहा है। ओके, फिर अल्लाह ताला बोल रहे और नहीं रुकावट बनी इंसानों के लिए, मतलब क्यों नहीं माने उन्होंने। अब अल्लाह ताला जवाब दे रहे हैं, मैं और आप क्या जवाब देंगे किसी को, अल्लाह ताला खुद जवाब दे रहे हैं। और नहीं रुकावट बनी इंसानों के लिए कि वो ईमान ले आते जब आ गई उनके पास हिदायत की बात, मगर बस बात इतनी सी थी कि उन्होंने कहा क्या अल्लाह ने एक बशर को रसूल बनाकर भेजा है। देखो मैंने कहा ना, आज आज के कुछ मुसलमानों का भी यही प्रॉब्लम है। अरे अरे कैसे बोलते हो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बशर थे, इंसान थे हमारे जैसे। नहीं, वो तो अल्लाह के रसूल थे। हाँ ठीक है, अल्लाह के रसूल थे, क्यों भेजा अल्लाह के रसूल को, अल्लाह ने इंसानियत को जीने का ढंग सिखाने के लिए ना, क्या उनको पूजने के लिए भेजे, उनकी इतिबा मत करो उल्टा उनको पूजने के लिए बैठ जाओ, जैसे कि बनी इसराइल में से ये ईसा अलैहि सलाम को और मूसा अलैहि सलाम की कौम में से कुछ लोगों ने पूजना शुरू कर दिया था।
सख्ती से नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मना करके गए कि बनी इसराइल ने जो मामला अपने नबी के साथ किया, तुम मेरे साथ बिल्कुल ऐसा नहीं करना। आप फरमा दीजिए, अगर होता जमीन, अगर देखे जैसे कहते कि फरिश्ते आते तुम्हारे साथ बॉडीगार्ड रहते या फरिश्तों को जो है वो रसूल बनाकर भेजते अल्लाह ताला, ये क्या हमारे जैसे आदमी को रसूल बनाकर भेजती है, अल्लाह ताला बोल रहे। अच्छा आप फरमा दीजिए, अगर होते जमीन में फरिश्ते चलते फिरते इत्मीनान से तो जरूर हम उतारते उन पर आसमान से, फरिश्ते को ही रसूल बनाकर भेजते। चूंकि फरिश्ते इंसान के जैसे नहीं है, वो जमीन वालों की भाषा नहीं समझते, जमीन में नॉर्मली चल फिर नहीं सकते, इसलिए अल्लाह ने इंसानों के बीच में इंसान को ही रसूल बनाकर भेजा। आप फरमा दीजिए काफी है, ओके, गवाह मेरे दरमियान और तुम्हारे दिन में, बेशक वो है अपने बंदों की खबर रखता है और देख रहा है, और जो वो हिदायत पाएगा फिर दरहकीकत वो हिदायत याफ्ता होगा, ओके, या जिसे हिदायत दे अल्लाह फिर वही हिदायत याफ्ता होगा, और जिसे गुमराही में पड़े रहने दे अल्लाह फिर हरगिज नहीं तुम पा सकते उसके लिए कोई वली, ओके, अल्लाह के सिवा से। और अल्लाह ताला बोले हम जमा करेंगे उन तमाम को कयामत के दिन, उनके चेहरों के बल हम अंधा गूंगा बहरा बनाकर उनको पैदा करेंगे, सॉरी जमा करेंगे, और ठिकाना उनका जहन्नम होगा। जब कभी आग की तपिश कम होगी तो ज्यादा करेंगे हम, और ज्यादा करेंगे, दहकती हुई आग की तरफ उनको जमा करेंगे। कौन है पता है ये लोग? जो रसूल को इंसान नहीं समझते और इस वजह से उनको फॉलो नहीं करते, और बिल्कुल उनकी तालीमात को बिल्कुल ताक पे रख दिया, साइड में रख दिया, नहीं हम तो बाबा इंसान है तो हम इंसान की बात मानेंगे, और शख्सियत पीर और वली और इनकी बात मानेंगे, हम रसूल की बात मानने के लायक नहीं। अल्लाह ताला बोलते कोई बात नहीं, आओ मैंने तुम्हारे लिए मेहमान नवाजी के लिए चीजों को तैयार कर रखा है। अल्लाह ताला बोले पता है इनको ये सजा क्यों मिलेगी? इसलिए कि इन्होंने इनकार किया हमारी आयतों का, और वो सब कहते थे, क्या कहते थे, कि जब हम मर जाएंगे और हमारी हड्डियां जो चूरा चूरा हो जाएगी तो क्या हम दोबारा उठाए जाएंगे? नहीं पैदाइश में। ये सबसे बड़ा जो इनका एक शक था, अल्लाह ताला बोल रहे अवलम यरो, क्या नहीं तुम गौर करते हो कि अल्लाह जिसने पैदा किया आसमानों और जमीन को, वो कुदरत रखता है इस पर कि वो पैदा करे उस उनके जैसे, और उसने बनाया उनके लिए एक वक्त मुकर्रर, इस बात में कोई शक नहीं है। फिर बाज आ जाओ जालिमो, अल्लाह ताला बोल रहे बाज आ जाओ, हाँ अल्लाह ताला बोल रहे जालिमो बाज आ जाओ, मगर ना शुक्रिया और ना फरमानी करते रहते हो तुम। आप फरमा दीजिए अगर तुम्हें इख्तियार दिया जाए खजानों पर, अल्लाह की रहमत के खजानों पर, इस सूरत में तो तुम जो है वो रोके रखोगे, खर्च नहीं करने दो, खर्च से डरोगे, और इंसान बड़ा तंग दिल है, कतूर, बहुत सही बात है इसमें। अल्लाह ताला अपने खजानों का अगर मालिक इंसानों को बना देना तो इंसान बिल्कुल भी हक अदा नहीं कर सकता, दे नहीं सकता, बोलेगा जंगल में बारिश बरसने की क्या जरूरत है, वहां पे पानी की क्या जरूरत है, चलो चलो वहां पानी नहीं बरसाने का। अभी ठीक है वो एरिया वालों के पास बहुत पानी है ना, अभी उन लोगों को जो है वो पानी की जरूरत नहीं, उधर बारिश नहीं बरसाने का। इस तरीके से तंग दिल है, जब आपस में एक दूसरे को चीजें नहीं लेता देता है तो वो अल्लाह की जो इतनी बड़ी रहमत, कोई भी रहमत आप ले लीजिए, अल्लाह ताला उसके इख्तियार में दे देते, अल्लाह ताला बोल रहे हैं ना वो खर्च करता ना दूसरों को देता, रोक कर अपने पास ही जमा करके रख लेता। और दर हकीकत दिया हमने मूसा अलैहि सलाम को 9 खुली खुली निशानियां, तो पूछ लीजिए बनी इसराइल से, जब मूसा अलैहि सलाम उनके पास आए तो उन्होंने कहा उससे, फिरौन ने, ओके, फिरौन ने कहा उससे, बेशक मैं गुमान करता हूँ ए मूसा कि तू जादूगर है, तू जादू कर दिया गया है, महसूरा है, सॉरी, ओके, तुझ पर किसी ने जादू कर दिया है, इसलिए तू ऐसे ऐसे मौजजात करामात जादू हमें दिखा रहा है। कहा मूसा अलैहि सलाम ने, दर हकीकत तुम जानते हो नहीं नाजिल किया ये सब मगर तमाम जहान के रब ने, जो जिसने आसमान और जमीन को आंखें खोलने के लिए काफी, यानी उस रब ने मुझे जो है रिसालत दी है, भेजा है तुम्हारे पास, जिसने आसमान और जमीन को बनाया, और ये आसमान जमीन तो तुम अपनी जाहिर आंखों से देख रहे हो, और बेशक अलबत्ता मैं गुमान करता हूँ तुम्हारे बारे में ऐ फिरौन कि तू हलाक होने बर्बाद होने वाला है। देखो फिरौन क्या बोल रहा है मूसा अलैहिस्सलाम को, मूसा अलैहिस्सलाम क्या बोल रहे हैं फिरौन को, फिर अल्लाह ताला बता रहे तो इरादा किया फिरौन ने कि वो कदम उखाड़ दे जमीन से। अल्लाह अकबर, हर दीनदार के साथ अक्सर ये होता है। फिरौन क्या सोच रहा था, जमीन उखाड़ दे, यानी मूसा अलैहिस्सलाम को जमीन से उखाड़ कर फेंक दे, लेकिन अल्लाह ने क्या प्लानिंग की, फअग्रक्नाहु वमन मअहु जमीअ, फिर डुबा दिया, गर्क कर दिया हमने उसको भी, यानी फिरौन को और उसके साथ जो थे सबको, सबको हमने गर्क कर दिया, और हमने कहा उसके बाद बनी इसराइल से रहो जमीन में, फिर जब आ जाए वादा दूसरा,
हम ले आएंगे तुम पर जो है एक साथ, हम तुम सबको एक साथ समेट कर लेकर आएंगे, और हक से, हक से भरपूर कलाम लेकर हमने नाजिल किया हक के साथ। यानी अल्लाह ताला बोल रहे हैं कि ये किताबें हम उतार रहे हैं, हम उतारते हैं, बार बार अल्लाह ताला बोल रहे हैं हम उतारते हैं, अल्लाह ताला बोल रहे हैं, और नहीं भेजा हमने आपको मगर खुशखबरी देने वाला और खबरदार करने वाला बनाकर। और कुरान उसको जो है हमने रफ्ता रफ्ता नाजिल किया, कुरान को अल्लाह ताला बोल रहे हैं हमने बहुत ही आहिस्ता आहिस्ता उसको नाजिल किया। एक मिनट, अल्लाह ताला बता रहे हैं कि देखो वह कुरआनन फरक़नाहू ली तक़रअहू अलन्नास, और कुरान इसको हमने रफ्ता रफ्ता यानी बहुत आहिस्ता आहिस्ता नाजिल किया। 23 साल लग गए अल्लाह को कुरान को मुकम्मल तरीके से उतारने में। क्यों पता है? ताकि आप पढ़कर सुनाए इसे इंसानों को, इंसानों को भी आहिस्ता आहिस्ता आप पढ़कर सुनाए। वक्फे वक्फे से हमने इसको नाजिल किया, और नाजिल किया हमने उसको एक खास तंजील में। बड़ी खूबसूरत आयत कुरान के नाते से। और ये देखिए कि जब कोई अक्सर स्टूडेंट से बात होती है कि मैं सब इतना पढ़ लिए समझ नहीं आया, ऐसा वैसा समझ आया, इन द सेंस कि अमल की बात नहीं है, घर वाले भी टोन करते हैं एक साल से पढ़ रहे। तो मैंने कहा उनसे ये इस आयत का रेफरेंस उनको दो। अल्लाह ताला बोल रहे हैं कुरान को मैंने 23 साल में उतारा, तो आपके घर वाले क्या चाहते कि 13 दिन में ये कुरान आपके अंदर उतर जाए? उनसे कहो चलो मैं आपसे 23 साल नहीं मांगती, मुझे नहीं पता 23 साल मेरी उम्र है या नहीं। उनसे उनसे बोलो कम से कम 23 महीना तो दे दो हमें, इस कुरान को अपने दिल में पूरी तरीके से उतारने के लिए कम से कम 23 महीना तो दे दो हमें। यानी इंसान क्या सोचता है, इसको घोल के पी जाए? मतलब इसको समझने के लिए, इस पर गौर फिक्र करने के लिए थोड़ा सा तो वक्त उसको लगाना पड़ेगा ना। आगे अल्लाह ताला बोल रहे हैं आप फरमा दीजिए ईमान लाओ तुम इस पर या ना लाओ, बेशक वो लोग जिन्हें दिया गया है इल्म इससे पहले जब आयतों की वो तिलावत की जाएगी उनके सामने तो वो गिर पड़ेंगे टोटियों के बल सजदे में। यानी ये देखो कि अल्लाह ताला बोल रहे हैं कि तुम इस पर ईमान लाओ या नहीं लाओ, बिल्कुल भी अल्लाह को उसकी परवाह नहीं है। लेकिन अल्लाह ताला बोल रहे हैं मेरे कुछ बंदे ऐसे हैं कि जब उनके सामने मेरी आयतें पढ़ी जाती हैं तो ये टोटियों के बल यानी चिन के बल वो सजदे में गिर पड़ते हैं, और इस और वो सब कहते हैं सुभान रब्बना, पाक है हमारा रब, बेशक है हमारे रब का वादा यकीनन पूरा होने वाला। कि अल्लाह ने इतनी खूबसूरत कुरान हमारी जिंदगी में दी, ये अल्लाह ताला बोल रहे हैं कि अपना वादा अल्लाह ताला पूरा करते हैं। अल्लाहु अकबर। और वो गिर पड़ेंगे टोटियों के बल रोते हुए और ज्यादा हो जाएंगी उनकी खशियत। देखिए बहुत खूबसूरत बात है, जरा अपने दिल का हाल टटोलिए। जब अल्लाह का कलाम आप पढ़ते तो आपको रोना आता है, अरे कहाँ से आएगा, समझ ही नहीं आ रहा है, तो बोले कुछ भी आप बात करते हो। देखिए जिनको समझ में आता है यकीन करिए उनको बहुत रोना आता है, बहुत रोना आता है। अल्लाह ताला बोल रहे हैं आप कह दीजिए पुकारो अल्लाह को, ओके पुकारो अल्लाह कहकर या पुकारो रहमान कर, जिस भी सिफत के साथ तुम दुआ करो तो उसकी सारी ही सिफत बेहतरीन है, अल्लाह के बेहतरीन नाम है, और ना बुलंद करो अपनी आवाज को अपनी इबादत में, और नहीं तुम धीमी रखो उसे, बल्कि इख्तियार करो इसके दरमियान का रास्ता। यानी नमाज में इंसान को इतना लाउडली भी नहीं पढ़ना चाहिए कि जो है बिल्कुल सोया हुआ जाग जाए, और इतना स्लो भी नहीं तिलावत करने चाहिए कि मतलब खुद को ही नींद आने लगे। बहुत मॉडरेट रहिए, दीन इस्लाम इज वेरी मॉडरेट, बहुत ही एतदाल वाला जो है हमारा दीन है, तो एकदम। और ये स्पेशली जो है वो तहज्जुद की नमाज की तरफ इशारा किया जा रहा है। आखिरी आयत وقل الحمد لله الذي لم يتخذ ولد, आप फरमा दीजिए तमाम तर तारीफ अल्लाह के लिए है। कौन अल्लाह? उसने जिसने बनाया नहीं किसी को औलाद, और नहीं है उसका कोई शरीक उसकी बादशाहत में, और नहीं है उसे किसी की भी जरूरत नहीं पड़ी है, किसी वली की नहीं जरूरत है उसको, और किसी कमजोरी की वजह से, यानी अल्लाह को किसी वली की जरूरत नहीं है, नाउज बिल्ला के अल्लाह को कोई कमजोरी जो उसको कोई वली चाहिए नहीं, और बड़ाई बयान करो उस मालिक की उसे बड़ा जानकर, यानी वकबिरहु तकबीरा, अल्लाह को बड़ा जानते हुए बड़ा मानते हुए उसकी खूब तक जो है वो तकबीर करते रहो। कितनी खूबसूरत बातें बताई गई अल्हम्दुलिल्लाह। अब आप देखिए कि सूरह बनी इसराइल शुरू किससे हुई थी, आयत बिल्कुल पहला जो था सुबहानल्लज़ी, पहली आयत में इसको अल्लाह ने इख्तिताम किससे किया, वकबिरहु तकबीरा, सुबहानल्लज़ी, एक वो भी तस्बीह तकबीर में, अल्लाहु अकबर ये भी तस्बीह है। और देखिए सूरह कहफ की शुरुआत अल्हम्दुलिल्लाह से हुई,
ये कलाम का अंदाज देखिए कितने खूबसूरत तरीके से। इंशाल्लाह सूरह कहफ देखते हैं। सूरह कहफ रिवायतों में आता है, हदीस कुदसी में अल्लाह ताला खुद फरमाते हैं, अल्लाह ताला कि जो शख्स एक जुमा से दूसरे यानी एक जुमा को सूरह कहफ तिलावत कर लेता है, और देखिए जुमा जो है जैसे कि कल जो जुमेरात की रात गई थी, जब से जो है मगरिब के बाद जुमा का वक्त शुरू हो जाता है, उसके बाद यानी कि असर से पहले पहले जुमा के दिन असर से पहले पहले आपको जब भी अल्लाह मौका दे इसको पढ़ लिया करो। ओके, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि उस शख्स के साथ पूरा हफ्ता यानी एक जुमा से लेकर दूसरे जुमा तक जो है एक स्पेशल अल्लाह ताला उसको एक नूर में रखते हैं। सुभान अल्लाह, कितनी खूबसूरत बात है। फिर ऐसा शख्स जो है जब मरेगा तो अल्लाह ताला उसको एक नूर के साथ उठाएंगे। लेकिन ईमानदारी से पढ़िए, इसको हिफ्ज करना जो है वो मकसद नहीं है, इसको समझना। तो आज इस सोच के साथ इसको पढ़ते हैं कि जिस सूरत को अल्लाह ने पढ़ने का हुक्म दिया है जुमा जुमा, क्या है उसके अंदर, कुछ तो खास बात होगी कि अल्लाह ताला ने पूरे कुरान में सूरह कहफ को ही क्यों चूज किया है। तो वो इसलिए मैं आपको बता दूं कि पूरी सूरत में, इंशाल्लाह सूरह सिपारे में भी कंटिन्यू है ये, पूरी सूरत में चार आजमाइशें और चार फितनों का जिक्र किया गया है। नंबर वन जो है वो असहाबे कहफ के बारे में है। कहफ का मतलब होता है गार, ओके, गार गार जिसको कहते हैं केव, ओके। और असहाबे कहफ की जो आजमाइश थी ना वो ईमान की आजमाइश थी। वो क्या थी वो इंशाल्लाह पूरी स्टोरी एक साथ रीड करके फिर मैं थोड़ा थोड़ा एक्सप्लेन करूंगी अल्लाह के हुक्म से। फिर उसके बाद देखिए कि दूसरी जो थी दौलत की कमी बेशी पर, यानी कुछ दो बाग वालों का अल्लाह ने जिक्र किया है, उनके मतलब के दौलत की कमी बेशी, माल और औलाद, और उनकी जो आजमाइश थी असल में वो दौलत की आजमाइश थी, बाग वालों का जो किस्सा है। फिर उसके बाद किस्से मूसा आएगा, और किस्से मूसा और खिज्र, हजरत खिज्र एक अल्लाह के बंदे थे, उनका जिक्र आएगा, उनकी जो आजमाइश थी वो इल्म की कमी बेशी पर जो है वो उस पर डिपेंड है। ओके, देन लास्ट वन इज किस्से ज़िलकरनैन, उनकी जो आजमाइश दी गई ना इक्तदार पावर, जो पावर उनको अल्लाह ने दिया था उसका क्या इस्तेमाल उन्होंने किया वो उनके लिए आजमाइश थी। अब जब मैं आपको थोड़ा थीम बता देती हूँ ना तो आप बिल्कुल अपने जहन को ऐसा बनाकर बैठिए, उसी तरीके से इंशाअल्लाह इसको समझने की कोशिश करेंगे। और जो मुझे पूरी सूरत में जो मेरी पसंदीदा जो रुकू है ना वो सबसे लास्ट का रुकू, बहुत जबरदस्त रुकू है, बहुत जबरदस्त। आखिरी रुकू पे तो मैं आपको बोलूंगी कान खड़े करके सुनिएगा कि उसमें अल्लाह ताला इतनी जबरदस्त बातें बता रहे हैं। लास्ट का जो रुकू है इंशाल्लाह वहां तक अल्लाह ताला जिंदगी रखे कल तक मेरी कि मैं सूरह कहफ तक भी आपको पूरी करवा सकूं इंशाल्लाह। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्लाह के नाम के साथ जो बड़ा मेहरबान बार बार रहम करने वाला है। अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी अंज़ला अला अब्दिहिल किताब वलम यजअल लहू इवजा قَيِّمًا لِيُنْذَرَ بَأْسًا شَدِيدًا مِنْ لَدُنْهُ وَيُبَشِّرَ الْمُؤْمِنِينَ الَّذِينَ يَعْمَلُونَ الصَّالِحَاتِ أَنَّ لَهُمْ أَجْرًا حَسَنًا مَاكِثِينَ فِيهِ أَبَدًا وَيُنْذِرَ الَّذِينَ قَالُوا اتَّخَذَ اللَّهُ وَلَدًا. تمام تعریفیں اللہ کے لیے ہیں، وہ اللہ جس نے نازل کیا اپنے بندے پر یہ کتاب، और नहीं रखी इसमें इस किताब में कोई भी फॉल्ट, कोई भी डाउट, कोई भी टेढ़ापन। ये बहुत सीधी है और बिल्कुल साफ सुथरी है। अल्लाह ने क्यों ये किताब दी? इसलिए ताकि आप खबरदार कर दें सख्त अजाब से अल्लाह की तरफ से, और आप खुशखबरी दे दें ईमान वालों को। कौन ईमान वाले? वो लोग जो अमल सालेह करते हैं। खुशखबरी क्या है कि उनके लिए बेहतरीन अजर है। ओके, रहेंगे वो उसमें हमेशा हमेशा। कितनी प्यारी बात है, बिल्कुल सूरत के शुरू में। देखिए कुरान नाजिल करने का मकसद अल्लाह ताला बोल रहे हैं लोगों को खबरदार कर दो, बुरे काम से रुक जाओ, और जो लोग अच्छे काम करेंगे उनके लिए जो है अजर बहुत बड़ा है। ये है अल्लाह ताला बता रहे। ओके, आगे अल्लाह ताला बता रहे हैं, और जो ये कहते हैं कि अपने बेटा बना लिया है, अच्छा जी, मालहुम, नहीं है उनको इस बात का कोई इल्म,
और न उनके बाप दादाओं को था, उनके बड़ों को भी इस बात का कोई इल्म नहीं था कि अल्लाह ने कोई बेटा बनाया है। बहुत भारी बात है जो वो अपने मुंह से निकालते हैं। नहीं ये सब कहते हैं मगर झूठ कहते हैं अपने मुंह से। देखिए जिस बात का आपको इल्म नहीं है तो जरूरत क्या है अल्लाह का नाम ले लेकर उसको लोगों में फैलाने की, क्या जरूरत है? अल्लाह तआला बोल रहे हैं ये इनकी ऐसी बातें हैं या रसूल अल्लाह, फिर कहीं ऐसा ना हो कि आप जो है अपनी जान हलाकत में डाल दें इनके पीछे कि नहीं वो सब मान रहे हैं इस बात को, इस अफसोस में कहीं आपकी जान ना निकल जाए। कितना दुख होता है मुझे इस आयत को पढ़ते हुए, बहुत ज्यादा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इतनी तकलीफ होती थी, इतनी तकलीफ होती थी, क्यों लोग मेरी बात नहीं मान रहे? क्या बात है, इतनी क्लियर कट बातें मैं इनको बता रहा हूँ, इन्हें समझ क्यों नहीं आ रहा है? जैसे आज का सच्चा दाई दिन होगा ना, अगर लोगों को कुरान की बात समझ नहीं आएगी ना, अंदर ही अंदर घुटते रहता है। देखो गुस्सा नहीं आता है, दाई दिन को गुस्सा आना भी नहीं चाहिए। अफसोस अफसोस अफसोस। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अब बताइए फायदा क्या था आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का? बस आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अफसोस इस चीज का होता था कि मेराज में जो कुछ मैं देख कर आ गया हूँ, कहीं ये देख लेते ना तो मौज ऐश और आराम भूल जाते दुनिया का। इन्हें क्यों मेरी बात समझ नहीं आ रही है? अल्लाह तआला बोल रहे हैं इस आयत को, मैं तो चाहती हूँ कि आप अपने दिमाग में इस कदर बिठा ले, आयत नंबर 8 सूरह कहफ की, बहुत गौर से सुनिएगा। इन्ना जअलना मा अलल अर्दि ज़ीनतल लहा लिनब्लुवहुम अय्युहुम अहसनु अमला وَإِنَّا لَجَعِلُونَ مَا عَلَيْهَا سَعِيدًا جُرُزًا। अल्लाह ताला बोल रहे हैं बेशक हमने बनाया जो कुछ भी जमीन पर, इट्स ओनली डेकोरेशन फॉर इट, ये सिर्फ और सिर्फ जमीन की जीनत है। अब आप सोचिए क्या अल्लाह ने जमीन में बनाया है, क्या अल्लाह ने मुझे दिया है? और अल्लाह ताला बोल रहे हैं कि ये जो कुछ भी मैंने तुम्हें जमीन में दिया है, इट्स ओनली फॉर, ताकि हम आजमाएं उनको कि कौन बेहतरीन अमल करता है इस दुनिया में रहते हुए, इस दुनिया की इतनी चीजें लेते हुए इसके साथ कौन है वो जो बेहतरीन अमल करता है। ये है पर्पस ऑफ लाइफ। आप भी तो जमीन में है ना, दुनिया की जमीन में है कि नहीं है? आप है, दिमाग खुला हुआ है आपका? मैं आपको क्या बोल रही हूँ, आप भी इस जमीन पर हैं। अल्लाह ताला बोल रहे इस जमीन की रौनक, ये जीनत, ये इतना डेकोरेशन मैंने तुम्हें इसलिए दिया ताकि ये एवरीथिंग आजमाइश फॉर यू एंड मी। अल्लाह ताला आजमा रहे हैं कि हम में से कौन बेहतरीन अमल करता है। बहुत भारी बात है, बहुत भारी बात। अगर जमीन से चिपकर रह जाएंगी तो आप पर्पस ऑफ लाइफ आपने भुला दिया कि अल्लाह ताला ने यहाँ पे अच्छे काम के लिए आपको भेजे, ना कि जमीन में ऐशो आराम करने के लिए भेजे। अल्लाह ताला बोल रहे हैं और बेशक हम बना कर रख देंगे जो कुछ भी जमीन में, सब कुछ चट्टियल मैदान कर देंगे। या रब्बी, सोचिए जरा, सोचिए एक लम्हे के लिए, जरा सोचिए, अपने घर के बाहर जरा खड़े होकर सोचिएगा कि अल्लाह ताला मेरे घर को चट्टियल मैदान बना देंगे। किचन में मेरे इतने सारे सामान है, मुझे तो वो भी पसंद है, मुझे तो वो भी पसंद है, सब कुछ चटियल मैदान हो जाएगा, कुछ भी मेरे पास नहीं बचेगा। हाँ कुछ भी नहीं बचेगा आपके पास, आपके पास, मेरे पास कुछ नहीं बचेगा। अल्लाह ताला बोल रहे हैं कि मैंने ये जो जमीन को डेकोरेट कर दिया है ना, ये तमाम जीनत मैं सब कुछ खत्म कर दूंगा, सब एक तहस नहस कर दूंगा, सबको साफ सुथरा एकदम एकदम जैसे कि उसको सपाट कर दूंगा। यकीन करिए ये आयत अल्लाह के हुक्म से, अल्लाह ही आपके दिल में उतारे तो उतरे, नहीं तो कोई उतार नहीं सकता आपके दिमाग में और दिल में ये बात। आज अगर ये बात आपके दिल में बैठ गई ना, यकीन करिए आपको दुनिया की किसी भी चीज से मोहब्बत नहीं होगी, कभी नहीं होगी। क्यों? आप बोलोगे सब कुछ तो मुझसे चले जाना है, मैं क्या करूँ इसकी उसकी मोहब्बत दिल में रख के। ना आपको अपना घर अच्छा लगेगा, कभी लेटते ना तो घर की तरफ नजर दौड़ाया करो, हाय मैंने इतने प्यार से इस घर को सजाया सवारा, मेरी सारी जिंदगी, मेरी एजुकेशन, मेरी एफर्ट्स को, मेरी सेहत को मैंने इसके कोने कोने को सजाने में लगा दिया, और अल्लाह ताला बोले कि सबको चटियल मैदान कर देंगे। जाती रहेगी आपके दिल से आपके घर की मोहब्बत, घरों में आपने जो वो चम्मच कुकर और पलेटे और ये सब सजा रखी ना, इसकी मोहब्बत आपके दिल से जाती रहेगी। फिर उसके जब ये दिल से मोहब्बत जाती रहेगी, फिर अल्लाह की मोहब्बत आपके दिल में आएगी। कभी किसी चीज से लगा हो ना, फौरन इस आयत को याद कर लेना। अल्लाह ताला बोल रहे हैं सबको जो भी इस जमीन पर है, सबको हम चटियल मैदान सपाट कर देंगे एकदम। अल्लाहु अकबर। उसके बाद आए फर्स्ट जो आजमाइश थी असहाबे कहफ की, उसके बारे में देखते हैं अल्लाह ताला क्या बोल रहे हैं। और वो इस तरीके से शुरू होती है कुछ बात,
क्या सोचते हो तुम असहाबे कहफ के बारे में? वह रकीम, वह रकीम वाले, रकीम वाले इसलिए कहा जाता है कि उनके बारे में थोड़ी सी इंफॉर्मेशन उस गार के उस केव के बाहर जो है लगी हुई थी। ओके, अल्लाह ताला बोल रहे हैं कि देखो, हाँ क्या थे वो हमारी निशानियों में से एक अजीब सी निशानी थी। अल्लाह ताला खुद उसको बोल रहे, अजीब सी निशानी थी। जब उन नौजवानों ने पनाह ली थी गार में और उन्होंने दुआ की थी, ऐ हमारे रब दे दीजिए हमें अपने पास से रहमत और मुहैया करिए हमारे लिए, हमारे मामले में यानी हमारे काम में आसानी मुहैया करिए। बहुत खूबसूरत दुआ है। आपको कभी कोई काम करने को दुश्वारी लगे ना, तो इन अल्फाज से आप अल्लाह की हेल्प मांग सकती हैं। रब्बना आतीना मिन लदुनका रहमा वहय्यी लना मिन अम्रिना रशदा। बहुत खूबसूरत दुआ है। यानी मैं तो खैर मौके की तलाश में नहीं रहती हूँ कि कोई परेशानी मुझ पर आए तो मैं पढ़ू, क्योंकि मेरी जबान पे तो ये दुआ दिन रात चढ़ी हुई है बिल्कुल भी। एक ये दुआ और एक आगे जाके हम पढ़ेंगे मूसा अलैहिस्सलाम की एक दुआ, रब्बी इन्नी लिमा अंजलता इलैया मिन खैरिन फकीर। ए अल्लाह, मैं तो फकीर हूँ, मैं तो मोहताज हूँ उन तमाम खैर की जो मेरी तरफ तो नाजिल करें, मैं तो सिर्फ तेरी मोहताज हूँ, तेरी फकीर हूँ मैं बिल्कुल भी। बहुत खूबसूरत दुआ है। तो ऐसी छोटी छोटी दुआओं को अपनी जिंदगी में ला के तो देखिए फिर कितना मजा आएगा आपको जिंदगी जीने में। उन्होंने दुआ की, फिर अल्लाह ताला ने उनके दुआ के आवाज में उनको थपकी दी उनके कानों पर और वो सोते रहे कई सालों तक गार में। फिर हमने उन्हें जगाया ताकि जाहिर कर दें दोनों ग्रुप में से कौन ज्यादा अच्छी तरीके से शुमार कर सकता है, इस हाल में वो रहे कितनी मुद्दत। हम बयान कर रहे हैं आप पर इनके हालात हकीकी तौर पर, यानी ये सच्ची कहानी हम आपको बता रहे हैं। बेशक कुछ चंद नौजवान थे, कहानी अब शुरू हुई स्पेशली। ओके ओके, वो कहानी कुछ इस तरीके से कि वो चंद नौजवान थे जो ईमान लाए थे अपने रब पर और ज्यादा दी थी हमने उन्हें हिदायत। ओके, और मजबूती दी थी हमने उनके दिलों को जब वो खड़े हुए और कहा हमारे रब, ऐ हमारे रब जो रब है आसमान और जमीन का, हरगिज नहीं हम पुकारते हैं तेरे सिवा से किसी और माबूद को, दर हकीकत हम कहेंगे इस सूरत ने बेजबात, यानी अगर तेरे अलावा हमने किसी और को पुकारा तो ये बेकार बातें हो जाएगी। ये हमारी कौम के लोग हैं जिन्होंने बना लिया अल्लाह के सिवा से दूसरों को माबूद, क्यों नहीं वो लाते हैं इन पर कोई दलील? ठीक है, अल्लाह के सिवा किसी को अगर पुकारने की परमिशन अल्लाह ने दी है तो कोई दलील कहीं तो मिले कि हाँ तुम ये बुजुर्ग को पुकार लो, उस वली को पुकार लो, हाजत के लिए इसको पुकारो, बेटों के लिए इसको पुकारो। अरे कहीं तो किताब और सुन्नत में इसकी दलील मिले। फिर कौन ज्यादा जालिम हो सकता है उस शख्स से वो जो अल्लाह पर झूठ बांध ले। और जब अलग हो तुम अपनी कौम से और जबकि बंदगी करती थी, यानी अल्लाह उनकी जो कौम थी वो अल्लाह को छोड़कर दूसरे लोगों को जो बंदगी करते थे, अल्लाह ताला बोल रहे हैं जब वो लोग अलग हुए अपनी कौम से और जिनकी वो सब इबादत करते थे अल्लाह के सिवा से, तो अल्लाह ताला ने कहा तो पनाह ले लो। अल्लाह ताला उनको बता रहे पनाह ले लो गार में, फैलाएगा तुम पर तुम्हारा रब अपनी रहमत और मुहैया करेगा तुम्हारे लिए तुम्हारे मामले में आसानी। अल्लाह ने इनकी दुआ कबूल की। थोड़ा थोड़ा देखते हैं इंशाल्लाह। यानी कुछ नौजवान थे उस वक्त का जो बादशाह था वो अपने बिल्कुल वही कहानी कि शिर्क था, मुशरिक था, वो शिर्क करता था, कौम के लोगों को भी शिर्क पर आमादा करता था। इसी तरीके से कौम के जो बूढ़े लोग थे ना वो उसके शिर्क में उसकी बातों में आ गए, कुफ्र में आ गए। लेकिन नौजवान नौजवान लोग बोले हम क्यों इनकी बात माने, हमें तो इनकी बात को सही नहीं लग रही है। देखिये हर दौर के आज भी उम्मत मुसलमान में से जो है वो नौजवानों के जो है उनको जगाने की जरूरत है। आज उम्मत के जो नौजवान लड़के हैं वो न जाने किस चीज में घिरे हुए हैं कि उनको जरा भी अल्लाह और उसके रसूल के लिए कुछ वक्त ही नहीं मिल रहा है। ये उस वक्त के नौजवान थे जब इन्हें अपने अपने जान के लाले लगे तो इन्होंने क्या किया, जाकर गार में छुप गए। गार में तो छुप गए और उसके बाद ये देखो अल्लाह ताला बोल रहे हैं और मजबूती दी हमने उनके दिलों को। अल्लाह ताला बोल रहे हैं उनके दिलों को मजबूती दी। क्या पता चला, इंसान जब अल्लाह के रास्ते में खड़ा होता है ना जब उसका दिल अल्लाह मजबूत करता, बैठे हुए लोगों को अल्लाह ताला चाहिए भी नहीं, चलो बैठे रहो तुम बैठे हुए अच्छे लग रहे हो। और फिर उसके बाद उन्होंने ये कहा कि अल्लाह हम तो सिर्फ तुझे पुकारते, तेरे सिवा हमने किसी को पुकारा तो इससे तो हम बहुत बुरी बात हो जाएगी, हमारी कौम को क्या हो गया ये, यानी उनकी कौम जो अल्लाह को छोड़कर दूसरे माबूदों को पुकारती थी। और ऐसे लोगों को खुद कह रहे हैं देखो शऊर कितना अल्लाह ने उनको दिया था। और अल्लाह ताला बता रहे हैं कि जब वो अलग हो गए अपनी कौम से, ये देखिए तो उन्होंने गार में जाकर पना ली। ये है आजमाइश ईमान की। इंसान को बहुत कुछ छोड़ना पड़ता है अल्लाह के रास्ते में, इन्होंने घर बार जाकर छोड़ा अपने यानी अल्लाह के दीन के लिए, अल्लाह के रास्ते के लिए, अपनी ईमान के लिए।
इन्होंने महलों को छोड़ दिया, गार में आके बड़ा सुकून महसूस कर रहे हैं। क्यों? क्योंकि देखिए बहुत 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 फैक्ट है इस बात में, जहां शिर्किया काम होगा ना, तो आप अपने आप को टटोलिए जरा, उस माहौल में जाकर आपका क्या मिजाज रहता है, आपके दिल की क्या कैफियत रहती है, क्या अपने आप को मुतमईन महसूस करती हैं आप, जहाँ शिर्किया काम हो रहा है, बिदअतें हो रही हैं, अल्लाह के नाफरमानी के काम हो रहे हैं, उस जगह पर आप अपने अंदर क्या महसूस करती हैं? अगर अल्लाह का शुक्र है कि आप बेचैनी महसूस करती हैं, तो अल्लाह का शुक्र अदा करिए कि आपका ईमान जिंदा है अभी आपके अंदर। अल्लाह तआला बोल रहे हैं हुआ क्या उनके साथ, अतः बोले फिर हमने उनको गार में पनाह दे दी, और अगर तुम देखते सूरज जब वो तुलू होता था तो हटा हुआ होता था उस गार की तरफ से दाएं जानिब से, और जब गुरूब होता था तो निकल जाता था उनके बाएं जानिब से। इसमें भी वाकई बहुत बड़ी निशानी है, अल्लाह ताला बोल रहे हैं, और वो थे कुशादा जगह पर उस गार के, ये अल्लाह की निशानी है डेफिनेटली। यानी वो गार जो था ना बहुत खुली जगह पर था, लेकिन अल्लाह ताला सूरज की रोशनी उसके ऊपर पड़ने नहीं देते थे कि लोग उसको देख न सके, बिल्कुल अंधेरा रखते थे उसके ऊपर, ताकि ना लोगों की नजर पड़े ना उस तरफ कोई जाए। वाकई बहुत बड़ी निशान है अल्लाह की। अल्लाह ताला जिसे हिदायत दे तो वही हिदायत पा सकेगा, और जिसे गुमराही में छोड़ दे फिर हरगिज नहीं तुम पा सकते उसके लिए कोई भी राह दिखाने वाला। या रबी, और तुम समझते हो उन्हें जागता हुआ, यानी अगर अल्लाह ताला बोल रहे लोग अगर उन्हें देखते ना तो आंखें अल्लाह ताला ने उनकी ऐसी रखी थी कि किसी को लगता कि ये जाग रहे हैं, अंदर जाने की कोई जरूरत नहीं करता था, हालांकि वो सो रहे थे। अल्लाह ताला बोल रहे वहुम रुकूद, जबकि वो सो रहे थे, और हम उन्हें करवट दिला रहे थे दाएं जानिब बाएं जानिब। अल्लाह अकबर, कितने बड़े बड़े मौजजात देखे। और अल्लाह ताला बोल रहे हैं उनके साथ उनका कुत्ता था, बिल्कुल अपने बाजू को उसने फैला कर रखा था, अपने दो अपने पैरों को उसने फैला कर रखा था गार के दिहाने पर, यानी इंट्रेंस पर, उसकी दहलीज पर। कुत्ते को भी अल्लाह ताला ने दिया था, और वो ऐसे बैठा हुआ था। अल्लाह ताला बोल रहे हैं अगर तुम झांक कर देखते ना उसमें, तुम्हें ऐसा लगता कि वो जो है वो मतलब पीठ फेर कर उनसे भाग जाता है। कुत्ते को इस तरीके से अल्लाह ने स्टैपल कर दिया था, देखने वाला ऐसा लगता है कि अभी वो कुत्ता उसके ऊपर जंप करेगा और भाग जाते लोग वहां से। अल्लाह, और जरूर बैठ जाती तुझमें उनकी दहशत। अल्लाह ताला बोले तुम उनको देखते ना, इस तरीके से हमने उनके साथ मामला किया था कि देखने वाले के दिल में जो है वो दहशत बैठ जाती। वो कथा लिखा बास ना हम लिया था सा अलून। अब आगे अल्लाह ताला बता रहे हैं कि और इसी तरह जगाया हमने, यानी दोबारा जगाया हमने उन्हें, तो वो सवाल करने लगे एक दूसरे से आपस में। पूछा एक एक पूछने वाले ने उनमें से कितनी मुद्दत रहे हम, उन्होंने कहा रहेंगे हम एक दिन या दिन का कुछ हिस्सा। फिर उन्होंने कहा कि हमारा रब खूब जानता है हम कितना यहाँ रहें। फिर भेजो तुम में से किसी एक को अपनी इस रकम के साथ शहर की तरफ, फिर उसे चाहिए कि वो देखे कौन सा ज़्यादा पाकीज़ा खाना है। सोचे ज़रा, ये होता है ईमान का तकाजा, ईमान का लेवल देखिए उनके। इतने साल सो के भी उठे तो भी खाना उनको पाक चाहिए, हलाल चाहिए, तैयब चाहिए। इंसान आज तो जागते जागते में भी इन चीज़ों की इतनी एहतियात नहीं करता है। तो वो लाए तुम्हारे पास जो है वो खाना उससे, ओके उससे, और चाहिए, अल्लाह ताला बोल रहे हैं, और चाहिए कि वो नरमी से बात करें और नहीं जो है भनक लगने दे तुम्हारी किसी को भी। यानी कौम के जो लोग थे, कहीं ये पकड़े गए, एक पकड़ा गया तो सारा पीछे पकड़ा जाएगा, इसलिए बड़े बहुत एहतियात से बाजार जाओ, कुछ खाने पीने की चीज़ लेकर आओ, क्योंकि जब वो जाके तो उन्हें भूख का एहसास हुआ। बेशक वो लोग अगर तुम्हारी खबर लग गई ना तो फिर वो तकलीफ़ देंगे, तकलीफ दा मौत देंगे तुम्हें, और या तो फिर क्या करेंगे, मजबूर करेंगे कि तुम उनके दिन में वापस लौट जाओ। यानी इस तरीके से उन्हें अभी भी खौफ आ रहा था कि उनका ईमान जो है वो जाता ना रहे, और हरगिज़ नहीं फला तुम कामयाब हो सकोगे इस सूरत में कभी भी। और इसी तरह लोगों को खबर हमने दी, यानी अल्लाह ताला ने जो है वो खबर दे दी उनको, ताकि वो जान ले कि अल्लाह का वादा सच्चा है, और बेशक जो है वो घड़ी नहीं है, यानी कयामत की घड़ी जो है वो हक है, आ कर रहेगी, इस बात में कोई शक नहीं है। यानी आता है रिवायतों में कि ये जब बाज़ार गए और इतना साल पुराना उन्होंने जब नोट देखा तो वो पकड़े गए कि ये तो बहुत पता नहीं कौन से बादशाह के ज़माने की ये रकम है, चलो इसको पकड़ के लेके चलो इसके बादशाह के पास, ये पता नहीं कहाँ का आदमी है, कौन आया है करके, इस तरीके से वो सारे लोग पकड़े गए। अल्लाह ताला को तो हक जाहिर करना था कि देखो तुम्हें जो है वो ताज्जुब होता है कि मतलब अल्लाह ताला जो है वो कयामत कैसे लाएंगे, दोबारा कैसे ज़िंदा करेंगे, तो देखो मैं इस तरीके से दोबारा ज़िंदा करूँगा।
अल्लाह ताला बोल रहे हैं, जब वो झगड़ने लगे आपस में इस मामले को लेकर, तो कुछ ने कहा बनाओ इनकी जगह पर कोई यादगार इमारत। क्या पता चला इसे कि वो गार में वापस गए। फिर अल्लाह ताला ने उन्हें हमेशा की मौत सुला दी। अब जब सुला दी तो इन लोगों को ऐसा लगा ये बहुत बड़े कोई बुज़ुर्ग है, बहुत पहुँचे हुए लोग हैं, इस वजह से तो इनको अल्लाह ने दोबारा ज़िंदा किया। अब आपस में उन पर जो है बहस छिड़ गई, करें क्या अब इस गार का हम। हाँ, और उनका रब खूब जानता था अच्छी तरीके से उन्हें, और कहा उन लोगों ने कहा जो गालिब थे उसके मामले में, यानी उस वक्त के जो अमीर लोग थे, सरदार लोग थे, ज़रूर हम इस पर कोई मस्जिद बनाएंगे और ज़रूर कहेंगे तीन, यानी अब अल्लाह ताला बता रहे, देखो अब इनका झगड़ा और दूसरा क्या होगा, ज़रूर वो सब कहेंगे कि तीन थे, चौथा उनका कुत्ता था, और वो कहेंगे पांच थे वो लोग, छठा उनका कुत्ता था। ओके, अल्लाह ताला बोल रहे हैं कि बना, ये जो बात कर रहे हैं ना बिल्कुल बकवास कर रहे हैं, इस बात में कोई हकीकत नहीं है। और कुछ लोग ये कहेंगे कि सात लोग थे वो और आठवां उनका कुत्ता था। आप फरमा दीजिए मेरा रब खुद जानता है उनकी गिनती को कि कितने वो लोग थे, नहीं जानते उन्हें मगर बहुत कम लोग हैं, तो ना तुम जो है वो गुज़रना इस वाक्य से, मगर गुज़रना सरसरी तौर पर, यानी अल्लाह ताला बोल रहे ज़ाहिरी झगड़ों में मत पड़ो, ख़त्म करो झगड़ों को, और ना तुम पूछना उनके बारे में उनमें से किसी से भी, और ना तुम कहना कि किसी भी चीज़ के लिए कि मैं उसको करूँगा कल, मगर कहना इंशाअल्लाह अगर अल्लाह ने चाहा तो। देखिए ओके, ठीक है, इल्ला यशाअल्लाह हो, मगर के चाहे अल्लाह, और याद करते रहना अपने रब को जब भी तुम भूल जाया करो, और कहा करो मुमकिन है कि रास्ता सुझा दे, यानी मेरा रब मेरी रहनुमाई कर दे, और इससे भी करीब के रास्ते की हिदायत की तरफ। ये बहुत प्यारी बात है। असल में क्या हुआ कि जब ये जो है यहूदियों ने कुछ सवाल किया नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कुछ जवाब नहीं दिया, हालांकि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ऐसा उन्होंने कहा था हाँ ठीक है बता दूंगा। अब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम परेशान हो गए कि जिब्रील अलैहिस्सलाम नहीं आ रहे हैं, कुछ दिन गुजर गए थे, तो अल्लाह ताला ने एक समझाने के लिए उनको और उनकी उम्मत को कि कभी भी किसी काम के लिए हिम्मत करो कि हाँ मैं कर लूँगा, बल्कि ये कहा करो कि अल्लाह ने चाहा तो मैं ये काम कर लूँगा। तो बस एक यहाँ पर एक मैनर सिखाया जा रहा है कि इंसान को अपनी ज़िम्मेदारी पर कोई काम नहीं लेना चाहिए। फिर उसके बाद जो है बहुत टाइम के बाद फिर वो रूह का सवाल था, सहाबे कहाब का सवाल था, और ज़ुल्कर्नैन का, तो कुछ सवाल आलात थे ऐसे, तो अल्लाह ताला बता रहे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कि आप किसी भी काम के लिए ऐसा मत कहा करो कि हाँ ठीक है मैं कल बताता हूँ या मैं कल करूँगा, ऐसे कहा करो कि इंशाअल्लाह। ओके, आगे अल्लाह ताला बता रहे हैं, और रहे थे वो अपने गार में 300 साल और उससे ज़्यादा 9, यानी 309 साल। अब अल्लाह ताला ने जो यहाँ पर गिनती बता दी, आप फरमा दीजिए अल्लाह ताला खूब जानता है कैसे वो रहे, उसी को मालूम है गायब आसमानों और ज़मीन का, खूब देख रहा है और खूब सुन रहा है, नहीं है इंसानों के लिए इसके अलावा से कोई भी वली, और नहीं है शरीक अल्लाह, और नहीं शरीक करता है अल्लाह अपने फ़ैसले में अपने हुक्म में किसी एक को भी। ये है अल्लाह की शान। और पढ़कर सुना दीजिए और तिलावत करते रहिए, पढ़ते रहिए जो वही की जाती है आपकी तरफ किताब में से, आपके रब की तरफ से, नहीं कोई तब्दील कर सकता है बदल सकता है उसके कलिमात को, और हरगिज़ नहीं आप पाओगे उसके सिवा से कोई जाय पना। ओके, और सब्र करते रहिए, सब्र पर जमे रहिए, यानी अपने आप को सब्र पर जमाए रहिए उन लोगों के साथ जो दुआ करते रहते हैं अपने रब से सुबह और शाम, वो चाहते हैं अल्लाह की तवज्जा, और ना फेरें अपनी निगाहें उनसे, उन लोगों से, वरना आप भी चाहेंगे चमक धमक दुनिया की ज़िंदगी का, और ना आप कहाँ माने जो है वो गफलत में पड़े हुए हैं उनके दिल अल्लाह के ज़िक्र से, और ना आप पीछे चलें उनके ख्वाहिशात के, और है अल्लाह का मामला जो है हद से बढ़ा हुआ। बहुत प्यारी बातें सिखाई जा रही है एटिकेट कि दुनियादारी में मत पड़िए, जो लोग दुनियादारी में पड़े हैं आप उनको फॉलो मत करिए, उनके ख्वाहिशात पर मत चलिए, इस तरीके से अल्लाह ताला बात समझा रहे हैं। और आप कह दीजिए आ गया आपके रब का हुक्म, फिर जो चाहे वो मान ले उसको, और जो चाहे वो कुफ्र कर दे इनकार कर दे उसका, बेशक जो इनकार करेगा अल्लाह की तालीमात को, अल्लाह की किताब को नहीं थामेगा, नहीं सुनेगा, नहीं पकड़ेगा और नहीं मानेगा, तो अल्लाह ताला ने तैयार कर रखा है जालिमों के लिए आग, और उसका अहाता किए हुए हैं उसकी जो लिपटिंग, उसकी आग, उसके शौले, और अगर वो फरियाद करेंगे भी तो उनकी फरियाद रसी की जाएगी। ओके, अल्लाह ताला बोल रहे हैं उनकी फरियाद, ठीक है,
अगर वो हेल्प मांगेंगे ना, उनकी हेल्प की जाएगी पानी से खौलते हुए, पानी से खौलते हुए तांबे से, जो भून डालेगी उनके चेहरों का। अल्लाह अकबर, क्या ही बुरा ही उनको ये कि ड्रिंक दिया जाएगा, और क्या ही बुरा होगा ठिकाना उनका। देखिए कितनी कितनी वईद, कितनी सख्त बात है ऐसे लोग जो अपने ख्वाहिशात पे चलते हैं अल्लाह के दीन को पीछे करके। हाँ लेकिन बेशक वो लोग जो ईमान लाए, अल्लाह ताला बोल रहे बेशक हम नहीं ज़ाय करते हैं अज्र उनका जो वो अहसन दर्जे का अमल करते हैं। ये वो लोग हैं कि उनके लिए हमेशगी की जन्नत है, जारी है उसके नीचे से नहरें। वो उसमें पहनाए जाएंगे कीमती कंगन सोने के, और वो पहनाए जाएंगे लिबास ग्रीन सब्ज़ बारीक रेशम के और मोटे रेशम के। अल्लाह ताला बोल रहे हैं तकिया लगाए होंगे वहाँ पर सोफ़ों पर, बेहतरीन सवाब है, बेहतरीन आराम गाह है। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाहुम्मा जअलना मिनहुम। अल्लाह तू हमें ऐसे लोगों में शामिल कर दे। मांगे अल्लाह से। ये कौन लोग हैं पता है आपको, जो अल्लाह के हुक्म पर अमल करते हैं। यहाँ मर्दों को रेशमी लिबास पहनने को मना किया गया, गोल्ड कुछ भी पहनने को मना किया गया। अल्लाह ताला बोले जो मेरा बंदा यहाँ पर मेरी बात मानता है तो मैं क़यामत के दिन उसको ये चीज़ें पहनाऊँगा। अल्हम्दुलिल्लाह, मज़ीद अल्लाह ताला बता रहे हैं कि देखिए कितनी ऐशो आराम की ज़िंदगी उनकी होगी। सोफ़ों पे तकिया लगाए हुए इस तरीके से ऐशो आराम में वो रहेंगे। और बयान ओके वद्रिब लहुम, और बयान करता है उनके लिए, यानी अल्लाह ताला एक इंसानों के लिए एक मिसाल बयान करते हैं दो आदमियों की। हमने बनाया था उन दोनों के लिए, ओके उन दोनों में से एक के लिए दो बाग, यानी दो आदमियों की मिसाल अल्लाह ताला बयान करे। एक को अल्लाह ताला ने बहुत फरावानी दी थी, दो बाग दिए थे, अंगूर के दिए थे, और बाड़ लगवाए थे हमने उनके दरमियान, यानी हिफाजत के लिए अल्लाह ताला ने उसको सपोर्ट भी किया था, खजूर के भी दरख्त थे। और बनाए थे हमने उन दोनों बागों के दरमियान खेती, खूबसूरत खूबसूरत मंजर, वेरी नाइस। अल्लाह ताला बोले वो दोनों बाग देते थे अपनी पैदावार, यानी अपना फल बहुत बहुत, और नहीं कमी होती थी, यानी बहुत ज़्यादा देते थे, कमी नहीं करते थे, और उसमें से कुछ भी। और जारी किया हमने उन दोनों के बीच में से एक नहरे, कितना खूबसूरत मंजर। और ठीक है, और आए हुए थे उसके बाग फलों पर, यानी उसका जो फल था वो बहुत ज़्यादा आया हुआ था बाग में। तो उसने कहा अपने साथी से, और वो बातचीत कर रहा था अपने साथी थे, अना अक्सर मिनका माल व अज़्ज़ु नफरा, कि देख देख मैं तुझसे कितना ज़्यादा हूँ माल में, और अल्लाह ताला ने मुझे मतलब अफरादी क़ुव्वत भी बहुत ज़्यादा अता की है, मेरे अंदर क़ुव्वत भी है। और अल्लाह ताला बोल रहे हैं देखो किसी को अपनी चीज़ कोई दिखाता है तो इसलिए दिखाता है, आपको क्या लगता है क्यों दिखाता है, क्यों दिखाता है कोई अपनी चीज़। देखिए एक चीज़ ये है कि आप किसी की चीज़ को देख लें, दैट इज़ डिफरेंट, और एक ये है कि आपको जानबूझकर कोई ना कोई दिखा रहा है, देखो देखो ये चीज़ देखो वो चीज़ देखो, दैट मीन्स इट्स ए रियाकारी, ये तो रियाकारी में आ जाता है ना, तो यही ये रियाकारी कर रहा था। अल्लाह ताला बोल रहे वह दखला जन्नत हूँ, और वो दाखिल हुआ वो शख्स अपने बाग में जबकि वो नुकसान करने पर तुला था अपने आप का, यानी ये ऐसे रियाकारी करके अल्लाह ताला बोल रहे अपने जान पर जुल्म कर रहा था। कहा क्या कहने लगा, यानी सोचने लगा, क्या सोच थी उसकी देखिए, नहीं मेरा ख्याल है कि ये कभी बर्बाद हो सकता है, और नहीं मैं ख्याल करता हूँ कि क़यामत वाक़ होगी। हाँ ठीक है अगर मैं लौटाया भी गया, क़यामत आ भी गई ना, मेरे रब की तरह अगर मैं लौटाया भी गया तो ज़रूर मैं पाऊँगा इससे भी बेहतर पलट कर जाने पर, यानी मैं अल्लाह के पास जाऊँगा ना तो मुझे बहुत अच्छा अच्छा इससे भी अच्छा मिलेगा। ये इंसान की बहुत बड़ी गलत फहमी का जो है वो अल्लाह ताला नेगेटिव बोल रहे हैं उसकी सोच को। ज़रूरी नहीं है कि जो इंसान बहुत वेल ऑफ है यहाँ पर ऐशो आराम में तो वो क़यामत के दिन भी ऐशो आराम में होगा, नॉट कंपल्सरी, नॉट कंपल्सरी। एक इंसान अल्लाह की नाफरमानी पे पूरी ज़िंदगी गुजार रहा है तो आपको क्या लगता है कि उसको अल्लाह ताला जन्नत देंगे, कभी नहीं देंगे। क़ाल लहू साहिबुहू, और कहा उसके साथी ने, जो दूसरा साथी था उसका जवाब सुनिए आप। दूसरा साथी वो एक दूसरे से वो बात कर रहे थे, वो कहने लगा क्या नाशुक्री करता है तू उसकी, वो जिसने तुझे मिट्टी से पैदा किया, एक हकीर पानी से पैदा किया, फिर उसके बाद तुझे मुकम्मल आदमी बना कर पैदा किया, उस रब की तू जो नाशुक्री करता है। अल्लाहु अकबर, और लेकिन वही अल्लाह मेरा रब है, मैंने कभी उसके साथ किसी को शरीक नहीं किया, किसी को नहीं किया। देखिए कितना उसके शऊर को बेदार कर रहा है, तू इतना अकड़ रहा है, क्यों इतना अकड़ रहा है, थोड़ी सी खेती बाड़ी पर अकड़ रहा है, और तू अल्लाह के बारे में ये गुमान करता है कि अल्लाह ताला तुझे जो है यहाँ अच्छा दिया तो वहाँ पर भी देगा, नहीं अल्लाह ताला। और अब मज़ीद उसके शऊर को बेदार कर रहा है, क्यों ऐसा ना होता है कि जब तू दाखिल होता है तेरे बाग में तो तू ये सोच ना जो अल्लाह चाहे वही होता है, माशा अल्लाह ला कुव्वता इल्ला बिल्लाह, नहीं है कुव्वत मगर अल्लाह के तरफ से।
तुझे ये सोचना चाहिए था। और देख, अगर तू मुझे ऐसा कहता है ना कि मैं तुझसे माल और औलाद में बहुत कम हूँ, तो बहुत मुमकिन है कि मेरा रब वो दे दे मुझे बेहतर तेरे बाग से, और ये भी मुमकिन है कि वो तेरे बाग पर तो कोई आफत भेज दे आसमान से और फौरन हो जाए तेरा बाग एकदम सपाट मैदान की तरह। या रब्बी, अब सोचिए, आपको पढ़ के ऐसा लग रहा है, आप क्या सोच रहे हैं, आपकी अपने दोस्त को बद्दुआ दे रहा है और अपने लिए अल्लाह से दुआ मांग रहा है? नहीं, असल में वो अपने दोस्त को बद्दुआ नहीं दे रहा है कि तेरे बाग पे कोई आफत आ जाए, तूफान आ जाए, तेरा बाग तहस नहस हो जाए। ये असल में बद्दुआ नहीं दे रहा है, ये असल में उसका ईमान अंदर से बोल रहा है। क्या एक ईमान वाले को अल्लाह ताला इतना दूर अंदेशी यानी कि उसको इतनी नॉलेज दे देते हैं अल्लाह ताला कि तू ऐसा कर रहा है ना, तो पहले के लोगों के साथ ऐसा हुआ है, मे भी तेरे साथ भी ऐसा हो सकता है। तो वो उसको बद्दुआ नहीं दे रहा है, उसको फैक्ट बता रहा है। और क्या बता रहा है? या ये मुमकिन हो कि चला जाए इसका पानी यानी जो नहरें हैं उसका पानी गहराई में चले जाए, कुएं का पानी गहराई में चले जाए, फिर हरगिज़ नहीं तू ताकत रख सकेगा उसको वापस हासिल करने की। बहुत बड़ी हकीकत है इस बात में। या इस तरीके से भी हो सकता है तबाही की एकदम चपेटे में ले ले उसकी तैयार फसल को। हो सकता है ऐसा कि घेर ले तैयार फसल को, फिर वो रह कर हो जाए और फिर तू हो जाए अपने हाथ को मलता हुआ उस पर जो तूने खर्च किया है इस बाग पर, और वो गिरी पड़ी हो जाए अपनी छतों पर। और तो क्या हुआ, देखिए, जब इतनी बातें उसके दोस्त ने समझाई तो वो कहने लगा, सोचने लगा, ऐ काश के नहीं मैं शरीक करता, नहीं मैं शिर्क करता मेरे रब के साथ किसी को भी। क्या शिर्क था पता है आपको? इसका शिर्क क्या था? इसका शिर्क था रियाकारी का, दिखावा दिखावा दिखावा। यानी अल्लाह की रज़ा के लिए कुछ खर्च नहीं कर रहा था, उल्टा लोगों को दिखा दिखा के ये एहसास दिला रहा था, लो लो तुम्हारे पास कुछ नहीं, मेरे पास देखो कितना है। तो ऐसे लोग जो लोगों को दिखाने के लिए वाकई अपनी चीज़ें दिखाते हैं, रियाकारी के लिए अपने फजल अल्लाह के फजल को लोगों के सामने पेश करते हैं, तो बहुत मुमकिन है कि जो रब देता है वो रब लेना भी जानता है। अल्लाह ताला बोल रहे हैं, वलम तकुम लहू, और ना था उसके पास कोई भी जत्था जो मदद कर सकता उसकी अल्लाह के सिवा से, और ना था वो खुद की अपनी मदद कर सकता। अल्लाह अकबर। वही उसी वक्त पता लग गया कि ताकत सारी की सारी अल्लाह के लिए हकीकी है, वही बेहतर है सवाब के एतबार से और वही बेहतर है अंजाम के एतबार से। अल्लाह अकबर। अब मज़ीद अल्लाह ताला जो है वो, ये दुनिया की बात थी ना सारी, मज़ीद अल्लाह ताला बता रहे हैं और बयान कीजिए इंसानों के लिए मिसाल दुनिया की ज़िंदगी की। आप भी बहुत खूबसूरत मिसाल है, ज़रा गौर से सुनिएगा। अल्लाह ताला दुनिया की ज़िंदगी की मिसाल बोल रहे हैं, जैसे कि बारिश वो बरसती है आसमान से तो मिल जाता है वो पानी, ठीक है, उसके ज़रिए यानी कि उसके ज़रिए अल्लाह ताला ज़मीन में बहुत सारे नबातात उगाते हैं, फिर एक वक्त वो चूरा चूरा हो जाता है, उड़ता फिरता है हवाओं में, और अल्लाह हर चीज़ को जो है वो बहुत मुकम्मल कुदरत रखता है, हर चीज़ पर अल्लाह ताला जो है वो मुकम्मल कुदरत रखते हैं। क्या बात बताई गई कि दुनिया की ज़िंदगी बिल्कुल एक खेती की तरह है। आज इंसान खेती भी, इंसान को ज़िंदगी मिली, उसके बाद ज़रा सा लहलाती हुई खेती भी इंसान को जवानी मिली, उसके बाद अल्लाह ताला बोल रहे हैं बहुत मुमकिन है कि एक वक्त ऐसा आएगा कि तुम्हारे जो आमाल हैं अगर तुमने शिर्क किया तो इस तरीके से जैसे कि एक सूखी हुई घास फूस जो है वो चूरा चूरा होकर हवाओं में उड़ने लगती है, तो बहुत मुमकिन है कि तुम्हारी ज़िंदगी भी इसी तरीके से निस्त व नाबूद हो जाए। अल्लाह ताला हर चीज़ पर कुदरत रखते। इससे पहले कि आपकी मेरी ज़िंदगी चूरा चूरा हो जाए, अल्लाह से मांगिए, अल्लाह मेरी ज़ात को, मेरी ज़िंदगी को जो तू ज़ाय मत होने दे, इससे मेरी ज़ात से कुछ तो इंसानियत को नफ़ा पहुँचा दे, मांगिए अल्लाह ताला से इंशाअल्लाह। मज़ीद अल्लाह ताला बहुत खूबसूरत जो है वो बात बता रहे हैं, अलमाल वल बनूना ज़ीनतुल हयात दुनिया, माल और बेटे ये जो है ना असल में दुनिया की ज़िंदगी के ज़ीनत है, दैट्स इट। ये आपको ज़िंदगी में ज़ीनत दे सकते हैं, हाँ, लेकिन आप चाहते हो ना कि वल बाकियातु सालिहातु खैर मिन इंदिका रब्बिक सवाब व खैर अमला, हाँ, लेकिन जो बाकी रह जाने वाले आमाल हैं वो बेहतर है तेरे रब के पास सवाब के एतबार से और बहुत बेहतर है आरजू करने वालों के लिए। जो इंसान ये सोचता है कि आखरत में उसको अल्लाह ताला बहुत अच्छा अच्छा दे, तो उसे चाहिए कि अपने माल और अपने बेटों को, अपनी औलादों को अल्लाह के रास्ते में सर्फ करे, अल्लाह के रास्ते में लगा दे। वो अभी देखिए कि बाकियातु सालिहात क्या है, ये देखिए, ये तो समझ गए चलो ये दुनिया की ज़ीनत है। बाकियातु सालिहात ये हैं कि इंसान
अपने माल को, औलाद को, अपने टैलेंट को जब वो अल्लाह के रास्ते में लगाता है, अच्छे तरीके से लगाता है और सिर्फ़ अल्लाह की रज़ा चाहने के लिए लगाता है और अल्लाह के रास्ते में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीक़े पर अमल करके वो काम करता है, ये चीज़ें उसके मरने के बाद भी जारी रहती हैं। तीन चीज़ें हैं मरने के बाद जारी रहने की, नेक औलाद, औलाद नहीं सिर्फ नेक औलाद जो तुम्हारे लिए दुआएं मगफिरत करें, वही बच्चे आपके जो है वो सच्चे और अच्छे बच्चे हैं, काम के बच्चे हैं। बाकी आपके 10-20 बच्चे कितने भी रहने दो, आपके मरने के बाद अगर उन्होंने एक दफ़ा भी, उसमें से एक बच्चा भी आपका आपके मरने के बाद दुआएं मगफिरत नहीं करता है तो आप बे औलाद मरी हैं। फिक्र करिए अपनी कि अपने बच्चों को सिखा कर जाइए, मुझे कुछ मत देना तुम मरने के बाद सिवाय मेरी मगफिरत की दुआ के, मेरे लिए एक दुआ करना मगफिरत की और कुछ नहीं। दूसरी वो चीज़ कि आपका माल कहीं ऐसी जगह रखा लगा है कि जिससे अल्लाह ताला जो है इंसानियत को फ़ायदा पहुंचा रहे हैं, ओके, जैसे मस्जिद में आपने पैसे लगा दिए, कहीं कुआं आपने खुदवा दिया, किसी की हेल्प कर दी, जब तक ये चीज़ें चलती रहेंगी आपको इसका फ़ायदा मिलता रहेगा। थर्ड एंड लास्ट वन इज़ कि ऐसा कोई इल्म, चाहे दीन का हो या दुनिया का हो, अगर वो आपने किसी को सिखाया है और उससे लोग अच्छे काम कर रहे हैं तो वो अच्छाई, वो नेकियां आपके खाते में अल्लाह ताला लिखते रहेंगे। मज़ीद अल्लाह ताला बता रहे हैं कि देखो जिस दिन हम चलाएंगे पहाड़ों को और आप देखेंगे ज़मीन को कैसे खुला चटियल मैदान, और इकट्ठा करेंगे हम उनको और हम छोड़ देंगे उस पर कि उनमें से किसी को भी, यानी हम नहीं छोड़ेंगे उनमें से किसी को भी, यानी ज़मीन में हमेशा कोई रहने वाला नहीं है, और वह सब पेश किए जाएँगे रब के सामने सब बसब रो वाइस, और कहा जाएगा बेशक तुम आ गए हमारे पास जैसे तुम अकेले पैदा किए गए थे, बल्कि तुम्हारा दावा था कि हरगिज़ नहीं हमने बनाया है तुम्हारे लिए कोई पेशी का वादे का दिन, तुम्हारी ये सोच थी कि तुम्हें मेरे सामने कभी खड़ा नहीं होना है, तो देख लो वो वादा मैंने पूरा कर दिया। और पेश की जाएगी उनके सामने नामा अमाल, अल्लाह ताला बोलेंगे देख ए गुनहगार ए मुजरिम, देख ले तू अपने जो है नामे अमाल को, लरज रहे होंगे वो, लरज रहे होंगे और उनमें से उसमें से जो अल्लाह ताला बोल रहे हैं कौन लरज रहा होगा, ओके, और वो सब कहेंगे ए हमारी शामत कैसी है ये नामे अमाल, ये किताब कैसी है, नहीं इसने छोटा कोई छोटे से छोटा अमल ना कोई बड़े से बड़ा अमल, मगर इसने सब कुछ जो है वो रिकॉर्ड कर रखा है, और वो पा लेंगे जो अमल उन्होंने किए थे अपने सामने, और नहीं जुल्म करेगा आपका रब किसी एक पर भी, बस टिट फॉर टैट, जिसने जो किया है उसको वही मिलने वाला है वहाँ पर, अल्लाह ताला किसी के साथ नाइंसाफ़ी नहीं करेंगे। और उस वक्त को याद करो जब हमने कहा फरिश्तों से सजदा करो आदम अलैहिस्सलाम के लिए, तो फिर सजदा किया सभी ने सिवाय इब्लीस के, हाँ, और कहने लगा कि जिनों में से वो था, जिनों में से उसने खिलाफ वर्जी की अल्लाह के हुक्म की, अपने रब के हुक्म की, ओके, क्या फिर तू बनाते हो उसे, अल्लाह ताला बोल रहे हैं क्या फिर तुम बनाते हो उसे और उसके औलाद को औलिया मेरे सिवा से। देखिए ज़रा शैतान ऐसा था कि अल्लाह की उसने नाफरमानी की, अल्लाह ताला बोल रहे हैं नाफरमानी की और मेरे हुक्म को नहीं माना, और तुम उसके साथियों को अपने औलिया बनाते हो, हाँ, मुझे छोड़कर, और वो तुम्हारा जो है वो दुश्मन है, बहुत ही बुरा है, गुनहगार के लिए बदला, जाओ उससे दोस्ती करो तुम्हें अच्छा बदला मिलेगा। नहीं, अल्लाह ताला आगे बता रहे हैं, नहीं हमने मौजूद रखा उन्हें तख्लीक में, यानी जिनको तुम औलिया बनाते हो, हमने अपनी तख्लीक में अपनी मखलूक के जो भी बनावट हमने बनाई है आसमान और ज़मीन की, हमने उनको कोई मौजूद नहीं रखा, और ना ही हम तख्लीक के वक्त उनको उनके उनकी खुद की, यानी ना वो अपने खुद की पैदाइश के वक्त वहाँ पर थे, और ना भी वो दूसरी कोई चीज़ों को अल्लाह ने जिन चीज़ों को बनाया है उस वक्त भी वो वहाँ मौजूद नहीं थे, अल्लाह ताला बोले और मैं कभी नहीं जानता, ओके, और मैं कभी नहीं बनाता गुमराह करने वालों को अपने मतलब बाजू, दस्त बाजू, अल्लाह ताला बोल रहे जो लोग गुनाहगार हैं, जो लोग जिन्होंने गुनाह किया है, मैं ऐसे गुमराहों को अपना जो है वो अपना ग्रुप में शामिल नहीं करना चाहता हूँ। और उस दिन वो लोग जिन्होंने क्या किया, नाफरमानी की, वो क्या कहेंगे, शिर्क लोग, मुशरिक लोग कहेंगे, आवाज़ लगाएंगे मेरे शरीक, जिन्हें अपने मतलब समझते थे, जैसे कि मुरीद लोग पीर को पुकार के कहेंगे, ये कौन से पीर थे उनके, वो दुनिया में जिन इनको बहुत घमंड था उनके ऊपर, वो तो आवाज़ लगाएंगे उन्हें लेकिन नहीं वो जवाब दे सकेंगे उनका, और हम डाल देंगे उन सब को एक साथ
हलाकत की जगह पर यानी जहन्नम में, मऊ बेका, अल्लाह ताला बोल रहे उन सब को हम जहन्नम में डाल देंगे, और देखेंगे मुजरिम जहन्नम की आग को, आग को, और उन्हें यकीन हो जाएगा कि वो पहुंच रहे होंगे उस तक, और नहीं वो पाएंगे उससे कोई छुटकारा। देखिए अल्लाह ताला उसमें शामिल करेंगे, उसमें से कोई छुटकारा नहीं मिलेगा उनको। अल्लाह ताला मज़ीद बता रहे हैं, और यकीनन अलग अलग अंदाज से बयान किया हमने इस कुरान में इंसानों के लिए हर तरह की मिसाल, लेकिन इंसान ऐसा है कि अक्सरियत इंसान की ऐसी है कि वो अक्सर शय में बहस व मुबाहसा में और जिदाल में पड़ा रहता है, बस झगड़ा झगड़ा झगड़ा, हकीकत को मानने के लिए तैयार नहीं। अल्लाह ताला बोल रहे हैं, और आपको पता है क्या रुकावट बनती है इंसानों के लिए कि वो ईमान नहीं लेके आते? आपको याद आ रही है कुछ बनी इसराइल की आयतों में कितनी सिमिलैरिटी है? देखिए क्या वजह है कि लोग मानते नहीं हैं, ईमान पे नहीं आते, सही दीन पर नहीं आते, जबकि उनके पास हिदायत आ चुकी है और वो मगफिरत मांगे अपने रब से, मगर के उनके साथ ये वही जो मामला पेश आया जो पहलों के साथ आया था, या आ जाए उनके सामने जो है वो अज़ाब, किस चीज़ का इंतज़ार कर रहे हैं? पहले के लोगों को अल्लाह ताला ने जैसे अजाब दिया था उसका वेट कर रहे हैं, या फिर सामने उनके अजाब आ जाए इसका वेट कर रहे हैं? और अल्लाह ताला बता रहे हैं, और नहीं हम भेजते हैं रसूलों को मगर खुशखबरी देने वाला और ख़बरदार करने वाला बनाकर, और वो बहस व मुबाहसा करते हैं वो लोग जिन्होंने कुफ्र किया बातिल तरीके से, इस तरह वो डगमगाना चाहते हैं, यानी इस तरीके से वो रास्ते से हटाना चाहते हैं इसके ज़रिए हक़ को, और वो बनाते हैं मेरी आयतों का, और जिससे उन्हें ख़बरदार किया गया मजाक बनाते हैं, यानी रसूलों का और आयतों का मजाक बनाते हैं। बताइए ज़रा कौन ज़्यादा जालिम हो सकता है उस शख्स से जिसने मतलब जिसको नसीहत की जाए उसके रब की आयतों के ज़रिए, फिर वो उससे मुँह फेर लें और भुला बैठे उसे जो आगे भेजा उसने अपने हाथों को, यानी अपने करतूतों को, अपने आमाल को भूल बैठा है, और इस तरीके से वो सब कुछ भुला बैठा है। बेशक हमने बनाया उनके दिलों में पर एक पर्दा कि वो समझे उसको, और उनके कानों पर एक बोझ अल्लाह ताला ने डाल दी। सेम अंदाज़ देखिए, कुछ फ़र्क नहीं है। अल्लाह ताला बोले कुछ लोगों को पता है मेरा कलाम किस नहीं समझ आता है, क्योंकि अल्लाह ताला नहीं चाहते हैं कि ये मजाक बनाए रसूल का, अल्लाह की आयतों का, इसलिए अल्लाह ताला बोलते जाओ तुम्हारे साथ मैं यही मामला करता हूँ कि तुम्हें कोई बात, तुम्हारे कानों तक तो बात आएगी लेकिन तुम्हें कोई बात समझ नहीं आएगी। अल्लाह ताला बोल रहे हैं वह इंतदाऊँ, और अगर तुम उनको बुलाओ हिदायत की तरफ फिर हरगिज़ नहीं वो कबूल करेंगे हिदायत इस सूरत में कभी भी, कि उनके दिलों में पर्दे चढ़े हुए, उनके कानों में बोझ हैं, और आपका रब यकीनन गफूर रहीम है, ज़ुर्रहमा है, बख्शने वाला रहम करने वाला है। अगर वो पकड़े, अल्लाह ताला बता रहे मज़ीद कि अगर वो पकड़ ले, ठीक है, पकड़ ले इंसानों को फौरन जो वो हरकतें करते हैं, तो बहुत जल्द भेज देगा उन पर अजाब, बल्कि वो उनके लिए उनके वादे का दिन है, हरगिज़ नहीं वो पाएंगे उसके सिवा से कोई पनाह की जगह। अल्लाह ताला क्यों नहीं पकड़ते? बस एक ही कि अल्लाह ताला ने तय कर दिया है सबके लिए वक्त, जिसका जब वक्त आएगा जब ही अल्लाह ताला उसको पकड़ेंगे। और ये वो आबादियां जिन्हें हमने हलाक की हैं जब वो गुनहगार साबित हुई, और बना दिया था हमने उनको हलाकत, यानी अल्लाह ताला बोल रहे हैं उनको हमने हलाक कर दिया था ऐसी बस्तियां और तयशुदा दिन के वक्त, जब अल्लाह ताला ने वक्त मुकर्रर कर लिया उसी वक्त उनको हलाक किया। अब अल्लाह ताला मज़ीद जो बता रहे हैं, जैसे मैंने शुरू में बताया कि चार फितनों का आजमाइशों का जिक्र है, तो ये तीसरा फितना, तीसरी आजमाइश इल्म की कमी बेशी क्या होती है उसकी तरफ अल्लाह ताला इशारा कर रहे हैं। फ्रॉम आयत नंबर 60, ओके, व इज़ क़ाल मूसा लिफ़तैहु ला अब्रहु हत्ता अब्लुगा मजमा अल बहरैन औ अम्दी हुक्बा। अब ये जो मामला पेश आया, असल में क्या हुआ कि एक दफ़ा ऐसी मूसा अलैहिस्सलाम जो है ऐसी कहने लगे अपने कौम के लोगों को, मैं नहीं समझता हूँ कि मुझसे भी ज़्यादा कोई इल्म वाला दुनिया में है। अल्लाह ताला को ये बात थोड़ी सी नापसंद आई। अल्लाह ताला ने कहा, ए मूसा तुमने किस बेस पे ये बात कही? तुम्हें नहीं पता तुमसे ज़्यादा भी जो है वो इल्म वाला मेरा एक बंदा है? तो अल्लाह ताला ने कहा कि ठीक है, तुम उनसे मिलना चाहते हो तो जाओ। अल्लाह ताला के इंस्ट्रक्शन पे जो है वो अपने एक मतलब एक साथी के साथ निकल चुके सफ़र में, तो ये सफ़र की शुरुआत है उनकी। और जब कहा मूसा अलैहिस्सलाम ने अपने नौजवान खादिम से, नहीं मैं रुकूंगा यहाँ तक कि मैं पहुँच जाऊँ संगम पर, दो दरियाओं के संगम पर, मैं और नहीं मिली तो मैं चलता रहूँगा लगातार। अल्लाह ताला ने कहा था ठीक है जाओ, एक जहाँ दो दरिया मिल रहे हैं वहाँ पर मेरा वो बंदा तुम्हें मिलेगा, दैट्स इट, ओके। फलम्मा बलागा मजमा बैनिहिमा, फिर जब वो दोनों पहुँचे उन दोनों दरियाओं के संगम पर, तो वो दोनों भूल गए अपनी मछली, तो मछली
ने बना लिया था अपना रास्ता दरिया में सुरंग की तरह। फिर जब वो दोनों आगे बढ़े, मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा, अपने नौजवान खादिम से दे दे हमें हमारा खाना, यकीनन हमें पहुंची है हमारे सफ़र में काफ़ी थकान। यानी देखिए, मुझे जो एक लेसन मिला इससे, कहाँ पहुँच, जहाँ उनको जाना था वो जगह जो है दरिया के संगम के, अल्लाह ताला बता रहे हैं कि अल्लाह ताला ने उन्हें कहा था एक मछली ले जाओ, जहाँ ये मछली तुम्हारे सामान में से गिर जाएगी वहीं पर तुम्हारा जो है वो मंजिल है, तुम्हारी मंजिल वहीं पर है। अब वो मछली तो बहुत पीछे निकल गई थी, और ये जो है इनके जो साथी थे, इनके जो खादिम थे, उनको बताना भूल गए थे। तो अब क्या हुआ कि आप ये देखिए कि यानी इंसान जब मंजिल पर पहुँचने के बजाय एक्स्ट्रा रास्ता चलता है तो यकीनन उसको बहुत थकान लगती है। इसी तरीके से जो इंसान सही दीन पर नहीं चलता है, दीन से भटका हुआ होता है ना, उसको वाकई बहुत ज़्यादा थकान लगती है। देखिए, दीन पर रहिए, इंशाल्लाह कभी आपको थकान नहीं होगी। बस आगे बताया जा रहा, खादिम कहने लगा, क्या आपने ध्यान दिया, हम जब हम बैठे थे चट्टान पर तो बेशक हम भूल गए मछली। ओके, हाँ, अल्लाह अकबर। और नहीं मुझे भुलाया इसे मगर शैतान ने कि मैं आपको इसका जिक्र करूँ। देखिए ज़रा शैतान की चाल थी, मूसा अलैहिस्सलाम को और आगे भेजना है भेजना है। हालांकि उनके साथी ने, खादिम ने देखा था कि मछली तो वहीं गिर गई, और उसके बाद फिर क्या किया उन्होंने, ये सोचे कि मैं बताऊं मूसा अलैहिस्सलाम को, लेकिन शैतान ने भुला दिया था। यानी भूलने का अमल किसका है, शैतान का। और मछली ने पकड़ लिया अपना रास्ता दरिया में अजीब तरीके से। मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा, अरे वही तो मकान था जिसे हम ढूंढ रहे थे। और वो दोनों वापस पलटे अपने कदमों के निशान देखते हुए पीछे, यानी फुट स्टेप पे पीछे पीछे बिल्कुल वहीं पर चले गए ताकि रास्ता ना भटके। फिर दोनों ने पाया एक बंदे को, हमारे बंदों में से दिया था हमने जिसे रहमत अपने पास से, और सिखाया था हमने उसे अपने पास से खुसूसी इल्म। खुसूसी इल्म क्या सिखाया था, वो जो बंदे थे, देखिए जो भी था, अल्लाह को नाम जाहिर नहीं करना था, तो आपको मुझे कोई हक नहीं है कि हम यहाँ नाम लें, नाम लेना मकसूद नहीं है। बस बात इतनी से आप समझिए कि अल्लाह के कोई वो बंदे थे, बहुत नेक बंदे थे, अल्लाह ताला ने उन्हें जो है अपने पास से इल्म दिया था। किस चीज़ का, कि ज़ाहिरी जो चीज़ें हो रही ना उसको देखते हुए उसके रिज़ल्ट, उसके अंजाम का पता लगा लेना, उस अल्लाह के बंदे को अल्लाह ने ये इल्म दिया था। मूसा अलैहिस्सलाम उनसे पूछने लगे, ओके, पूछा उस बंदे से मूसा अलैहिस्सलाम ने, क्या मैं चल सकता हूँ आपके साथ, क्या मैं आपको फॉलो कर सकता हूँ, इस पर के आप मुझे सिखा दें वो इल्म, वो भलाई जो आपको अल्लाह ने सिखाई है। देखिए, ये देखिए कि अल्लाह ताला सिखाते बंदे को खुद इल्म नहीं होता है। बहुत ज़्यादा एक टीचर एंड स्टूडेंट का रोल मॉडल आपको यहाँ पे मिलेगा कि एक टीचर कैसा होना चाहिए और स्टूडेंट कैसा होना चाहिए। बड़े प्यार से मूसा अलैहिस्सलाम परमिशन ले रहे हैं, मुझे आपसे कुछ सीखना है, तो मैं क्या आपके साथ चल सकता हूँ। उस शख्स ने कहा, कहने लगे, बेशक तू हरगिज़ मेरे साथ जो है वो सब्र नहीं कर सकेगा। वैसे भी मूसा अलैहिस्सलाम बहुत बेसब्र थे, उनको सब्र नहीं होता था। और फिर, और कैसे तू सब्र कर सकेगा उस पर जो नहीं तू अहाता कर चुका है, जिसकी कोई ख़बर नहीं है तुझे, तो इन चीज़ों पे कैसे तुम सब्र करोगे मेरे साथ। मूसा अलैहिस्सलाम को अब चूँकि इल्म सीखना था, ठान के ही आए थे, बिल्कुल पूरा इरादा करके आए थे, मैं इस मकसद से सफ़र कर रहा हूँ, मुझे सीखना ही है। तो कहने लगे कि बहुत जल्द आप मुझे इंशाल्लाह, अल्लाह ने अगर चाहा तो सब्र करने वाला पाएंगे, और नहीं मैं नाफरमानी करूँगा आपकी, आपके किसी भी हुक्म की नाफरमानी नहीं करूँगा। देखिए कितना ज़्यादा वो मतलब एज ए स्टूडेंट कितने सारे वो कमिटमेंट कर रहे हैं अपने आप से, देखिए मैं आपको परेशान नहीं करूँगा, आपके हुक्म की जो है वो मतलब आपके हुक्म को मानूंगा। ये होना चाहिए एक स्टूडेंट के अंदर बात, अपने टीचर से वो कहे कि मुझे आपसे बस सीखना है, आपकी जो भी टर्म्स एंड कंडीशंस होगी उसके अंदर में रहकर सब सीखना चाहता हूँ। ओके, फिर उसके बाद कहा, उस शख्स ने कहा, फिर अगर तू मेरे साथ चलना चाहता है तो नहीं तू सवाल करना मुझसे, शर्त नंबर वन, किसी भी चीज़ के बारे में मुझसे सवाल नहीं करना जब तक कि मैं खुद तेरे सामने उसका जिक्र ना कर दूँ, जब तक मैं तुम्हें ना बता दूँ, जब तक तुमको पूछना नहीं है। ये एक स्टूडेंट को सिखाया जा रहा है, एक टीचर समझा रही है कि ठीक है तुम्हें सीखना है समझना है, लेसन पहले अच्छे से सुनो, और जब तक मैं नहीं कहूँगी, जब तक मैं नहीं कुछ पूछूँगी, जब तक तुम सामने से कोई भी जवाब नहीं दोगे। फंग टोला कया सो दोनों, अब क्या हुआ, डन हो गया, ठीक है चलो आपके टर्म्स एंड कंडीशंस पे मैं सीखूंगा। ओके, फिर दोनों चले, यहाँ तक कि वो दोनों सवार हो गए कि एक कश्ती में, उसने सुराख कर दिया उस कश्ती में, किसने, उस अल्लाह के बंदे ने। मूसा अलैहिस्सलाम कहने लगे,
क्या आपने सुराख कर दिया उसमें, इसलिए कि आप डुबा दें इसके सवारों को? यकीनन आपने बहुत नापसंदीदा हरकत की है। قَالَ لَمْ أَقُلْ إِنَّكَ لَنْ تَسْتَطِيعَ مَعِيَ صَبْرًا। देखो उसने कहा, उस शख्स ने कहा, अल्लाह के बंदे ने, क्या नहीं मैंने तुमसे कहा था कि बेशक तुम हरगिज़ मेरे साथ सब्र नहीं कर सकोगे? मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा कि ला तुआखिदनी, ना पकड़े आप मुझे उस पर जो मैं भूल गया था, और ना आप डाले मुझ पर मेरे मामले में मुश्किल। फ़न तोला का यानी अब एक्सक्यूज़ दे दिया, ठीक है ठीक है मैं भूल गया था, अच्छा ठीक है अब मैं चुप बैठूँगा, अब कुछ नहीं भूलूँगा। फिर दोनों चले, यहाँ तक के जब वो दोनों की मुलाकात हुई एक लड़के से, तो उस अल्लाह के बंदे ने कत्ल कर दिया उस लड़के का। मूसा अलैहिस्सलाम फ़ौरन बोल पड़े, सब्र कहा था उनको, क्या तूने कत्ल कर दिया एक बेकसूर जान का बग़ैर किसी जान के? मतलब कि जैसे कि किसी का कत्ल किस सूरत में आप कर सकते हो, अगर उसने किसी का कत्ल किया तो दैट्स इट ओके। लका जी तशैन नुख रो, यकीनन आपने ना बहुत नागवार हरकत की है। फ़ौरन बोल पड़े। इंशाल्लाह इसकी कंटिन्यूशन 16 सिपारे में हम देखेंगे। अल्लाह ताला से दुआ करते हैं कि अल्लाह ताला तू हमें कहने सुनने से ज़्यादा अमल की तौफीक अता फ़रमाए। इसमें जो भी अमल की बात हमने लिए, स्पेशली दोनों सूरतें बहुत इंपॉर्टेंट है, उसमें जो भी अमल की बात हमें मिली, अल्लाह ताला उसको हमको अमल करके दूसरों तक पहुँचाने वाला बने। अल्लाह ताला जो है वो कुरान को मेरे दिल का सुकून, मेरे दिल की और मेरे सीने का नूर बना दे। अल्लाह ताला कुरान को मेरे दुख दर्द और परेशानियों को ख़त्म करने का ज़रिया बना दे। واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين برحمتك يا ارحم الراحمين ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم امين يا رب العالمين يا الله जो भी तेरे बंदे से मगफ़िरत मांगे तू उनके गुनाहों को माफ़ कर दे। बाबरकत महीना है, तुझे तेरे रहमान होने का वास्ता है कि तू सबको माफ़ कर दे, रहम कर हम पर, हमारी इबादत को अपनी बारगाह में कबूल कर, हमारी कोशिशों को जो दीन के रास्ते में जो भी जहाँ भी अपने अपने हिस्से का जो काम कर रहे हैं वह तो उसको कबूल फरमा अपनी बारगाह में, इंशाल्लाह आमीन या रब्बुल आलमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।